وشفاءٌ لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. محترم سامعین, محترم سامعات, جیسا کہ آپ تمام لوگ اس بات سے واقف ہیں کہ آج ہم یہاں کس مقصد کے تحت جمع ہوئے ہیں, انشاءاللہ جن جاگو روغیہ اس تعلق سے جو بھی اشکالات ہیں انشاءاللہ آج کے اس خطاب کے بعد تمام اشکالات, جو بھی سوالات ہمارے ذہنوں میں ہیں انشاءاللہ تمام سوالوں کے جواب ہمارے سامنے ہوں گے. قرآن مجید کی جو آیت کریمہ میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی, اس آیت میں اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ لوگوں, تمہارے رب کی طرف سے تمہارے پاس نصیحت یعنی قرآن مجید آ چکا ہے اور اس قرآن مجید کے اندر شفا ہے تمہاری باطنی بیماریوں کے لیے بھی, تمہاری ظاہری بیماریوں کے لیے بھی, روحانی تمام بیماریوں کے لیے اس قرآن مجید میں شفا ہے. اب ہماری غلط فہمی یہ ہے کہ ہم یوں سمجھتے ہیں, خصوصاً ہماری عورتوں کے تعلق سے ان کا گمان یہ ہے کہ شفا ہمیں اس وقت حاصل ہوگی تب باہر سے کوئی ایک عالم آ کر, کوئی ایک بڑا مفتی آ کر, کوئی ایک راقی آ کر جب قرآن مجید پڑھے گا تب ہمیں شفا ملے گی. ہمارا عقیدہ یہ, ہمارا توکل اللہ پر یا اللہ کے کلام پر نہیں ہے بلکہ اس عالم پر یا اس مفتی پر یا اس راقی پر ہے. اس طرح کے بہت سارے سوالات ہمارے ذہنوں میں ہوں گے انشاءاللہ. آج ہمارے استاد محترم شیخ عنایت اللہ مدنی حفظہ اللہ کے اس تعلق سے خطاب ہوگا اور جو بھی اشکالات, جو بھی سوالات ہمارے ذہن و دماغ میں اس قسم کے ہیں انشاءاللہ تمام سوالوں کے جواب آج کے اس خطاب کے بعد انشاءاللہ تمام لوگوں کو جواب حاصل ہو جائیں گے. اگر خطاب کے بعد کسی کا کوئی اشکال اگر ہو تو انشاءاللہ اس پروگرام کے بعد سوال و جواب کا سیشن بھی رکھا گیا ہے اس موضوع سے متعلق. آج کا جو موضوع ہے اس سے متعلق جو بھی آپ کے سوالات ہوں گے آپ پرچی لکھ کر کے, یا کوئی بھائی اگر یہاں آ کر سوال کرنا چاہے تو وہ بلا جھجک اس پروگرام کے بعد سوال کر سکتا ہے. اسی طرح نیچے ہماری ماؤں بہنوں کا بھی انتظام ہے, ان کے ادھر بھی نوٹ اور پین پہنچا دی گئی ہے, ان کے بھی جو بھی سوالات ہو وہ لکھ کر کے اوپر پہنچا دیں انشاءاللہ ان کے سوالات کا بھی جواب دیے جائیں گے. اب اپنی بات کو زیادہ طول نہ دیتے ہوئے اس پروگرام کے آغاز کے لیے میں اس پروگرام کا آغاز قرآن مجید سے کرنا چاہوں گا, جس کے لیے میں دعوت دعوت دوں گا ارباز محمد عارف کو کہ وہ آئے اور اس پروگرام کا آغاز قرآن مجید کے ذریعے کرے. ارباز محمد عارف, السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. السلام عليكم. جو جنہوں نے قرآن مجید کے ذریعے کا آغاز کیا,
अब मैं बड़ी अदब और एहतराम के साथ हमारे उस्ताद मोहतरम शेख इनायतुल्लाह बनी हफिज़हुल्लाह से गुजारिश करूंगा कि शेख अपने उनवान की वजाहत करें। शेख इनायतुल्लाह बनी हफिज़हुल्लाह और उलमा किराम जो भी अगर सामईन में बैठे हैं तो कुर्सियाँ उन्हीं के लिए लगाई गई हैं, अगर सामईन में कोई उलमा किराम है तो वो आकर कुर्सी पर बैठ जाए। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة شهري جمعية أهل الحديث أحمد آباد گجرات کے قابل احترام ذمہ داروں उसके अराकीन उसके अहदेदारान और शहर की बस्ती की जमात हदीस की ये मरकज़ी जामे मस्जिद जो मरकज़ के नाम से मरूफ है इसके काबिल क़द्र ज़िम्मेदारान इसी तरह से इसके मौक़र इमाम ख़तीब यहाँ के काबिल क़द्र उलमा फ़ुज़ला दुआत मुबल्लिगीन जिसमें से एक बड़ी तादाद स्टेज पर आपके सामने तशरीफ़ फरमा है, इसी तरह से और भी जो तमाम उलमा हैं शहर के, इसी तरह से जमात की जो मस्जिदें हैं छोटी मस्जिदें बड़ी मस्जिदें उसके काबिल एहतराम आइम्मा दुआत मुदर्रिसीन, इसी तरह से मजलिस में तशरीफ़ फरमा काबिल एहतराम बुज़ुर्गों नौजवान दोस्तों काबिल एहतराम माओ और बहनों अज़ीज़ बच्चों, अल्लाह तबारक व तआला का फ़ज़ल है, उसका एहसान है, उसका इनाम है कि अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल ने हमें और आपको अपने घरों में से घर में एक मस्जिद में बैठ कर के अल्लाह तबारक व तआला के दीन के सिलसिले में खुसूसियत के साथ जिसका ताल्लुक एक ऐसे उनवान से ऐसे उनवान पर गुफ्तगू करने के लिए अल्लाह ताला ने हमें और आपको बैठने की तौफीक अता फ़रमाई जिसका ताल्लुक खुसूसियत के साथ ईमान से है, अकीदे तौहीद से है, एक अल्लाह ताला की सच्ची बंदगी करने से है। इस उनवान से मुतालिक अल्लाह ताला ने हमें और आपको यहाँ जमा होने की तौफीक अता फरमाई और इस कोशिश के लिए जो लोग भी इसमें पेश हैं इसके लिए फ़िक्रमंद हैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उनकी इस कोशिश को उनकी इस फ़िक्रमंदी को कबूल फ़रमाए और अल्लाह तबारक व ताला तमाम लोगों को ख़्वाह हमारे बुज़ुर्ग हों हमारे नौजवान साथी हों हमारी काबिल एहतराम माएँ और बहनें हों या अजीज़ बच्चे हों अल्लाह ताला सबों को अपने अकीदे के सिलसिले में फ़िक्र करने की तौफीक अता फ़रमाए, अपने अकीदे की इस्लाह करने की अकीदा सुधारने की तौफीक अता फ़रमाए, अपने अकीदे को मुख्तलिफ अंदाज के जो फितने हैं जो आजमाइशें हैं मुश्किलें हैं उससे अपने सच्चे ईमान को अपनी अपने सही अकीदे की हिफाजत करने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन रब्बिल आलमीन। इस दुनिया को अल्लाह तबारक व तआला ने पैदा किया है इसलिए ताकि इस रुए ज़मीन पर एक अल्लाह तबारक व तआला की इबादत हो। इस अकीदे को अकीदे तौहीद कहा जाता है, एक अल्लाह की इबादत करने का अकीदा, एक अल्लाह के सामने सर झुकाने का अकीदा, एक अल्लाह के सामने हाथ फैलाने का अकीदा, एक अल्लाह से ही मांगने का अकीदा, एक अल्लाह के सामने अपनी दुश्वारियाँ परेशानियाँ पेश करने का अकीदा, ये जो अकीदा है ये अकीदा इतना अहम अकीदा है, इतनी बुनियादी बात है कि इसी अकीदे को दुनिया में आम करने के लिए इसी को सारी दुनिया में बसाने के लिए चलाने के लिए अल्लाह के बंदों में इसी को आम करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने लाखों की तादाद में नबियों को भेजा है। मकसद क्या है?
ये अल्लाह के नबी आए दुनिया में अपने अपने ज़माने में अपनी अपनी कौम को अपनी अपनी बस्ती को लोगों को जहाँ वो भेजे गए उनको ये समझाएँ उनको ये बताएँ उनको ये अच्छी तरह से तरबियत दें कि देखो ये दुनिया अल्लाह ने बनाई है, पैदा तुम्हें अल्लाह ने किया है, रोज़ी तुमको अल्लाह देता है, इसलिए इस दुनिया में तुम्हें इबादत और बंदगी सिर्फ अल्लाह की करनी है, इसके सिवा तुम्हें किसी की बंदगी करने की इजाज़त नहीं है। अगर तुमने अल्लाह की अल्लाह का खाया अल्लाह का पिया अल्लाह की नेमतों को इस्तेमाल करने के बावजूद तुमने इबादत किसी और के लिए अगर किया, ईमान को ख़राब कर लिया, अकीदे को बर्बाद कर लिया, तो फिर जान लो कि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे लिए जहन्नम तैयार कर रखे है और जब तुम मरोगे तो अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें जहन्नम में डाल देगा। अगर तुम तौबा नहीं करके गए दुनिया से तो तुम्हारा अंजाम क्या है, तुम्हारा नतीजा क्या है, जहन्नम की दहकती भड़कती हुई आग है। और इस दुनिया में भी अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें इज्जत नहीं देगा, तुम जिल्लत की ज़िंदगी गुजारोगे, हकीर रहोगे, पस्त रहोगे, अल्लाह ताला के दीन के दुश्मन तुम्हारे ऊपर कब्जा किए रहेंगे, तुमको दबाए रहेंगे, तुम्हारी ज़िंदगी सुकून से चैन से नहीं गुजरेगी। तो दुनिया में भी जिल्लत रहेगी और मरने के बाद आखिरत में भी जन्नत की नेमत से महरूम कर दिए जाएंगे, जहन्नम की दहकती भड़कती हुई आग तुम्हारा मुकद्दर बन जाएगा। ये सिलसिला शुरू हुआ हजरत नूह अलैहिस्सलाम से। नूह अलैहिस्सलाम पहले नबी आए, उसके बाद दूसरे, ऐसे चलता रहा। आखिरी नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने इस दुनिया में भेजा और यही अकीदा लेकर के, यही अकीदा, यही ईमान, यही एक अल्लाह की बंदगी का अकीदा, यही लेकर के अल्लाह ने भेजा और जो सारे नबी बोलते रहे वही अकीदा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हमें और आपको बताया। और आप चूंकि आखिरी नबी थे इसलिए आपके बाद कोई नबी आने वाला नहीं है, हम इस उम्मत के अफराद हैं, अल्लाह के नबी की उम्मत के अफराद हैं। और आप जितने पैदा होंगे जब तक दुनिया है तब तक जितने पैदा होंगे सब अल्लाह के नबी के उम्मती होंगे। और ये दुनिया कितनी भी बड़ी हो जाए, चौड़ाई में ज़्यादा हो जाए, लंबाई में ज़्यादा हो जाए, दिन कितना भी गुजर जाए, ज़माना कितना भी आगे चला जाए और जगह हिंदू दुनिया कितनी भी फैल जाए, जितने पैदा होंगे इस दुनिया में इंसान जिन सब कौन है, सब अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हैं। अब ये दावत, ये पैगाम कि एक अल्लाह की इबादत होनी चाहिए, यही हमको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, अल्लाह फरमाता है मैंने जिनों को और इंसानों को सिर्फ इसलिए पैदा किया है कि वो सिर्फ़ और सिर्फ मेरी इबादत करें, अपनी ही इबादत के लिए मैंने पैदा किया है और कोई मकसद नहीं है, इसी के लिए मैंने पैदा किया है। अब मेरे भाइयों, इस दुनिया में इस वक्त की इस दुनिया में अब जब हम गौर करते हैं तो हम देखते हैं कि भाई अल्लाह की तौहीद पर चलने वाले कौन लोग हैं, एक अल्लाह के सामने सर झुकाने वाले कौन लोग हैं, एक अल्लाह के सामने हाथ फैलाने वाले कौन लोग हैं, सजदा अल्लाह के सामने, रुकू अल्लाह के सामने, नजर व नियाज अल्लाह के लिए, कुर्बानी अल्लाह के लिए, दुआ अल्लाह से, मुसीबत में मांगना अल्लाह से, परेशानी में रोना गिड़गिड़ाना अल्लाह तबारक व तआला से, अल्लाह ही से, किसी और से नहीं, सिर्फ अल्लाह से ये सब कुछ, ये दुनिया में इस वक्त दुनिया में और हमारे हिंदुस्तान के अंदर भी ये अकीदे वाला कौन है, इस अकीदे वाला कौन है? अब हम लोग दो कैटेगरी तो बड़ी बड़ी कर देते हैं ना, एक कैटेगरी मुसलमानों की है, एक कैटेगरी नॉन मुस्लिमों की है। तो अब जो नॉन मुस्लिम है इसका मतलब होता है कि उनका अकीदा एक अल्लाह के मानने का अकीदा नहीं, वो बहुत सारे लोगों की इबादत करते हैं अपने अपने हिसाब से, अपने अपने धर्म के हिसाब से लोग इबादत करते हैं। लेकिन जो वो कैटेगरी जो इस्लाम के मानने वालों की है, मुसलमानों की है, मुसलमान कहलाए जाने वालों की है, जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फ़ज़्ल करम से हम लोग हैं, हम लोग भी अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं, हम मोमिन हैं, अल्लाह की तौहीद का कलमा पढ़ते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, हम लोग सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम लोग भी गवाही देते हैं कि अल्लाह के सिवा हकीकत में इबादत के काबिल कोई भी नहीं है। सिर्फ अगर इबादत के काबिल कोई है तो कौन है? वो एक अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात है। और मानने के लायक, बात कबूल करने के हकदार, तस्लीम करने के लायक, इताअत करने के लिए, पीछे चलने के लिए, फॉलो करने के लिए, अगर दुनिया में कोई अंधी इताअत के लायक अगर कोई है तो कौन है? वो मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते गिरामी। मेरे भाइयों, ये हमारा और आपका अकीदा है, मुसलमानों का अकीदा है। लेकिन ये जो अकीदा है, इस अकीदे में भी शैतान ने
बहुत कोशिश करके इसमें भी कुछ ना कुछ खलल डालने की कोशिश कर दिया, इसमें सुराख करने की कोशिश किया, इसमें दरवाजे निकालने की कोशिश किया, इसके अंदर मेरे भाइयों झरोखे निकालने की कोशिश किया, बड़े बारीक बारीक रास्ते निकालने की कोशिश शैतान करता रहा। अब ये अल्लाह की तौफीक है कि कौन अल्लाह तबारक व तआला का दीन के दीन का इल्म हासिल करके, अल्लाह की तौहीद को सीख करके, सुन्नत को जान करके, एक अल्लाह की तौहीद का अकीदा पढ़ करके, किताब में अल्लाह के नबी की सुन्नतों में पढ़ करके, कौन अच्छी तरह से अपने अकीदे को पकड़े हुए है, अपने ईमान को संभाले हुए है, शैतान रास्ता ना बना ले, कहीं शैतान घुस ना जाए। अच्छा घुसेगा तो क्या करेगा। ये एक अल्लाह के मानने का अकीदा जो है, मैं असल में बहुत ज़्यादा आसान कर रहा हूँ, आसान अपने भाइयों के लिए, अपनी बहनों के लिए, ताकि आसान हो जाए, क्योंकि आप ही बड़े ही नहीं, छोटे भी इसके अंदर बैठे हुए हैं, हमारी बहनें भी बैठी हुई हैं, इसमें से कुछ ज़्यादा पढ़े लिखे लोग भी हैं, कम पढ़े लिखे लोग भी, हर तरह के लोग हैं, ज़रा सिंपल हो जाए, ये कोशिश हम कर रहे हैं ताकि हम सब बात को अच्छी तरह समझ सकें। देखिए, अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर ये जो ईमान का अकीदा है, एक अल्लाह की तौहीद का अकीदा, जो अल्लाह का हक है, इसमें अगर शैतान रास्ता बना पाएगा तो करेगा क्या? रास्ता बनाएगा तो क्या करेगा? जाहिर है कि इस अकीदे को बिगाड़ेगा तो क्या मतलब निकलता है? अल्लाह की इबादत को सिर्फ अल्लाह के साथ खास नहीं रहने देगा, बल्कि क्या करेगा, वो निकाल करके दूसरों के भी हवाले करेगा। इसको भी पूज लिया जाए, इसका भी सजदा कर लिया जाए, इससे भी हाथ फैला लिया जाए, इससे भी मुसीबत में मांग लिया जाए, इसके सामने भी रो लिया जाए, गिड़गिड़ा लिया जाए, ये सब काम करेगा। और इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं शिर्क करना। ये सब बातें हम लोगों को मालूम है, ये मेरी तमहीद है जो असल मजमून तक जाने के लिए है, असल मसले पर पाने के लिए है। इससे ये साबित होगा कि ये जो उन्वान आज ब्रदरम बिलाल साहब ने, इमाम मोहतरम साहब ने और दीगर हमारे जो अइसा हैं और तमाम जिम्मेदारा, ये जो उन्वान जिन, जादू और नजरे बद, या इसी तरीके से इसके अंदर सही अकीदा क्या होना चाहिए और इसके अंदर जो फसाद आ गया है उसका इलाज कैसे हो सकता है, या जो जिन शैतान भूत प्रेत आसेब वगैरह जो है टोना टोटका, इसका शरीयत के मुताबिक इलाज कैसे हो सकता है, ये जो उन्वान दिया गया है ना, इस उन्वान के बारे में आप ये जान लें कि ये उन्वान समाजी उन्वान नहीं है, ये समाजी उन्वान नहीं कि समाज का इशू है, सोशल इशू है ना, घर का मसला है, इनफरादी मसला है, ऐसी बात नहीं है। ये मसला, ये मजमून, ये उन्वान, ये टॉपिक क्या जानते हैं आपको? ये टॉपिक अकीदे का टॉपिक है, ईमान का टॉपिक है। एक अल्लाह की इबादत करने से ये मसला जुड़ा हुआ है। इसमें अगर गड़बड़ी हुई, यानी जिन और शैतान के बारे में जो अकीदा अल्लाह की किताब में, नबी की सुन्नत में है, अगर उसके बारे में हमने सही अकीदा नहीं रखा, उसके खिलाफ हमने किया, तो खतरा है कि हमारा ईमान बिगड़ जाएगा। जिन जादू के सिलसिले में जो अकीदा किताब का है, अल्लाह की सुन्नत का है, अल्लाह के नबी की, उसके बारे में अगर हमने वो अकीदा नहीं रखा, उसमें हमने गड़बड़ी की, तो खतरा है कि हमारा ईमान चला जाएगा, अकीदा बिगड़ जाएगा, हम इस्लाम से निकल करके कहीं कुफर में चला जाएं, कहीं काफिर ना हो जाए, दीन से निकल ना जाए, इसका खतरा हो जाएगा। इतना डेंजर मसला है ये, इतना नाजुक मसला है, इसलिए बहुत ज़्यादा संभलने की ज़रूरत है। तो ये उन्वान अकीदे का उन्वान है, ईमान का मसला है, इसलिए इसको हल्के में नहीं ले सकते, इसको मामूली नहीं समझना, इसको बहुत ज़्यादा दूर नहीं समझना, एकदम अकीदे से जुड़ा हुआ मसला है ये, ईमान से जुड़ा हुआ मसला है। इसमें गड़बड़ी पैदा हुई तो गए काम से। अब मसला ये है कि हम तो ये बात बहुत पहले से जानते हैं, क्या जानते हैं, हम ये जानते हैं कि शैतान को जब भगाया गया था, जन्नत से निकाला गया था। अच्छा बात आएगी इंशाल्लाह, अभी तो बताना ही मुझे जिन क्या है, शैतान क्या है, और सरसरी तौर पर बताऊंगा मैं आपको इंशाल्लाह तबारक व तआला। खैर, ये एक बात हम जान लें कि जो जिन और इंस हम सुनते रहते हैं ना, वमा खलकतुल जिन्न वल इंस, आज जिन्नों और इंसानों की बात कर रहे हैं, हम बैठे हैं इंसान और बात कर रहे हैं किसकी, बात कर रहे हैं जिनों की। और ये भी याद रखना, ये जादू और जिन दोनों जिन हैं, जादू भी जिन से ताल्लुक रखता है, और जिन तो जिन है ही है, तो जिन का मसला तो जिन का है, और ये जो सहर है ना, सहर जिसको जादू कहा जाता है, इसका भी ताल्लुक जिन ही से है। अब ये इंस और जिन, इंसान और जिन्ना, ये दो कैटेगरी है। अल्लाह फरमाता है कि इन दोनों को मैंने सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया। इंसान तो हम ही लोग हैं, और जिन एक दूसरी मखलूक है जो दिखाई नहीं देती है,
जो निगाहों से दिखाई नहीं देती है उनको अल्लाह ने जिन्न बनाया है। और जिन्न के माने होते हैं मा यजुन या मैं यजुन या मैं यजिन, जो छुप जाता है। मेरे भाइयों, जो छुपा रहे, जो विजिबल ना हो, जो दिखाई ना दे, जो निगाहों में ना आए, उसको क्या कहते हैं? उसको जिन कहते हैं। तो जिन को जिन इसीलिए कहा गया है क्योंकि वो दिखाई नहीं देते, और इंसान को इंस इसलिए कहा गया है क्योंकि ये मानूस है, एक दूसरे से घुलते मिलते हैं, एक दूसरे के साथ मानूस होते हैं, एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, तालमेल रखते हैं, समाज में, सोसाइटी में, कारोबार में, और क्या क्या कहते हैं मेरे भाई, किसी भी जगह। बहरहाल मेरे भाइयों, तो इंसान और जिन्नात दो कैटेगरी है ना। अब इंसान हो चाहे जिन्नात हो, और अगर आप चाहें तो और भी बढ़ा सकते हैं, चाहे वो हैवान हो, चाहे कौन हो वो, ये हैवानात जो दिखाई दे रहे हैं ना, ये जो चौपाए जिसको कहा जाता है, ये इंसान, ये जिन्नात, ये हैवानात, ये सब के सब जब तक अच्छे हैं, जब तक अच्छे हैं तब तो ठीक है, अच्छे हैं तो ठीक है, इंसान अच्छा है तो ठीक है, इंसान अच्छा है तो ठीक है, यानी अल्लाह की इबादत करता है, अल्लाह की बंदगी करता है, इबादत करता है, नमाज पढ़ता है, रोज़ा रखता है, सच बोलता है, किसी पर जुल्म नहीं करता, ज्यादती नहीं करता, अल्लाह का हक अदा करता है, बंदे का हक अदा करता है, ये सारे काम करता है, तब तो वो क्या है? अच्छा है। वो क्या है? अच्छा। ऐसे ही जिन्न भी अगर सब सही है, दुरुस्त है, तो वो अच्छा है, दुनिया में अल्लाह उसे इज्जत देगा, और मरने के बाद अल्लाह ताला जैसे इंसानों को जन्नत देगा, ऐसे जिनों को भी जन्नत देगा। वो गुनहगार रहेंगे, मुशरिक काफिर होकर के मरेंगे, तौहीद उनकी अकीदा उनका सही नहीं रहेगा, जैसे इंसान जहन्नम में डाला जाएगा, ऐसे जिन्नात भी क्या करेंगे, इनको भी जहन्नम में डाला जाएगा। लेकिन जानवरों को नहीं, जानवरों को सजा के तौर पर नहीं डाला जाएगा, लेकिन जो बताना है वो क्या है, अगर ये गलत है, अगर ये क्या है, गलत है, अगर इंसान भी जुर्म करता है, जुल्म करता है, ज्यादती करता है, शिर्क करता है, कुफर करता है, मारता है, सताता है, इबादत नहीं करता वगैरह, तो ये इंसान भी शैतान है, इंसान भी क्या है, ये भी शैतान है। और अगर जिन, अगर वो अच्छे हैं तो वो ठीक है, उनको जिन ही कहते हैं हम, लेकिन अगर उनमें फसाद बिगाड़ पैदा हो जाए, गंदे हो जाए, तो उनको भी हम क्या कहेंगे, उनको भी शैतान कहेंगे। तो एक बात जान लो कि सिर्फ ये जिनों में जो गंदे हैं उनको शैतान नहीं कहते, जो इंसानों में गंदे हैं वो भी शैतान है। तो अच्छे जो हैं वो अच्छे हैं, जो इंसानों में गंदे हैं वो भी शैतान है, जो जिनों में गंदे हैं वो भी शैतान है, हत्ता कि जो जानवरों में गंदे हैं वो भी शैतान है। आपकी सवारी है, आपकी सवारी, आपकी ऊंटनी है, आपका खच्चर है, आपका गधा है, आपका घोड़ा, मिसाल के तौर पर अगर वो आपकी बात मानता है, आप बैठना चाहते हैं बैठ जाते हैं, आप चाहते हैं सामान लोड करने देता, कोई तकलीफ नहीं देता, तो वो क्या है, अच्छा है। लेकिन अगर वो आपको बैठना चाहते हैं तो आपको ढकेल देता, सामान लोड करते ढकेल देता, आपकी बात मानता नहीं है, बिदक जाता है, तो उसको भी क्या कहा जाएगा, उसको भी शैतान कहेंगे। शैतान क्यों कहेंगे इन सबको? इसलिए कि ये लोग हद से बाहर निकल रहे हैं। इंसान की, इंसान को अल्लाह ने पैदा किया अल्लाह की इबादत करे, अल्लाह की बंदगी करे, अपने खालिक व मालिक के अंडर रहे, उसके कंट्रोल में रहे। जिनों को इसीलिए पैदा किया ताकि वो अल्लाह की इबादत करे, अल्लाह के कंट्रोल में रहे। लेकिन इंसान बाहर निकल रहा है, मनमानी कर रहा है, जिन बाहर निकल रहा है, मनमानी कर रहा है, इसलिए क्या है, ये भी शैतान है, वो भी शैतान है। और वो जानवर जो उसका मालिक है उसको इस्तेमाल नहीं करने देता, ज्यादती करता है, कंट्रोल से बाहर निकल जाता, इसलिए उसको भी क्या कहा जाएगा, क्योंकि अपने मालिक की नहीं मानता है, इसलिए उसको भी शैतान कहा जाएगा। बहरहाल मैं इसलिए बात आपसे कह रहा हूं कि मुश्किल क्या है, मुश्किल यही है कि अब ये जो शैतानियत है, शैतानियत का सबसे बड़ा जो काम है वो ये है कि इंसान ईमान और अकीदे में फसाद पैदा कर ले, ईमान और अकीदा बिगाड़ ले, जिन अपना ईमान बिगाड़ ले, अकीदा बिगाड़ ले, अल्लाह की इबादत न करे, बंदगी न करे, इंसान अपना ईमान बिगाड़ ले, अकीदा बिगाड़ ले, अल्लाह की इबादत न करे, अल्लाह की बंदगी न करे, अल्लाह के साथ शिर्क करे, दूसरों को अल्लाह के बंदों को शरीक ठहराए उसके अंदर, ये सबसे बड़ा काम है शैतानियत का, सबसे बड़ा काम है शैतानियत का। अच्छा, मैं आपसे ये कह रहा था, इससे पहले कह रहा था कि जो दो कैटेगरी है, जिसमें से कैटेगरी मुसलमानों की है, इन मुसलमानों की हम बात कर रहे हैं इस वक्त, हम उनकी बात नहीं कर रहे हैं जो नॉन मुस्लिम कहलाते हैं, यानी इस्लाम मुसलमानों के सिवा जो दूसरी कैटेगरी, उनकी बात हम इस वक्त नहीं कर रहे हैं। हम बात किसकी कर रहे हैं, मुस्लिम के कैटेगरी की बात कर रहे हैं, जो मुसलमान हैं। बात समझने की है, आप गौर से इस बात को समझना और सारी बातों को गौर से सुनना, और जैसा कि शेख मतरम ने ऐलान किया आपके सामने कि इंशाल्लाह सवालात भी आपकी तरफ से जो होंगे वो आप करेंगे, ताकि जो बातें हम न कह सकें वो आपके सवालात के जरिए से आप तक पहुंच जाएं, सारे लोग सुन लें उसका जवाब क्या है इंशाल्लाह तबारक व तआला। तो ये सवाल जवाब का भी सेशन है। देखें, ये जो इंसान है, अब इसका काम क्या है, मुसलमान जो है इसका काम क्या है, इसका काम ये है
इस दुनिया के अंदर अल्लाह की इबादत करे, अल्लाह की बंदगी करे। इस पर कोई परेशानी आ जाए, इस पर कोई मुसीबत आ जाए, इस पर कोई परेशानी आ जाए, इस पर कोई मुसीबत आ जाए, ठीक है, ऐसी सूरत में उसे क्या करना चाहिए? अल्लाह तबारक व तआला ही से मदद मांगना चाहिए, अल्लाह ही के सामने हाथ फैलाना चाहिए, अल्लाह ही पर भरोसा करना चाहिए, अल्लाह ही के फैसले पर यकीन रखना चाहिए। मुसीबत अल्लाह की तरफ से आती है। मा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम, जितनी भी मुसीबत तुम्हारे ऊपर आती है सब इसलिए आती है कि तुम्हारा करतूत गंदा हो गया है, तुम्हारा अमल गंदा हो गया है, तुम्हारा रवैया बिगड़ गया है, तुम बदअमल हो गए हो, इसलिए सारी मुसीबतें तुम्हारे ऊपर आ रही हैं। तो मुसीबतें लेकिन आती कहां से, कौन लाता है? अल्लाह तबारक व तआला हमारी बदअमली की वजह से हमारे ऊपर मुसीबतें लाता है। अब एक मुसीबत ये भी है मेरे भाइयों, ये भी बहुत बड़ी मुसीबत है कि इंसान के ऊपर जुल्म हो, इंसान को सताया जाए, इंसान को परेशान किया जाए, उसको सुख और चैन की जिंदगी जीने ना दिया जाए। इस हवाले से बहुत सारी मुसीबतें हैं, बहुत सारी परेशानियां हैं। इन परेशानियों में मोमिन का काम क्या है भाई? मोमिन का काम यह है कि वो सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला के सामने हाथ उठाए, अल्लाह पर भरोसा रखे, अल्लाह की तकदीर पर ईमान रखे। ये मोमिन की जिम्मेदारी है, ये मोमिन की जिम्मेदारी है। अब मसला यह है कि आज दुनिया के अंदर जो बहुत सारी मुसीबतें हैं, बहुत सारी परेशानियां हैं, उन मुसीबतों में से, उन परेशानियों में से एक परेशानी यह भी है। क्या है वो? एक परेशानी यह भी है कि इस दुनिया के अंदर ये तबका जो इंसानों का है, इंसानों में जो मुसलमानों का तबका है, ये तबका खुसूसियत के साथ इस मुसीबत से भी कहीं ना कहीं परेशान दिखाई देता है और उसकी वो शिकायत करता है, उसका वो रोना रोता है, उसके लिए बहुत सारी दौड़ भाग करता है। वो है मुसीबत किस चीज़ की? वो मुसीबत है मर्ज की, बीमारी की मुसीबत है, रोग की मुसीबत है ना, ये मुसीबत। अब इन बीमारियां, परेशानियां, मुसीबतें, ये जो मर्ज है, ये जो बीमारी है, मिसाल के तौर पर मेरे भाइयों, ये भी बहुत ही ज्यादा अहम है हमारी और आपकी जिंदगी में, क्योंकि अल्लाह का वादा है तुम्हारे पर मुसीबतें आएंगी, तुम पर परेशानियां आएंगी, और मुसीबतें हर तरह की आएंगी। जान की मुसीबत आएगी, माल की मुसीबत आएगी, खेती की मुसीबत आएगी, कारोबार की मुसीबत आएगी, अमन सुकून की मुसीबत आएगी, हर तरह की मुसीबत आएगी तुम्हारे ऊपर, बीमारी की परेशानी आएगी, हर तरह की परेशानी आएगी। इन परेशानियों में तुम्हारा काम क्या होना चाहिए? तुम्हारा काम यह होना चाहिए कि तुम ये अकीदा रखो कि ये मुसीबतें, ये परेशानियां जो हैं, ये अल्लाह की तरफ से हैं, अल्लाह आजमा रहा है। वला नब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जू, मशहूर आयत करीमा है, अल्लाह फरमाता हम तुमको जरूर आजमाएंगे, डरा के आजमाएंगे, बीमारी के जरिए से आजमाएंगे, खाने पीने का सामान कम करके आजमाएंगे, कारोबार रोक के, बिजनेस और जॉब को डिस्टर्ब करके, तुम्हारे माल में कमी करके तुमको आजमाएंगे, मेवे कम हो जाएंगे, औलाद चली जाएगी, ऐसा अकारीब की मौत हो जाए, वगैरह वगैरह, इन तमाम चीजों के जरिए से हम आजमाएंगे तुम्हें। तो मोमिन का काम यह है कि मुसीबतों में अल्लाह तबारक व तआला पर तवक्कुल करे, अल्लाह पर भरोसा करे और कहे इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम अल्लाह ही के हैं और जो कुछ भी हमें मिला है वो अल्लाह की तरफ से मिला है, और हम सब अखीर में फाइनल के एतबार से जब क़यामत कायम हो जाएगी तो हम सब लौट करके अल्लाह की तरफ ही चले जाएंगे। उसी ने हमको पैदा किया, उसी ने हमारा माल पैदा किया, उसी ने हमको सेहत दी, उसी ने हमको बीमारी दी, उसी ने हमको औलाद दी, उसी ने हमको माँ बाप, सब कुछ अल्लाह ही का है। हम जब तक हैं तब तक यूज कर रहे हैं, फायदा उठा रहे हैं, मौत के बाद, क़यामत के बाद सारा का सारा अल्लाह का है, वो अल्लाह के पास चला जाएगा, ठीक है ना। ये है मोटा सरसरी अकीदा। अब ये जो आज जो उन्वान आपको दिया गया है, उन्वान जिन, जादू, नजरे बद, ये भी उन मुसीबतों में से मुसीबतें हैं, उन मुसीबतों में से चंद मुसीबतें हैं जो मुसीबतें इंसान की जिंदगी में आती रहती हैं। अब ये जिन का क्या मसला है, जिन का क्या मसला है, जिन क्या है, मैं आपको बताऊंगा इंशाअल्लाह तबारक व तआला। और मैंने सोचा था कि मैं आपके सामने कुछ खुलासे की तौर पर, निकात के तौर पर बात रखूं ताकि बात जो है आपके सामने आ जाए, ऐसा ना हो कि बात बहुत ज़्यादा मैं सरसरी करूं तो लंबी हो जाए और बात फिर आपके सामने आ ना सके, इधर उधर मैं बहक ना जाऊँ, मुंतशिर ना हो जाए बात, इसलिए मैंने सोचा कि कुछ बातें आपके सामने नोट करके पॉइंट वाइज बता दूँ। मैंने वो पॉइंट आपके सामने नोट कर लिया है। एक बात तो हम ये जान लें मेरे भाइयों, और ये बात हो चुकी है, ये बात हो चुकी है कि मुसीबतें जो आती हैं, मुसीबतें जो आती हैं वो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आती हैं, और मुसीबतों की वजह से इंसान का ईमान खतरे में पड़ जाता है, इंसान बहक जाता है, इंसान उलझ जाता है, इंसान अल्लाह के दर से भटक जाता है, और फिर
न जाने किस किस के दर पे चला जाता है, न जाने किस किस पर भरोसा कर लेता है, न जाने किस किस के पास मदद के लिए चला जाता है, न जाने किस किस से उम्मीद बांध लेता है, न जाने किस किस से मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों बगैर फिक्र किए हुए कि अंजाम क्या होगा अपनी ख्वातीन को अपनी माओं को अपनी बहनों को लेके जाता है इस उम्मीद में कि शायद यहाँ ठीक हो जाए, यहाँ इलाज हो जाए, यहाँ दुश्वारी ख़त्म हो जाए। जिन आ गया है, भूत प्रेत का साया हो गया है, जादू कर दिया गया है, जादू की वजह से इंसान बहुत सारी मुश्किलात में आ गया है। मिसाल के तौर पर जादू की वजह से बहुत सारी चीज़ें होती हैं, आएगी बात इंशाल्लाह तबारक तआला। तो मैं कुछ बातें आपके सामने पॉइंट वाइज रखता हूँ, आप उसको सरसरी तौर पर सुन लें और उसके बाद इंशाल्लाह तबारक तआला बराहे रास ये जिन शैतान ये जादू और उसके बाद नजरे बंद इन सबका इलाज कैसे हो सकता है इसके बारे में आपके सामने बात करूँगा। और इलाज का जो तरीका चल रहा है ये अकीदे को बिगाड़ने वाला तरीका चल रहा है, ये ईमान को बर्बाद करने वाला तरीका चल रहा है, ये इंसान के लिए खतरनाक है। इस बात का डर है कि इंसान अपने ईमान से हाथ ना धो बैठे, अल्लाह पर तवक्कुल ना खराब हो जाए, अल्लाह पर एतमाद ना बिगड़ जाए। अल्लाह की तकदीर पर जो ईमान रखना ईमान का एक रुकन है, ईमान का एक पिलर है, वो पिलर ना खत्म हो जाए, वो जाए ना हो जाए, इसका भी खतरा है। तो इंशाअल्लाह तबारक तआला वो सारी बुराइयां जो इस वक्त इलाज की चल रही हैं वो मैं आपके सामने वाजे करूंगा। अच्छा, मैं ये भी आपके सामने बयान करूंगा कि ये जो इलाज का तरीका चल रहा है ये गलत है, इसमें क्या गलतियां हैं वो बातें, और ये भी वाजे करना है कि ये सारे इलाज के तरीके कुरान के नाम पर हो रहे हैं, सुन्नत के नाम पर हो रहे हैं, अल्लाह के नबी का नाम लेकर के हो रहे हैं, सहाबे किराम के इलाज के नाम पर ये इलाज किए जा रहे हैं। मेरे भाइयों, बहुत अफसोस के साथ मुझे ये बात कहनी पड़ रही है कि आज इस वक्त पिछले 8-10 सालों से या और भी ज्यादा हो गया होगा ये वक्फा ये पीरियड, मेरे भाइयों कि हम मुसलमानों की जो कैटेगरी है इसके अंदर बहुत सारे तबके हैं। एक तबका उन भाइयों का भी है जो अल्लाह के औलिया से, बुजुर्गों से, कब्रों से, मजारों से, और ऐसे ही सालहीन से, और ऐसे नबियों से, वलियों से जुड़ा हुआ है और उनसे भी कस्बे फैज लेता है, कब्रों के पास भी जाता है, मुराकबी भी करता है, ऐसे मिसाल के तौर पर मेरे भाइयों उनसे दुहाइयाँ भी देता है, फरियाद भी करता है, मुसीबतों में पुकारता भी है। और ये जिन शैतान का मसला होता है, कोई जिन का आसेब का मसला हो गया, कोई दिमागी दौरा पड़ने लगा, यानी मिसाल जिसको हम आसेब कहते हैं, शैतान का दाखिल हो जाना, जिन का क्या नाम है, जिस्म में दाखिल हो जाना जिसको कहा जाता है, या जादू टोने का कोई मसला हो जाता था, मेरे भाइयों तो वो जो हमारा तबका है वही तबका इन तमाम चीज़ों के जरिए से इलाज के नाम पर ये सारे काम करता था। क्या जिसको दुआ के नाम पर तावीज़ वगैरह का काम किया जाता था, दुआ के नाम पर तावीज़ वगैरह का काम किया जाता था, धागे दिए जाते थे, पानी फूंक फूंक करके दिया जाता था, केन भर भर करके पानी दिया जाता था, तेल में फूंक करके तेल के डब्बे मार्केट में बिकते थे, ज़ाफ़रान पर दुआ करके ज़ाफ़रान के डब्बे मार्केट में बिकते थे, ऐसी कलौंजी और शहद और दीगर चीज़ें मेरे भाइयों मार्केट के अंदर बिकती थी कि ये दुआ पढ़ा हुआ है, इसके ऊपर दम किया हुआ है, ये फला बुजुर्ग की दुआ है, ये फला, इस तरीके से चलता था और लोग घर हाथ उसके ज़रिए से इलाज करवाते थे। अब हमारा जो काम था, जो अल्लाह के फ़ज़्ल व करम से अल्लाह की सच्ची तौहीद को मानने वाले हैं, अल्लाह के नबी की सुन्नत को मानने वाले हैं, जिन्हें हम अहलुल हदीस कहते हैं, जिन्हें हम सलफ़ी कहते हैं, जिन्हें हम अहलुस सुन्नत वल जमात कहते हैं, जिन्हें हम किताब व सुन्नत पर चलने वाला कहते हैं, हमारा और आपका अकीदा अल्हम्दुलिल्लाह ये था कि हम किसी भी तरह से इसके लिए राज़ी नहीं थे कि कोई तावीज़ बना करके दे दे, कोई धागा बांध करके दे दे, या इसी से जुड़ा हुआ कोई और काम करके हमारा इलाज करे जिसकी शरीयत में कोई गुंजाइश नहीं है। और मिसाल के तौर पर मेरे भाइयों, जो उसूल है शरीयत में इलाज करने का, जिन जादू का, ऐसे ही नजरे बद का, वो शरीयत का जो इलाज का तरीका है, उससे हट करके लोग एक मुस्तकिल अंदाज का पेशा अख्तियार कर लें, कारोबार बना लें, वेबसाइटें बना लें, या ऐसे ही आजकल के जो जदीद वसाइल हैं व्हाट्सएप के या फेसबुक वगैरह और दीगर जो है उन तमाम सोशल साइटों पर अपनी मार्केटिंग करना शुरू कर दें, और एक बहुत बड़ा तबका राकी के नाम से, यानी रुकिया करने वाले के नाम से,
पूरे समाज के अंदर मारूफ हो जाए, शहर शहर, सूबा सूबा, रियासत रियासत, पूरे हिंदुस्तान के अंदर बल्कि पूरी दुनिया के अंदर, बेशतर ममालिक के अंदर राखियों का एक इलाज करने वालों का टोला चल पड़े, जो अपना काम काज छोड़ करके, अपना बिजनेस छोड़ करके, अपनी पढ़ाई लिखाई छोड़ करके इसी को अपना पेशा बना ले, इसी को अपना क्या बना ले, इसी को अपना पेशा, इसी को अपना मशगला बना ले, इसी को अपना व्यापार बना ले। अच्छा, ये बात भी आएगी इंशाल्लाह तबारक व तआला। कुछ लोग ये कहते हैं कि हमने व्यापार नहीं बनाया है, हमने हम अल्लाह के वास्ते इलाज करते हैं। हम क्या करते हैं? अल्लाह वास्ते इलाज करते हैं, हम पैसा नहीं लेते हैं, ऐसे ही बोलने वाले लोग हैं। मैं इंशाल्लाह उनके बारे में बताऊंगा कि वो पैसा नहीं लेते हैं, लेकिन वो पैसा कमाते कहां से हैं? पैसा लेते नहीं है मरीज से, लेकिन कमाने के लिए, आमदनी के लिए उनके पास बहुत सारे रास्ते हैं, जिसका असल रास्ता यही है, इलाज और मुआलजा। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, तो मैं आइए जरा आपको बताऊं कि जिनों के सिलसिले में क्या हकीकत है। देखिए, सबसे पहली बात यह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जिनों का लफ्ज़, जिन के लफ्ज़ का इस्तेमाल कुरान करीम में बहुत बार किया है। कई जगहों पर जिन का लफ्ज़ आया हुआ है, उमा खलकतुल जिन्ना, या अल्लाह ने फरमाया इल्ला इबलीस काना मिनल जिन्नी। अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में फरमाता है, कुरान करीम के अंदर अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि शैतान तुम्हारा दुश्मन है, उसे तुम अपना दुश्मन ही समझो। इन शैतान लकुम अदुवन फत्तखिदुहु अदुवा इन्नमा यदहु हिज़्बहु लियकूनु मिन असहाबिस सईर। अल्लाह ताला फरमाता है, और ये बहुत बहुत बुनियादी आयत करीमा है, अल्लाह ने आगाह कर दिया, अल्लाह ने डरा दिया, हमको चौकन्ना कर दिया, शैतान से बहुत ज़्यादा चौकन्ना रहना, देखना ये तुम्हारा दुश्मन है। इन शैतान लकुम अदुवन, बेशक शैतान तुम्हारा दुश्मन है, फत्तखिदुहु अदुवा, इसलिए उसे दुश्मन ही बनाए रखो। इन्नमा यदउ हिज़्बहु लियकूनु मिन असहाबिस सईर। हकीकत यह है कि शैतान अपनी पार्टी को बुलाता है, दावत देता है, ताकि ये सब के सब क्या हो जाएं, जहन्नमी हो जाएं, ताकि ये सब क्या हो जाएं, लियकूनु मिन असहाबिस सईर, ताकि ये दहकती भड़कती हुई आग जहन्नम के मुस्तहिक लोगों में से हो जाए। तो जहन्नमी बनाना चाहता है अपने लोगों को। जो लोग उसकी बात को मान लें, जो उसके पीछे चलें, जो उसको फॉलो करें, वो क्या करता है? उन्हें जहन्नमी बनाना चाहता है। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, ये अल्लाह तबारक व तआला ने बतला दिया है। ये जो जिन है ना, जिन हमने शुरू में कह दिया कि जो गंदा है वो क्या है? शैतान है। अब जिनों में से जो गंदा है वो भी क्या है? शैतान है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम के अंदर फरमाता है, वो शैतान जिसको अल्लाह ताला ने क्या नाम बताया है? इबलीस नाम बताया है। इबलीस वो भी क्या था? वो भी जिनों में से था, वो भी जिनों में से था, और शुरू में नेक था, अच्छा था। अल्लाह तबारक व तआला ने उसे फरिश्तों के बीच में इसीलिए रखा था, और अल्लाह तबारक व तआला की नाशुकरी करने लगा, बगावत कर लिया, अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म को ठुकरा दिया, अल्लाह की नाफरमानी किया, अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के आ जाने के बाद अपनी अकल का और अपनी दानिश्वरी का हवाला देने लगा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उसे क्या कर दिया? उसे अपने दरबार से निकाल करके भगा दिया, और जहन्नम जन्नत से निकाल करके उसे दुनिया में फेंक दिया, और उसी को इंसानों की आजमाइश का जरिया बना दिया। उसी को क्या किया? आजमाइश का जरिया बना दिया। मेरे भाइयों, तो आप इस बात को पहले जान लें कि वो इबलीस जो है, उसका नाम अल्लाह ने हमको बतलाया है, ये वो शैतान है, यानी वो गंदा जिन है, बदमाश जिन है, बागी जिन है, काफिर जिन है। ये जो जिन है जिसका नाम अल्लाह ताला ने हमको बतला दिया है, वो कौन है? वो इबलीस है। अब ये जो गंदे हैं और दूसरे गंदे, ये सब भी जिनों में से हैं, जो गंदे हो गए हैं उन सबको हम शैतान कहते हैं। कोई छोटा है, कोई उससे बड़ा, कोई उससे बड़ा, कोई उससे बड़ा, कोई उससे बड़ा, ये अल्लाह तबारक व तआला की इस मखलूक की कैटेगरी है। जैसे इंसानों में कोई बड़ा है, कोई छोटा है, ऐसे ही अच्छों में बहुत ज़्यादा अच्छा है, बुरों में बहुत ज़्यादा बुरा है, ऐसे ही मेरे भाइयों ये भी जिनों के अंदर भी हैं। तो आप इस बात को हम जान लें कि अल्लाह तबारक व तआला ने जिनों को भी अल्लाह ताला ने ऐसे ही अपने दीन का पाबंद बनाया है, जैसे इंसानों को पाबंद बनाया है। दीन पर अमल इंसानों को भी करना है, जिनों को भी करना है। दीन पर अमल करने की सूरत में अल्लाह ताला दोनों से राजी होगा, ना करने की सूरत में अल्लाह दोनों से नाराज होगा। दोनों का हिसाब व किताब होगा, दोनों को अल्लाह ताला नेक होने की सूरत में जन्नत में दाखिल करेगा, और बदअमल और जहन्नम का मुस्तहिक होने की सूरत में जहन्नम में उसे दाखिल कर देगा। ये अल्लाह तबारक व तआला का ऐलान है। अच्छा, ये जिन शैतान जो है, अब चूंकि अच्छे बुरे हैं, इसलिए जिन शैतान हम कह लें, यानी अच्छे बुरे सब,
जैसे हम खाते पीते हैं ऐसे ये भी खाते पीते हैं। मेरे भाइयों ऐसे ही आप ये भी जान लें कि इनकी भी जुर्रियत है, इनका भी ख़ानदान है, यानी इनकी भी जिन भी होते हैं, जिन्निया औरतें भी होती, जैसे मर्द इंसानों में मर्द हैं औरतें, ऐसे उसमें भी मर्द हैं औरत हैं, उनके यहाँ भी शादी ब्याह का निज़ाम चलता है जैसा कि कुरान करीम की आयतों से मालूम पड़ता है। एक बात यहाँ पर आप जान लें और इस बात को अच्छी तरह से समझ लें, हालांकि इसकी वजाहत आगे होनी चाहिए थी लेकिन अभी इसका तस्करा आया है कि जिनों में भी मर्द औरत है उनके भी अंदर शादी ब्याह होते हैं, ठीक है, और शादी ब्याह होते हैं उसी से उनकी नस्ल आगे बढ़ती है, जैसे इंसानों की नस्ल आगे बढ़ती है ऐसे उनकी भी बढ़ती है। अच्छा, एक बात मैं जो आपसे कह रहा हूँ कि इसे आप अच्छी तरह समझ लें, वो बात यह है कि ये जिनों का आपस में, जिनों का यानी मर्द औरत का, जिन और जिन्निया का आपस में निकाह है ना चलता है, शादी ब्याह चलता है, ऐसे ही उनके यहाँ जो जिनाकारी बदकारी होती है वो भी चलती है उनके यहाँ। ये मामला जिनों का हद की हद तक है, इंसानों का इंसानों की हद तक है। ना इंसान और जिन्नात में हलाल निकाह हो सकता है और ना किसी भी तरीके से दोनों के दरमियान गलत तरीके से, यानी जिसको हम जिनाकारी बदकारी कह सकते हैं, ज्यादती कहते हैं, इस तरीके से कोई मिलाप और इत्तिसाल पॉसिबल है, ये बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। ये बात इसलिए मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं कि ये जो जिन और जादू के मसाइल चलते हैं उनके अंदर ये मसला भी लाया जाता है कि फला औरत के ऊपर, फला की बहन बेटी के ऊपर जिन है, उसके ऊपर शैतान है, वो सवार होता है, हाजिरी आती है, सवारी आती है, फिर जब ये इलाज करने वाले आते हैं तो बहुत सारी बातें करते हैं, उनमें ये बात भी करते हैं कि वो उसके साथ जिमा करता है, उसके साथ मुबाशरत करता है, उसके साथ जिंसी ताल्लुक कायम करता है, उसको सताता है। एक बात आप याद रख लें कि ये किसी भी तरह से पॉसिबल नहीं है, किसी भी तरह से मुमकिन नहीं है। आपने कुछ भी सुना हो, कहीं से भी सुना हो, आपने जो कुछ भी सुना है वो किताब व सुन्नत की दलीलों के खिलाफ सुना है। ये क्यों इशारा कर रहा हूं मैं आपके सामने, इशारा इसलिए कर रहा हूं कि कुछ बातें ज़ईफ, मौजू, झूठी, बेसर पैर की हदीसों के अंदर बताई गई हैं, वो हदीसें गलत, ज़ईफ हैं, मौजू हैं, झूठी हैं, बेसर पैर की हैं। बाज़ ताबईन वगैरह, हजरत मुजाहिद वगैरह के बारे में आता है या ग़ालिबन क़तादा के बारे में कि वो भी इसी बात के कायल थे कि जिनों के मर्द या जिनों के मर्द और इंसानों की औरतें, या इंसानों के मर्द जिनों की औरतें, जिन्निया और इंसान मर्द, या ऐसे ही जिन मर्द और इंसानों की औरतें, इनके दरमियान मिलाप हो सकता है। इस तरह की बातें बातचकों पर आई हुई हैं। सही जो मौकिफ है किताब सुन्नत दलायल हवाले की रोशनी में, ये बात बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है किसी भी तरीके से। इसलिए एक बात तो आप जान लें कि ये गलत है। अच्छा, किसी के जहन में ये भी आ सकता होगा कि बसा औकात कभी कभी ऐसा लगता है, एक औरत को लग सकता है कि मेरे ऊपर कोई जिन सवार है और मेरे साथ गलत कर रहा, यानी ख्वाब में जो देखने का इत्तेफाक होता है। आप इस बात को अच्छी तरह से जान लें कि वो हकीकत नहीं होता है, वो एक तखय्युल होता है, एक ख्याल होता है, एक फिक्र होती है, एक सोच होती है, जो जिसमें इंसान नींद में डूब जाता है। प्रैक्टिकल में, एक्चुअल में, हकीकत में ये चीज किसी भी तरीके से पॉसिबल नहीं है। इसलिए जितने भी राकी हैं, जितने भी मुआलिज हैं, जितने भी दुआरी दुआ करने वाले लोग हैं या आते हैं इलाज मुआलजा करने के लिए, जिसकी भी जबान से आप ये बात सुनते हो कि इस मर्द इस औरत के ऊपर फला जिन इसके साथ जिनसी ताल्लुक कायम करता है, या मिसाल के तौर पर फला इंसान ने किसी जिन्निया से यानी जिनों की औरत से निकाह कर लिया था, या उसके साथ गलत ताल्लुकात हैं, ये पॉसिबल ही नहीं। क्यों नहीं पॉसिबल है? एक बहुत मोटी बात आप याद रख लें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हदीसों के अंदर तीन कैटेगरी बयान फरमाई है, तीन चीजों का नाम लिया है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, खुलिकतिल मलाइकतु मिन नूर व खुलिकल जानु मिन नार व खुलिक आदमु मिम्मा वसफा लकुम या मिम्मा वसीफा लकुम। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अच्छी तरह से इस बात को जान लो कि फरिश्तों को नूर से पैदा किया गया है। फरिश्तों किससे पैदा किया गया? नूर से, रोशनी से पैदा किया गया। इसीलिए आप देख लीजिए कि रोशनी को, बिजली को हम लोग तसव्वुर करते हैं तो समझ में आता है कि कितना स्पीड होती है इसके अंदर, कितनी स्पीड होती है। आप बताइए बिजली कितनी तेज होती है। इधर बटन दबा और वायर लगा हुआ है, अगर सिल्क लगा हुआ है तो एक सेकंड इधर बटन टच होता है, उधर बिजली क्या हो जाती है, पहुंच जाती है। यहां रोशनी जलती है और रोशनी वहां तक पहुंच जाती है, दूर तक जहां उसकी कैपेसिटी होती है। देखिए, फरिश्तों को अल्लाह ताला ने नूर से बनाया है। आप देखते हैं कितनी तेजी के साथ ये आसमानों और जमीनों के दरमियान की खला
कितनी तेजी के साथ एक झटके में अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से वो तैरते हुए इस दुनिया के अंदर पहुंच जाते हैं, जमीन पर आ जाते हैं, अल्लाह के नबियों के पास आ जाते हैं, अल्लाह का हुक्म बजा लाने के लिए आ जाते हैं। बहरहाल इस पर बात नहीं करनी है हमें लंबी। अल्लाह ताला ने फरिश्तों को नूर से, रोशनी से पैदा किया है, ठीक है, वो नूरी मखलूक है, नूर की रोशनी की मखलूक है। वह खुलिकल जानु मिन नार, और अल्लाह तबारक व तआला ने जिनों को आग से पैदा किया है। किससे पैदा किया है? आग से पैदा किया है। अल्लाह के नबी ने फरमाया व खुलिक आदमु मिम्मा वसीफा लकुम, और आदम को उस चीज से पैदा किया गया है जिसके बारे में तुम्हें बता दिया गया है। किससे? मिट्टी से, है कि नहीं? मिन सलसाल मिन हमई मसनून मिन तुराब व आदमु मिन वगैरह, सारी कुरान की हदीस की दलीलें हमारे सामने मौजूद है कि आदम अलैहिस्सलाम मिट्टी से पैदा किए गए हैं। अब ये मिट्टी से पैदा की गई जो मखलूक थी, वो आदम मिट्टी से पैदा किए गए, उसमें रूह फूंक के अल्लाह तबारक व तआला ने, उसके बाद जो नस्ल का तरीका अल्लाह ने बनाया वो इंसानों में क्या बना दिया? मियां बीवी का मिलाप होगा, मनी के कतरे से इंसान की पैदाइश होगी, वो जमा हुआ खून बनेगा, जमा हुआ गोश्त का लोथड़ा बनेगा, फिर अल्लाह तबारक व तआला हड्डी बना देगा, हड्डियों पर गोश्त चढ़ा देगा, फिर अल्लाह तबारक व तआला एक मुस्तकिल इंसान के ढांचे में इंसान को पैदा कर देगा। फिर उसके बाद बचपन आए, बचपना, फिर जवानी, फिर अधेड़, फिर बुढ़ापा, फिर मौत हो जाए। पूरा नक्शा अल्लाह ने खींचा हुआ है बहुत सारी जगहों पर, उसमें से एक मशहूर सूरत के अंदर, खासतौर पर सूरतुल मोमिनून के अंदर। बहरहाल मेरे भाइयों, मैं ये कह रहा हूं ये दलील कितनी वाज़े है, अल्लाह ने अलग अलग बताया, ये नूर की मखलूक है, ये नार आग की मखलूक है, और ये मट्टी की मखलूक है, है कि नहीं? अब ये मट्टी की मखलूक, ये हड्डी और गोश्त की जो मखलूक है, ये मखलूक, इसकी खसूसियात अलग हैं, इनका अंदाज अलग है, इनका इम्तियाज अलग है, इनकी इनके अंदर जो कुछ सलाहियत और क्वालिटी और ताकत पाई जाती है, कैपेसिटी पाई जाती है, वो अलग अंदाज की है। आग के अंदर हमारी उंगली नहीं जा सकती है। आप बताइए, दोनों का मिजाज अलग है। आग से पैदा की गई मखलूक का मिजाज अलग है, नूर से पैदा की गई मखलूक फरिश्तों का मिजाज अलग है, मिट्टी से पैदा की गई मखलूक यानी इंसान का मिजाज अलग, तीनों को अल्लाह ताला ने अलग अलग बनाया हुआ है, इसलिए इन दोनों तीनों में कभी भी इस तरह का तालमेल नहीं हो सकता। यह बात बहुत वाज़ह है, और जैसा कि हमने अर्ज किया कि आप इस सिलसिले में उम्मत के उलमा को शुरू से लेकर के आखिर तक आप पढ़ डालिए, इंशाअल्लाह तबारक व तआला सही दलील की रोशनी में आपको यही मिलेगा कि किसी जिन और जिन्निया में, किसी जिन मर्द में और इंसानों की औरत में, या इंसान मर्द जिन्निया जिनों की औरत, इनमें कभी भी जिनसी ताल्लुक कायम हो ही नहीं सकता, ये किसी भी तरीके से पॉसिबल ही नहीं, मुमकिन ही नहीं, इसलिए ये बात सही नहीं हो सकती। अब इसमें आप नहीं जाना कि फला आलिम का भी कौल है, फला इमाम ने भी ऐसी बात कही है, बातें कहने से कुछ नहीं होता, हम किताब और सुन्नत की दलीलों पर सबको परखते हैं, हमारी बात हो परखा जाएगा, आपकी बात हो परखा जाएगा, किसी की भी बात हो, आला हो, अदना हो, हत्ता कि मेरे भाइयों खैरुल कुरून में ताबीन हो, सहाबे किराम क्यों ना हो, उनकी बातों को भी हम किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कसौटी पर परखते हैं। जब दलील से वो चीज साबित होती है तो मान लिया जाता है, दलील से नहीं साबित होती तो नहीं माना जाता। इसलिए इसमें नहीं पढ़ना है, इसमें नहीं पढ़ना है कि फला इमाम ने तो कहा है कि ऐसा हो सकता है, फला इमाम ने कहीं वाकया लिखा है कि एक मर्द ने एक जिन्निया से यानी जिन औरत से शादी कर लिया था, निकाह कर लिया था। मेरे भाइयों आप सोचिए क्या मसला होगा, कैसे निकाह हो सकता है, बच्चा पैदा होगा वो दिखाई देगा कि नहीं देगा, क्योंकि जिन दिखाई नहीं देते हैं, क्या हुक्म लगाया जाएगा उसका, बहुत सारे सवाल खड़े हो जाएंगे, बहुत सारे मसले खड़े हो जाएंगे। फिर मसला ये पैदा होगा जिनों का खाना, जिन क्या खाते हैं भाई, हम लोग जो गोश्त खा करके हड्डियां फेंक देते हैं, वो हड्डियां क्या है भाई, वो जिनों का खाना है, लीद और गोबर जो है वो जिनों का खाना है। अब आप बताइए वो मर्द इंसान से और औरत जिन से, या मर्द जिन से इंसान औरत से पैदा होने वाला बच्चा है, वो क्या माना जाएगा, वो इस पर चलेगा कि उस पर चलेगा, इंसानों पर चलेगा कि जिन्नातों पर चलेगा, बच्चा जो पैदा होगा उसे क्या कहा जाएगा, शरीयत के अहकाम के बारे में बहुत सारे मसले खड़े हो जाएंगे मेरे भाई। अच्छा अब आप देखिए कि जब हम उसको देखते नहीं हैं, जिन दिखाई नहीं देता है ना, जिन दिखाई नहीं देता, दिख इन्नहु यराकुम हुवा व कबीरुहु मिन हैथु ला तरौनहु, वो देखते हैं हमको लेकिन हम उनको नहीं देखते हैं, वो हमें देखते हैं और हम उनको नहीं देखते, इसलिए हमें बहुत शिकायत है,
हमें बहुत शिकायत है कि हमें फला ने मारा, फला ने सताया, फला हम पर सवार हो गया, फला ने हमारे साथ जुल्म किया, ज्यादती किया। कोई कहता हमारा घर से माल चोरी हो रहा, कोई कहता हमारा कबाड़ खोल करके जिन चुरा के लेके चला जाता है। इतने बड़े बड़े बैंकों के फ्रॉड हो रहे हैं, इंसानों की रिपोर्ट मिलती है, जिनों की रिपोर्ट मिलती नहीं है, पता ही नहीं चलता है कि किन्होंने चोरी कर लिया। और ऐसे ही मसला है तो फिर मेरे भाइयों ये खबर क्यों नहीं मिलती है हमको? इस तरह की बातें आप बताइए, दिखाई नहीं देता, कैसे गवाही लेंगे? गवाही कैसे मिलेगी कि ईमान लाया है? इकरार कैसे मालूम पड़ेगा मुसलमान है कि नहीं, मुसलमान है, मुसलमान है कि मुसलमान नहीं, पता कैसे चलेगा? उसके कुफर का, उसके ईमान का फैसला कैसे? बहुत सारे मसाइल खड़े होंगे, इसलिए ये सिरे से पॉसिबल नहीं है। इसलिए अल्लाह ने दो अलग अलग बयान फरमाए, जिन और इंस, जिनों का हिसाब अलग, इंसानों का हिसाब अलग, दोनों के मसले अलग अलग होंगे। ये दोनों मखलूक अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ, बहरहाल सवाल जवाब की मेरे भाइयों मुकल्लफ होगी, जिम्मेदारी होगी कि सवाल का जवाब दे। अच्छा, ये जो जिन्नात हैं, ये जो जिन्नात हैं, इनमें आम तौर पर जो गंदे हैं मेरे भाइयों, ये लोग गंदी जगहों पर रहते हैं। जो नेक हैं, जाहिर है कि वो नेक जगह रहते हैं, मस्जिदें नेक जगह हैं, है ना, भलाई की जगह, दीन खैर की जगह है, जिक्र अज़कार की जगह हैं, नेकियों की जगह हैं, मकामात अच्छे मकामात पर रहते हैं, जहाँ अच्छे लोग रहते हों, जहाँ अच्छी बातें होती हों, जहाँ पर गाली गलूज ना हो, जहां पर गाना बजाना ना हो, जहां पर गंदगी ना, इस तरह की जगहों पर। तो मेरे भाइयों ये जो गंदे हैं, इनकी जगह क्या, ये बाथरूमों में रहते हैं, कचरे और क्या कहते हैं कूड़ेदान वगैरह के अंदर रहते हैं, जहां गंदगी होती है वहां ये रहते हैं, हमामात में रहते हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया था ना, इन्ना हाज़िल हुशूश मुक्तज़रा, ये जो बाथरूम है खुड्डियां बनाई गई हैं, इनके अंदर शैतान गंदे लोग हाजिर होते हैं, इसलिए यहां पर जरूरत पूरी करो और निकल जाओ, यहां पर बहुत देर तक मत बैठो, ठीक है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने समझाया था। ऐसे ही जिनों के बारे में बात आ चुकी है कि जिनों को अल्लाह ने ये ताकत दी है कि वो किसी इंसान का रूप धार के आ सकते हैं, किसी इंसान की शक्ल बना करके आ सकते हैं। हमको पता नहीं चलेगा, हम उसको किसी इंसान की शक्ल में देखेंगे, लेकिन वो जिन हो, ये ताकत अल्लाह ने उनको दी है, तशक्कुल की यानी शक्ल अख्तियार करने की ताकत उनको दी है। अब बताइए कितना खतरनाक मसला है ये। एक तो हम उसे देखते भी नहीं, फिर उनको ये भी ताकत दी हुई है कि वो क्या है, वो शक्ल अख्तियार कर लेता है, शक्ल अख्तियार कर लेता है। इसीलिए मेरे भाइयों जब अल्लाह तबारक व तआला ने इबलीस को वहां से फेंक दिया तो इबलीस ने क्या वादा किया था, इस इबलीस ने अल्लाह ताला से वादा किया था कि मैं तेरे बंदों को सताऊंगा, उनके आगे से आऊंगा, उनके पीछे से आऊंगा, उनके दाएं से, उनके हर तरफ से आऊंगा, उनको सताऊंगा, गुमराह करूंगा, और तुम अपने अक्सर बंदों को शुक्र करने वाला नहीं पाएगा। लेकिन वो कह दिया था कि तेरे जो नेक बंदे हैं, सही ईमान वाले, इखलास, अल्लाह की सच्ची इबादत करने वाले बंदे हैं, उन पर मेरा दाव पेच, मेरा फरेब ये नहीं चल पाएगा। ये बात वो कह करके आया था। बहरहाल मेरे भाइयों अब आप एक बात और जान लीजिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अच्छा बातें बहुत सारी हैं जिनों के बारे में, बहुत सारी बातें हैं, लेकिन मैं सिर्फ सरसरी तारुफ करा करके आगे बढ़ूंगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात भी हमको बतलाई है कि कोई भी ऐसा नहीं है, और ये बात जहन में रखिए क्योंकि इसकी ज़रूरत पड़ेगी बाद में, आगे वाली जो बातें आ रही हैं उनमें ये बात बहुत बहुत अहमियत रखती है, समझने में आसानी होगी। वो बात ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि तुम में से कोई भी आदमी नहीं ऐसा है जिसके साथ एक साथी जिनों में से ना हो, कोई ऐसा नहीं, इल्ला वमा हु करीनहु मिनल जिन, हर आदमी के साथ उसका एक करीन होता है। करीन का मतलब क्या होता है, मिल मिल करके रहने वाला, साथ साथ रहने वाला, जहां जाएंगे वहां जाएगा, जहां हम रहेंगे वहां रहेगा, हर हालत में हमारे साथ वो क्या रहेगा, चिपका रहेगा। इसको हमें जानना जरूरी है। ये बात मैं आपसे क्यों कह रहा हूं, उसको जानना जरूरी, ये बात याद रखें। जिनों के सताने का मसला, शैतानों के हाजिर होने का मसला, किसी औरत पर, किसी मर्द पर, किसी बच्चे पर, ये जो मामलात आते हैं, जब गुफ्तगू होती है ना, गुफ्तगू होती है तो इलाज करने वाला समझता है कि वो शैतान से बात कर रहा, जो शैतान उसके ऊपर सवार हो गया उससे बात कर रहा, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि उससे बात हो सके। और क्या हो सकता है उसके बारे में आपको बताऊंगा। उसमें से एक नुक्ता ये याद रखना है कि वो बहुत सारी बातें ऐसी करता है, जो आवाज़ आती है वो ऐसी बातें बतलाता है जो उस आदमी के बारे में हकीकत होती है,
उस आदमी के बारे में हकीकत होती, इसने ऐसा किया, इसने ऐसा किया, कल रात में वो यहाँ गया था, सुबह यहाँ गया था, एक हफ्ता पहले उसने ये किया था, एक महीना पहले उसने ये किया था, ये सारी बातें जब होती है ना तो आदमी समझता है इलाज करने वाला जो राकी है वो समझता है कि वो जो जिन सवार हो गया है उसी जिन से हमारी बात हो रही है। ये भी बात आएगी कि जिनों से बात करने का हुक्म क्या है, जिनों की बात जो हो रही है, जो जिन के बारे में कहा जाता है कि जिन बात कर रहा है, यानी वो खबीस बात कर रहा है, वो खबीस जो बातें बोल रहा है उस बात को सुनने और उस पर यकीन करने का क्या हुक्म है। वो कहता है मैं मुसलमान, वो कहता है मैं ईसाई हूँ, वो कहता है मैं हिंदू हूँ, वो कहता है मैं हिंदुस्तान का हूँ, कहता है मैं पाकिस्तान का हूँ, कहता है मैं गुजरात का हूँ, वो महाराष्ट्र कहाँ का हूँ, ये सारी बातें वो जो बताता है इसको सुनने और इसको मानने इस पर यकीन करने का क्या हुक्म है। वो नॉन मुस्लिम अगर कहता है तो उसको कलमा पढ़ा करके मुसलमान बनाने का क्या हुक्म है। वो कहता है मैं कलमा पढ़ रहा हूँ, मुसलमान होता हूँ, तो उसको मुसलमान मान लेने का क्या हुक्म है। ये सारे मसाइल हैं आपके सामने और इस सब का ताल्लुक अकीदे से है। अच्छा जनाब, तो मैं ये कह रहा था कि करीम जो है ना, करीम यानी इंसान के साथ जो उसका जिन साथी होता है इसका बहुत बड़ा किरदार होता है, क्योंकि ये हमेशा साथ में रहता है, हमेशा साथ में रहता है, वो सब कुछ नोट करता है। उसका काम क्या है? अच्छा, इस करीम का जो साथी हमेशा चिपका रहता है इसका काम क्या है? इसका काम यह है कि वो जिस आदमी के साथ जो लगा हुआ है वो उसको नेकी के कामों से रोके जहां तक हो सके और बुराई के कामों पर लगाए जहां तक हो सके, जितना हो सके उसको गुनाह में डाले और जितना हो सके उसको नेक के कामों से रोके, यही उसका काम है। अब जब वो साथ में हरदम रहता है तो मेरे भाइयों वो उसकी हरकत को जानता है कि नहीं जानता, उसके सकनात को जानता है कि नहीं जानता, उसकी सुबह शाम, उसके पिछले हफ्ते, पिछले महीने, एक साल, दो साल, सारी बातों को वो उसके साथ रहता है, जो उसके सामने होता है वो उसे देखता और जानता है। आप देखिए, इंसान उसको नहीं देखता है लेकिन वो उसको देखता है, उसके काम को भी देखता है, वो सब जानता है क्योंकि सब उसने अपनी आंखों से देखा हुआ है। जब ऐसा कोई मसला पेश आता है, जब कोई मर्द या कोई औरत कहती है या कहता है कि मुझ पर जिन मतलब मुझे कोई तकलीफ हो रही है, मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा है, मेरा होश बिगड़ चुका है, मुझे घबराहट हो रही है, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूं, ये मुसीबत ऐसी परेशानी आती है जब राकी को बुलाया जाता है, जब इलाज करने वाले को बुलाया जाता है और वो राकी आता है, उसे सवालात करता है, उसे पूछताछ करता है और जब वो कहता है कि इसके ऊपर जिन है, इसके ऊपर क्या है, इसके ऊपर जिन सवार है, इसके साथ एक जिन है। कभी कभी इलाज करने वाले कहते हैं एक नहीं है, दो है, कभी कहते हैं तीन है, कभी कहते हैं चार है, कभी कहते हैं उससे ज्यादा, फिर कभी कभी कहते हैं कि पूरे घर के ऊपर जिनों का बसेरा है, पूरे घर वालों पर जिनों का बसेरा है, ये बातें कहते हैं। फिर उसके बाद उसकी बातें बतलाती हैं कि वो इस धर्म का मानने वाला है, वो तो कट्टर है, वो तो बड़ा हट धर्म है और वो ऐसी ऐसी बातें करता है। आप बताइए कितना खतरनाक मसला है। सबसे पहली बात तो ये है, खैर बात मैं करूंगा इंशाल्लाह तबारक व तआला आगे, कि ये सब बातें इसकी क्या हकीकत है, क्या हैसियत है। ये आजकल के राकी जो प्रोफेशनल हैं, जो टिकट भाड़ा ले करके और फीस तय करके आते हैं इलाज के नाम पर, कुरान को पढ़ करके पैसे लेकर के जाने वाले आजकल के प्रोफेशनल राकी हैं, इनको आज ये ताकत मिली हुई है कि ये जिनों से, शैतानों से बातें कर रहे हैं, उनके ईमान और अकीदे की कहानी सुन रहे हैं, मुस्लिम है तो उसको समझा रहे हैं, नॉन मुस्लिम उसको इस्लाम की दावत दे रहे हैं। पूरी इस्लामी तारीख में एक वाकया बतलाओ, एक वाकया सिर्फ और सिर्फ, जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा, ताबईन, तबे ताबईन, अइम्मा, मुहद्दिसीन ने जिनों से, शैतानों से बात की हो, गुफ्तगू किया हो, एक वाकया साबित करके बताओ। झूठे बेसरपैर की बातें मैं नहीं करता, किससे कहानियों की, मुस्तनद एक वाकया बताओ। अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी बात करना साबित नहीं है, शैतान से, इबलीस से, जिन से बात करना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी साबित नहीं है। जो आपने एक दो वाकयात आए हैं जिनको अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के सामने पेश किया गया और पता चला कि इसको जिन सता रहा है, इसको नमाज में डिस्टर्ब कर रहा है, इसके बच्चे को परेशान कर रहा है, जो वाकयात पेश आए हैं उनके अंदर भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिनों से बात नहीं की है, आपने बात नहीं की है, आपने अपनी बात कह दी है, आपने उसे बात नहीं किया। तुम कौन हो, क्या नाम है तुम्हारा, किस अकीदे को मानने वाले, ईसाई हो, यहूदी हो, मुस्लिम हो, काफिर हो, आपने कोई ऐसी बात नहीं की है। आप अलैहिस्सलाम ने सिर्फ और सिर्फ दो लफ्ज से तीन लफ्ज इस्तेमाल किया है और उसके बाद आपने उसको डांट दिया है, निकल। आपने किसी हदीस में आपने फरमाया रुस्वा हो जा, जलील हो, आपने इतना कहा और वो निकल करके भाग गया। ठीक
ठीक है, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात नहीं की है, गुफ्तगू नहीं की है। मेरे भाइयों, आज इतनी सारी बातें, और वो इबलीस जो अल्लाह के साथ वफा नहीं किया, जिसने वो शैतान जो अल्लाह के साथ वफादार नहीं है, दीन के साथ वफादार नहीं, अकीदे के साथ झूठा, ईमान का झूठा, अमल का झूठा, मेरे भाइयों सताना काम है उसको, उस आदमी की बात को दिखाई नहीं देता कितना सच बोल रहा है, कितना झूठ बोल रहा है। वो मोमिन कहता है मोमिन मानते हैं, काफिर कहता है काफिर मानते हैं, वो कहता है मैं काफिर हूँ, आप उसको राकी उसको इस्लाम की दावत देता है, वो इस्लाम कबूल कर लेता है, और हम कहते हैं कि माशाल्लाह मुसलमान हो गया। ये भी क्रेडिट है राकियों का कि हमने इंसानों को नहीं सुधारा, न जाने कितने जिन्नों को हमने कलमा पढ़ाया। क्या ये सभी मेरे भाई, क्या हकीकत है इसकी? आंखों के सामने दिखाई देने वाले की बात करें तो बात समझ में आए, बात समझ में आ जाए, सोचने का मौका मिले कि सोचो कि हाँ फला को कलमा पढ़ाया है तो उसकी क्या हैसियत है, कलमा पढ़ा कि नहीं पढ़ा, मुसलमान है भी कि नहीं, इस्लाम पर बाकी है कि नहीं बाकी है, क्या कर रहा है। ये अननोन, गैर मरई, इनविजिबल, दिखाई नहीं देने वाली चीज है, उसके बारे में इतनी सारी बातें, और कहते हैं कि हमने उनसे बात की है। बात करने का हुक्म क्या शरीयत के अंदर, क्या हुक्म शरीयत के अंदर? शरीयत के अंदर कहीं भी साबित नहीं है मेरे भाइयों कि जिनों से, शैतानों से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात की हो। हाँ, नेक लोगों को जहां अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए, आपने दावत दिया, उनको कुरान पढ़ करके सुनाया, वहां भी यही साबित है कि आपने कुरान पढ़ करके सुनाया, आपने दावत दी, आपने तौहीद का सबक सुनाया, आपने यही साबित है, आपने बैठ करके बातचीत की हो, खास तौर पर इलाज और मुआलजे के मसले में किसी इंसान पर जिन्नात दाखिल हो गया हो, शैतान सता रहा हो, ऐसी कहीं भी साबित आपको नहीं मिलेगा कि आपने बात की हो। इसलिए ये भी मुसलमान अकीदा आप याद रखना कि दुरुस्त नहीं, शरीयत के अंदर, शरीयत के अंदर दुरुस्त नहीं है। अच्छा, उसके बाद देखिए, तो मैं ये कह रहा था कि जो बातें करते हैं ना, जिसके बारे में राकी ये कहता है कि जिन है इसके ऊपर, कैसे मालूम पड़ा? वो बात कर रहा है, वो बता रहा है। सवाल ये पैदा होता है, उसको कैसे मालूम पड़ा कि वो बात जो कर रहा है वो जिन है, शैतान है उसके ऊपर जो सवार हो गया है? कहते हैं कि वो बहुत सारी बातें ऐसी बता रहा है जो बातें सच्ची बातें हैं। इस औरत ने, इस बहन ने, इस आदमी ने जो कुछ किया है वही बातें बतला रहा है। ये कहता है कि इसने एक हफ्ता पहले ऐसा किया था, इसके भाई बताते हैं, इसकी मां बताती है, इसका बाप बताता है कि हाँ ये बात सही बोल रहा, इसने एक हफ्ता पहले ऐसे किया था। तो राकी ये कहता है, इलाज करने वाला ये कहता है कि देखो शैतान सवार है और मैं उससे पूछ रहा हूं तो वो बता रहा है और सही बता रहा है, क्योंकि वही बात उसका बाप, उसका भाई भी कह रहा। मेरे भाइयों, ये वही करीन, कौन करीन? करीन जो उसका साथी चिपका हुआ है उसके साथ में, मेरे साथ भी, आपके साथ, सबके साथ मौजूद है, वो सबके साथ मौजूद है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नबी बात बयान फरमाई थी, मा मिनकुम मिन अहदिन इल्ला व वुक्किला बिही करीनुहु मिनल जिन्न, तुम्हें से कोई ऐसा नहीं जिसके साथ उसका जिन साथी उसके साथ जोड़ ना दिया गया हो, उस पर लगा ना दिया गया हो, उस पर तायनात ना कर दिया गया, कोई नहीं। अल्लाह के नबी के सहाबा ने पूछा, अल्लाह के नबी क्या आपके साथ भी है? अल्लाह के नबी ने फरमाया मेरे साथ भी है। आपने फरमाया मेरे साथ भी है, लेकिन चूंकि मेरे पास अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे नबुव्वत की खुसूसियत अता फरमाई है, मैं नबी हूं अल्लाह तबारक व तआला का, इसलिए अल्लाह ने मेरी मदद कर दी है, इसलिए वो मुझ पर कुछ कर नहीं पाता है, मेरे कंट्रोल में रहता है। यानी क्या मतलब? मेरे ताबे रहता है, मेरे ताबे रहता है। बाज़ उलमा कहते हैं कि फअस्लमा, उसमें आए हुआ हदीस के अंदर कि वो ताबे रहता है, अस्लमा कहते हैं, इसका एक माना यह भी है कि वो अब शैतानियत नहीं करता है बल्कि मुसलमान हो चुका है, अब जैसे मुसलमान को रहना चाहिए वैसे वो रहता है। तो क्या उसका वो साथी जो हर आदमी के साथ है वो बात कर रहा हो? तो वही तो जानता है ना सारी सुबह शाम की हरकतों को, वो सोता है तो साथ, जागता है तो साथ, क्लास में है तो साथ, गुनाहों के काम कर रहा है तो साथ, हर जगह वो रहता है उसके, समझ रहे? तो ये है मसला, समझने की चीज है ये। इसलिए राकी लोग जो कहते हैं जिनों से बात हो रही है, शैतान जो सवार उससे बात हो रही है, उससे बात करीन से बात हो रही है, करीन का काम अलग है, करीन इसी काम पर लगा हुआ है, हर आदमी के साथ चिपका रहता है कि वो उसको नेकियों के रास्ते दिखाए, गुनाहों के रास्ते दिखाए और नेकियों के रास्तों से उसको रोके, यही काम है उसका, इसी पर वो लगा रहता है। और शायद आपने वो बात सुनी हो जिसमें हजरत इमाम इब्नुल क़य्यिम रहमतुल्लाह ने बयान फरमाया है कि शैतान जो है वो इंसान को 7 घाटियों में ढूंढता है, 7 घाटियों में ढूंढता है। पहली घाटी क्या है?
उसे शिर्क कराना चाहता है, शिर्क नहीं करता है, कुफ्र नहीं करता है तो उसे बिदत कराना चाहता है, बिदत नहीं करता है तो उसे गुनाह कबीरा कराना चाहता है, गुनाह कबीरा नहीं करने को तैयार होता है तो गुनाह सगीरा कराना चाहता है, गुनाह सगीरा भी जब कराने में कामयाब नहीं होता है तो देखता है फजीलत वाले काम जो कर रहा है कम से कम उसी से रोक दे, फजीलत वाले काम से रोक दे, जब ये रुक जाएगा तो छोटा गुनाह भी करवाएगा, छोटा गुनाह करना शुरू कर देगा तो बड़ा गुनाह करवाएगा, बड़ा गुनाह करेगा तो बिदत में डाल देगा, बिदत करेगा तो शिर्क भी करेगा। आखिर में क्या कहा, कहा सातवीं घाटी ये है कि जब शैतान हर जगह नाकाम हो जाता है ना तो ये जो करीन है ना, करीन साथी जो लगा हुआ है इसके हवाले कर देता है, लगे रहो तुमको इसीलिए मैंने लगा रखा है, इसको देखते रहो, जहां मौका मिले उसको गुमराह करो, जहां मौका मिले इसको नेकियों से रोको, इसी काम पर उसे मामूर कर देता है और ये अपने ये कारिंदे उसके काम करते रहते हैं। बहरहाल मेरे भाइयों, ये इतनी बात जो आपके सामने आई है, अब आगे ये बात आपके सामने बयान नहीं करनी पड़ेगी जब हम इलाज की बात करेंगे और रुकिए के सिलसिले में जो कुछ मुलाहजात किताब व सुन्नत के उसका तस्करा करेंगे। एक बात और आप जान लें मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, के जिनों को अगर जिन इंसान पर आ जाए शैतान, जिसको हम कहते हैं इंसान पर वाकई आ जाए, ऐसा नहीं है कि जिन इंसान को सता नहीं सकता है, परेशान नहीं कर सकता है, ये बिल्कुल हो सकता है, जैसा कि इस तरह की रिवायतों से, सही रिवायतों से ये बात साबित है। इसके लिए जो मोटा काम है, जो बड़ा काम है, हमारी बड़ी जिम्मेदारी, वो क्या है, हमेशा अपने आप को अल्लाह की पनाह में रखो, हमेशा अपने आप को अल्लाह की पनाह में रखो। अल्लाह की पनाह में रखने का दो मतलब है और ये बहुत अहम है, यही मुसलमान की जिंदगी में होना चाहिए। पनाह में रखने का मतलब ये कि एक मुसलमान हमेशा, वो हमारा भाई हो, हमारी बहनें हो, हमारी माएँ हो, हमारे बाप हो, हमारे जवान बच्चे हो, हमारी बच्चियां हो, हमारे छोटे बच्चे, कोई भी हो, सब की जिम्मेदारी क्या है कि वो अपने आप को अल्लाह के पनाह में रखे, यानी अल्लाह की दीन पर सच्चाई से अमल करता रहे, तौहीद की हिफाजत करे, शिर्क से बचाए, अल्लाह की सच्ची इबादत करे, नमाज की पाबंदी करे, फराइज का एहतमाम करे, गुनाहों से अपने आप को बचाए, शिर्क से, बिदात से, खुराफात से, हराम से, चोरी वगैरह हर चीज़ से अपने आप को बचाए, नेक बन करके रहे, इंशाअल्लाह तबारक व तआला अल्लाह तबारक व तआला की हिफाजत में रहेगा। साथ ही साथ दूसरा काम यह है कि वह हमेशा अल्लाह से दुआ करता रहे, शैतान से, इबलीस से बचने के लिए अल्लाह की पनाह मांगता रहे, अल्लाह तो अपने मुझे पनाह दे शैतान से, शैतान के शर से, शैतान के वसवसे से, हसद से, बुरी नज़र से, जादू से, अल्लाह मुझे पनाह अता फरमा। ये सबसे बड़ा काम है, यही आदमी को असल में करना चाहिए। यही हम नहीं करते हैं तो फिर नौबत आती है कि वो शैतान का हमला होता है, जादू कर देता है, टोना हो जाता है। नजर बद का मसला तो आम सी बात है, ये अल्लाह ताला का फैसला है, तकदीर के हिसाब से हो सकता है ये, और फिर उसके बाद राकी को बुलाओ, इलाज करने वाले को बुलाओ, और उसके बाद अकीदा बिगड़ जाए, अकीदा तबाह हो जाए, पैसा हराम में जाए, मुख्तलिफ अंदाज की तकलीफें बर्दाश्त करो, मुख्तलिफ परेशानियां आगे आ जाती हैं। अच्छा, उसके बाद देखिए एक बात और जान लीजिए कि जिनों के बारे में, कि जिन शैतान ये गैब नहीं जानते हैं, गैब नहीं जानते, गैब का इल्म सिर्फ अल्लाह के पास है, ये एकदम आम बात है, अल्लाह ही के पास है, किसी के पास नहीं है, हत्ता कि नहीं है तो किसी के पास नहीं है, ना शैतानों के पास, ना जिनों के पास, ना इंसान के पास, ना फरिश्तों के पास, ना नबियों के पास, ना वलियों के पास, किसी के पास गैब नहीं। قُلْ لَا يَعْلَمُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهُ, आप ऐलान कर दीजिए कि जमीनों में, आसमानों में अल्लाह के सिवा गैब कोई नहीं जानता। ये बात इसलिए कही जा रही है क्योंकि एक अकीदा लोगों के यहाँ पाया जाता है कि जिनों को, शैतानों को भी गैब का इल्म है। आपकी तिजोरी में कितना लाख रखा हुआ है, कितना करोड़ रखा हुआ है, कितना सोना दागीना रखा हुआ है, नहीं जान सकता, समझ रहे हैं ना, नहीं जान सकता, उसको नहीं पता चल सकता है गैब से कि उसके अंदर कितना रखा हुआ है, क्या रखा हुआ है। ये बिल्कुल झूठ बात है, ये एकदम गलत बात है, बातिल है, ये अकीदा गलत है। और इस अकीदे की तरदीद करते हुए अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में खास तौर पर ये बात समझा दी है कि अगर उस जमाने में काफी लोगों को अकीदा था कि जिनों को गैब का इल्म है, जिनों को गैब का इल्म है, जिन गैब जानते हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने साफ उस बात की नफी कर दिया है कि जिनों को गैब का इल्म नहीं है। अगर जिनों को गैब का इल्म होता तो जिन्नातों को, शैतानों को अल्लाह के नबी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बहुत सारे काम पर लगा रखा था, बड़े बड़े लोहे के देग बनाते थे, बिल्डिंगें बनाते थे, बहुत सारे काम करते थे वो, समझ रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत सुलेमान को वफात दे दी, सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफात हो गई और अपनी लाठी लेकर के यूं ही खड़े रहे, यहां तक कि जिस्म को दीमक खा गया, जिस्म को
लाठी को दीमक खा गया, और जब लाठी कमजोर हो गई दीमक खाने की वजह से और लाठी टूट गई, तब जाकर के हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का जिस्म भी क्या हो गया, गिर पड़ा। जब गिर पड़ा तब जिन्न और शैतान अपने काम से आजाद हो गए, बोले अब सुलेमान अलैहिस्सलाम की मौत हो गई है। जबकि मौत पहले हो चुकी थी, लाठी के सहारे यूं ही वो लटके हुए थे, उनको देख करके शैतान जिन अपने काम पर लगे हुए थे। अगर वो जानते गैब की सुलेमान की मौत हो चुकी है तो फिर ये इतना दिनों तक क्यों काम करते, पहले ही छोड़ के चले जाते कि नहीं चले जाते। अल्लाह ने साफ बयान फरमाया कि अगर जिन गैब जानते तो इतने रुस्वा कुन अजाब में नहीं पड़े रहते, सब बड़ी मेहनत का काम करते थे। पत्थर तोड़ना मेरे भाई, बड़े बड़े लोहे के कई कई टन वजन के देख बनाना, पहाड़ों को खोदना, समझ रहे, और इमारतें तामीर करना वगैरह वगैरह, इन सब कामों पर वो मामूर थे। बहरहाल मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, अब ये चंद बातें जिनों के सिलसिले में आपके सामने आई हैं। जिनों के सिलसिले में एक बात और आपको जान लेना जरूरी है, क्योंकि उसका ताल्लुक इस अकीदे से, इस मसले से बराह रास्त है। वो मसला है काहिनों का, जादूगरों का, कहानत और जादूगरी। कहानत किसे कहते हैं? कहानत कहते हैं कुछ चीजों के जरिए से अंदाजा लगा करके गैब की बातें बतलाना, कुछ चीजों का अंदाजा लगा करके गैब की बातें बतलाना। आपकी बकरी गायब हो गई है तो कहां है, आपका बच्चा खो गया है तो कहां है, आप आइंदा साल हज करने के लिए जाएंगे, अगले साल फला की मौत हो जाएगी, ये हादसा आपके यहां होने वाला है, ये भलाई आपको मिलने वाली, वगैरह वगैरह बहुत सारी चीजें ऐसी, ऐसे लोग काहिन कहलाते थे। काहिन यानी गैब की खबरें देने वाले, गैब की खबरें देने वाले। ये गैब की खबरें देने वाले जो हैं, ये ऐसे बहुत सारे आज भी बाबाओं के नाम पर, बुजुर्गों के नाम पर, औलियाउल्लाह के नाम पर, कब्रों पर, मजारों पर, बहुत सारी दरगाहों में, बहुत सारी मेरे भाइयों झुग्गियों में, झोपड़ियों में, अपनी अपनी कुटियों के अंदर आज भी बैठे हुए हैं, जिनको मुख्तलिफ नाम से लोग जानते हैं। कोई उनको बाबा कहता है, कोई उनको मुआलिज कहता है, कोई उनको पीर कहता है, कोई उनको फकीर कहता है, कोई उनको अल्लाह का वली, इस तरह के नाम लोग देते हैं अपने अपने हिसाब से। बहरहाल मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, जो हालात हैं वो ये हैं कि उनके पास लोग जाते हैं और अपनी जिंदगी का, अपनी फ्यूचर का सवाल करके आते हैं, सवाल करके आते हैं, आप जनाब आइए, हमें बहुत घबराहट हो रही है, आप बताइए कि हमारे घर में कोई हादसा तो नहीं होने वाला है, बताइए कोई मामला है तो बताइए। तो बहरहाल वो क्या करते हैं, वो अब बताते हैं, इधर उधर की बातें झूठी सच्ची सब जमा करते हैं। उसका खुलासा ये है कि 99% उनकी बातें सही गलत होती है, 1% बात कभी कभी क्या हो जाती है, सही हो जाती है, क्योंकि अटकल पच्चू है, एक अंदाजा लगाना है। आपको भी कह दिया जाए कि आप 100 चीजों के बारे में पेशीन गोई कीजिए, आप 100 चीजों के बारे में पेशीन गोई करेंगे ना तो 99 बात झूठी होगी, 1 बात कोई सही निकल जाएगी, क्योंकि बाय चांस कोई बात वही हो जाती है जो हम कह देते हैं, तो ऐसा नहीं कि इसका कोई एतबार है। और दूसरी बात यह भी है, कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक निजाम बना हुआ है। शैतान, ये जिन्नात जो हैं, ये एक दूसरे के ऊपर चढ़ करके, सवार होकर के आसमान के किनारों तक पहुंचने की कोशिश करते हैं, आसमान के किनारों तक पहुंचने की कोशिश करते हैं। और अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जो फैसले होते हैं आसमानों में, उनमें से कुछ बातों को वो सुन लेते हैं। पहले तो बहुत कुछ सुन लिया करते थे, पहले मतलब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी बनाए जाने से पहले। लेकिन जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बना दिया गया, तो आपके नबी बनाए जाने के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने आसमानों पर पहरा बढ़ा दिया, आसमानों के किनारों पर पहरा बढ़ा दिया, पहरेदार बढ़ा दिए, इसलिए अब बहुत कम हो गया। लेकिन क्या होता है, कोशिश करते हैं एक दूसरे के ऊपर सवार होकर के सुनने की कोशिश करते हैं, कभी कोई बात सुन लेते हैं और सुनने के बाद ऊपर वाला नीचे वाले को, उसके नीचे को, उसके नीचे को, और उसके बाद नीचे वाला बिल्कुल उस आदमी को जो काहिन है, जो जादूगर है, जिसका ताल्लुक शैतान से। मैं भी आपको बताऊंगा कि जादूगरी कहते किसको, जादूगरी किसको कहते हैं, क्या चीज, हकीकत क्या जादूगरी की, जादू की हकीकत क्या है। मेरे भाइयों, वो एक बात जो आसमान से सुना है, अल्लाह ने फैसला किया है, वो बात क्या होती है, आसमान से जमीन के ऊपर इस काहिन के पास पहुंच जाती है। अब जब आदमी, लोग जाते हैं, इंसान इन काहिनों के पास, बहुत सारे सवाल करते हैं, 99 बातें झूठ निकलती है, और 1 बात जो वो आसमान से सुना था उसने कि ये फैसला हुआ है, वो बात अल्लाह तबारक व तआला का सच्चा फैसला, इसलिए वो बात क्या होती है,
वो सच हो जाती है। अब वही एक बात जो सच होती है उसी को फैला दिया जाता है कि देखो काहिन लोग सच बोलते हैं, इनको सही मालूमात होती है, इनके पास सच्ची नॉलेज होती है, फ्यूचर की गैब की बातें ये जानते हैं, इनसे अपनी किस्मत पूछना हो, पता लगाना हो तो चले जाओ, ठीक है, लोग जाकर के पता लगाते हैं। मेरे भाइयों, हालांकि बहुत खतरनाक है ये, बहुत खतरनाक। अल्लाह के नबी ने फरमाया जो आदमी किसी काहिन के पास, किसी जादूगर के पास गया, उसके पास गया और उससे कोई सवाल किया, खाली पूछा बस, उसकी बात को माना नहीं, सवाल किया, सवाल का जो जवाब दिया उसे माना नहीं, खाली सवाल कर लिया बस, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जो जा करके इससे सवाल कर लेगा उसकी 40 दिन की नमाज कबूल नहीं होगी, 40 दिन तक उसकी नमाज कबूल नहीं होगी, सिर्फ जाने वाले के पास। और जो जाएगा, इनसे कुछ पूछेगा, वो जो जवाब देंगे उस जवाब को तस्दीक कर लेगा, मान लेगा कि हाँ सच बोलते हैं। क्या फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह के नबी ने फरमाया ऐसा करने वाला, जिनों की, जादुओं, इन काहिनों की बातों को मानने वाला जो मान लेगा, फ़कत कफ़ारा बिमा उन्ज़िला अला मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी पर जो उतरा है यानी कुरान करीम जो उतरा है, जो दीन उतरा है, उसका कुफ्र करने वाला हो जाएगा, क्योंकि उसने झूठों की बात मान लिया, क्योंकि ये जो बात बताने वाले हैं ये शैतानों से जुड़े हुए लोग हैं, ये जिनों से जुड़े हुए लोग हैं जो झूठ बोलते हैं। 100 में से 99 झूठ होता है, 1 सच बात होती है जो आसमान से उनको सही तौर पर मिलती। तो ये बात बहरहाल हमें क्या करना चाहिए, अच्छी तरीके से हमें जान लेना चाहिए कि ये शैतानों की तरीके से तरफ से ये बातें आती हैं। अच्छा, उसके बाद जो दूसरी बात है वो बात ये है मेरे भाइयों, उसके बाद मैं ये कह रहा था कि पहरा बढ़ा दिया गया है ना, आसमान पर पहरा बिठा दिया गया, अल्लाह ताला ने एक सितारा बना दिया है शिहाबे साकिब, उसका काम ये है कि वो जो है आग का शोला बन करके इस पूरी जिनों की, शैतानों की लाइन पर उतर जाता है और ये पूरा जो सर एक दूसरे के कंधे पर सवार होकर के आसमान तक पहुंचते हैं, ये सब जल करके राख हो जाते हैं, पूरी लाइन जल करके ख़त्म हो जाती है। हाँ, अगर कभी वो सितारा नहीं टूटता है, अल्लाह की मर्जी, जब उसे हुक्म होगा वो टूट जाएगा, नहीं टूटता है वो सितारा तो फिर वो एक बात सुन लेते हैं और फिर उसको बता करके दुनिया के अंदर गुमराही फैलाने में कामयाब हो जाते हैं। बहरहाल मेरे भाइयों, ये बहुत ही मुख्तसर तौर पर बात हो गई जिनों और शैतानों के बारे में। अब इनके बारे में इलाज की जो बात है मैं वो आगे जिक्र करूँगा, थोड़ी सी बात जादू के बारे में और थोड़ी सी बात नज़र बद के बारे में, आप सिर्फ जान लें जो कुरान और सुन्नत के अंदर बातें आई हुई हैं। जादू किसे कहते हैं? जादू को अरबी में सहर कहते हैं ना, सहर कहते हैं, सहर अरबी जबान का वर्ड है, इसके माने होते हैं कोई चीज़ जो बहुत ही ज़्यादा बारीक हो, इतनी बारीक हो, इतनी स्लाइट हो कि कुछ समझ में ना आए कि क्या है, इतनी बारीक हो, इतनी छुपी हुई हो कि उसकी कुछ हकीकत समझ में ना आए कि है क्या, ना उसकी वजह समझ में आए, ना उसकी हकीकत समझ में आए, कुछ भी समझ ही में ना आए, एकदम बारीक ना समझ में आने वाली चीज जो होती है उसको सहर कहते हैं। अब जादू का जो मसला है वो ऐसे ही तो है, जादू क्या है असल में, यहां पर दो बातें हमें जाननी है, दो बातें, और यही आजकल के दौर को अगर हम ले लेंगे तो 3 बातें हो जाएंगी, लेकिन जादू के नाम पर असल में 2 बातें समझनी है। एक बात, जो असली जादू है, जो असली जादू है, हकीकी जादू है, जिसके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बयान फरमाया है, आपने बयान फरमाया है कि जादू का सीखना सिखाना कुफ्र है और ये जादू करने वाला आदमी जो है उसकी तौबा भी नहीं है, जादू करने वाले की तौबा भी नहीं मेरे भाई, बल्कि उसकी सज़ा क्या है, उसकी सज़ा कत्ल है, जादूगर पकड़ा जाएगा जादू करते हुए और उसका जादू गिरफ्त में आ जाएगा तो उसकी सज़ा यह है कि उसे कत्ल कर दिया जाएगा, हद्दुस्साहिर ज़रबतुन बिस्सैफ, कत्ल कर दिया जाएगा उसे। यहाँ पर हमें यह समझना है कि जादू की हकीकत क्या है, और मेरे भाइयों यही वो जादू है जो कुफ्र है, यही वो जादू है जो कुफ्र है, और इसी जादू के करने वालों की सज़ा क्या है, कत्ल है इस्लाम के अंदर। मेरे भाइयों, जादू, शैतान और जादूगर, इन दोनों के बीच में एक मुआहदे का नाम है, जादू, जादूगर और शैतान,
जिन आप कह लें, गंदा जिन जो, उसी को शैतान कहते हैं। तो जादू जो है वह इंसान और शैतान के बीच में, गंदे जिन के बीच में एक मुआहिदा है, एग्रीमेंट है, बस इसके सिवा कुछ नहीं। एग्रीमेंट, एग्रीमेंट क्या है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाके लाए हुए दीन की मुखालफत का एग्रीमेंट। शैतान ये कहता है, जिन ये कहता है जादूगर से कि मैं तुम्हारा सब काम करूंगा, जो तुम कहोगे मैं सब करूंगा, लेकिन शर्त यह है कि पहले तुम वो मेरी सारी बात मान लो जो मैं तुमसे चाहता हूं। यही जादूगरी है, यही जादू है, शैतान और इंसान के बीच में एग्रीमेंट। अच्छा, अब आप सोच रहे होंगे कि मिलेंगे कहां दोनों, शैतान से मिलेगा कहां, यानी इंसान की मुलाकात होगी कहां जिन्नात से? आप मुलाकात करना चाहें तो कैसे करेंगे बताइए? आपको पता है कहां रहते हैं? चले जाएं, आप मुलाकात कर लें, आपसे मिल ले, बात कर ले, कैसे पता चलेगा? मुलाकात कैसे होगी? होगी मुलाकात, होती है मुलाकात, तभी तो बात होती है। मुलाकात करने के लिए आपको बहुत बड़ी कुर्बानी देनी पड़ेगी, और जो जादूगर बनना चाहते हैं, जादूगर बनना चाहते हैं, वो ये काम कर लेते हैं, उसके बाद ही जादूगर बनते हैं। वो काम क्या है? वो काम है अल्लाह को छोड़ करके जादूगरों के नाम लेकर, शैतानों के नाम लेकर के उनकी दुहाई देना, उनसे फरियाद करना। कब करते होंगे? जब उनके बारे में पता चले कि इस वक्त ये यहां आते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें हैं ना, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें हैं ना कि इन शम्स तत्लु बैना करनै शैतान, शैतान जो है क्या नाम है, सूरज जो है वो शैतान की दोनों सींगों के बीच में तुलू होता है, गुरूब होता है, तुलू भी होता है और गुरूब भी होता है। किस वक्त मेरे भाई? जब शैतान, जब शैतान की, जब वो शैतान की दोनों सींग के बीच में होता है। तो अब आसमान, जब सूरज तुलू होता है, निकलता है, और जब गुरूब होता है मेरे भाइयों, उस वक्त शैतान अपनी सर को, सींगों को यूं ला करके सूरज के बीच में कर देता है। इसलिए उस वक्त नमाज पढ़ने से मना किया गया, इसलिए उस वक्त क्या किया गया है, नमाज पढ़ने से मना किया गया। आपने फरमाया नमाज न पढ़ो, क्योंकि उस वक्त शैतान क्या होता है, शैतान उस वक्त, सूरज उस वक्त शैतान के दोनों सींगों के बीच में तुलू होता है, गुरूब होता है। अच्छा, ऐसे मौके पर ये जो जादूगर बनना चाहते हैं, ये अल्लाह तबारक व तआला के साथ कुफ्र करके, अल्लाह के साथ कुफ्र करके उसका नाम लेकर के, अब मैं नहीं बताऊंगा, मैं आपको बताऊंगा नहीं, ये बात नहीं मैं कहना चाहता हूं कि कोई जाए जादूगरी सीखना शुरू कर दे, लेकिन ये नुक्ता याद रखना कि बगैर कुफ्र किए हुए, बगैर शिर्क किए हुए अल्लाह तबारक व तआला का कोई भी शख्स जादूगर नहीं बन सकता। जो जादूगर है वो काफिर है, जो जादूगर है वो मुशरिक है, जो जादूगर है वो अल्लाह तबारक व तआला के दीन से बागी है। अब जाकर के गैरुल्लाह का नाम लेता है, शैतान की दुहाई देता है, उसका नाम लेकर के या फुला या फुला या फुला कह करके, मैं तेरा सजदा करने के लिए तैयार हूं, मेरा रुकू करने के लिए तैयार हूं, मैं तेरे सामने सर टेकने के लिए तैयार हूं, ये सारे काम करता है मेरे भाइयों, ये सारे काम करता है। और उसके बाद वो कोई आती है, कोई मखलूक, कोई ड्रावनी मखलूक निकल करके आती है, और उसके साथ फिर वो बातें करती है, और वो कहती है कि कल फला वक्त मुलाकात करना, तुम्हारा काम हो जाएगा। जादूगर बनने के लिए कुफ्र करना जरूरी है। अब जब मुलाकात हो जाती है उस मुआहिदे के मुताबिक किसी जगह, मेरे भाई, तो क्या होता है, यही एग्रीमेंट होता है कि भाई ठीक है, तुम चाहते हो ना साथ में रहना, तुम साथ में काम करना चाहते हो, जादू करना चाहते हो, यही काम करना पड़ेगा, आप आओ मुआहिदा करो, मैं जो कुछ तुमको कहूंगा तुम सब करो, उसके बाद तुम जो कहोगे मैं करने के लिए तैयार हूं। इसको सताना, इसको मारना, इसकी जान ले लेना, इसका माल हड़प कर लेना, इस पर सवार हो जाना, इस लड़की के ऊपर, उस औरत के ऊपर, फलां के ऊपर, फलां के ऊपर, ये सारा काम होता है, समझ रहे? तो जादूगरी ये नाम है, इबलीस यानी शैतान और इंसान जो जादूगर है उसके बीच में एक मुआहिदे का, वो मुआहिदा ये होता है। अब वो क्या क्या करवाता है भाई, वो क्या क्या करवाता है, वो करवाता है, वो कहता है उससे आप अल्लाह का कुफ्र करो, तुम अल्लाह का कुफ्र करो, सबसे पहला काम नमाज पढ़ना छोड़ दो,
कुरान करीम को पैर में बांध करके बाथरूम में जाओ, माँ बहन बेटियों के साथ जिनाकारी करो, बदकारी करो, अल्लाह को नौज़ बिल्ला गाली दो, इस तरह के खुल्लम खुल्ला कुफ्रिया काम करवाता है उससे। और खुल्लम खुल्ला कुफ्रिया काम करने के बाद जब जान लेता है कि ये ईमान से अब हाथ धो बैठा है, ये काफिर हो चुका है, मेरा काम हो चुका, मैं जो चाहता था इसको काफिर बनाना, ये काफिर हो चुका है, तो अब मुझे कोई टेंशन नहीं है। अब बता भाई तुझे क्या करना है, तू बता तेरा क्या काम है। मैं एग्रीमेंट को मानने के लिए तैयार हूं। अब वो कहता है मेरा ये काम करा दो, हाजिर है, मेरा ये काम कर दो, ये हाजिर है, इसको सताओ, इसको मारो, इसके साथ ये सुलूक करो, ये सारे काम करने के लिए तैयार हो जाता है। समझ रहे? तो ये है जादूगरी, ये इस्लाम के अंदर कुफ्र है, ये इस्लाम के अंदर कुफ्र है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, वमा कफर सुलेमान वलकिन शयातीन कफरु युअल्लिमून अन्नास सिहर वमा उन्ज़िर अलल मलकैन बिबाबिल। लंबी आयत करीमा है। अल्लाह तबारक व तआला साफ फरमाता है कि सुलेमान ने कुफ्र नहीं किया, क्योंकि जादू का काम जादू सुलेमान अलैहिस्सलाम ने नहीं किया था, वो तो अल्लाह के नबी, अल्लाह के रसूल है, बल्कि शैतानों ने कुफ्र किया था। क्यों? इसलिए कि ये लोगों को जादू सिखाते तो जादू सीखने वाला काफिर, जादू सिखाने वाला काफिर, और जादू कुफ्र का काम, दोनों का अंजाम जहन्नम है अगर ये तौबा ना कर ले। ये है जादू, ये हो गया असली हकीकी जादू। उसके अलावा जादू की एक किस्म और है, वो क्या है? वो है तखय्युल का जादू, ख्यालात का जादू, जिसको मजाजी जादू कहा जाता है। उसमें क्या होता है? उसमें होता है नज़रबंदी करना, दिमाग को घुमा देना, चाल ऐसी चलना कि इंसान का दिमाग काम न करे, उसको दिखाई कुछ दे और हो रहा हो कुछ। इसीलिए आप देखा होगा ना, छुरा भोंक देते हैं आदमी के पेट से खून बहता है, फिर उसके बाद जिंदा कर देते हैं। हकीकत में मेरे भाइयों, ये आपको दिखाई देता है कि छुरा भोंक दिया गया, आपको हमको दिखाई देता है कि गला काट दिया गया, ऐसा कुछ होता नहीं हकीकत में। खून जो दिखाई देता है वो पाइप का खून होता है, जो पहले से उस बॉडी के ऊपर लगा दिया जाता है। आग में कूद जाते हैं, आग में बच्चे को डाल देते हैं, कैसे डाल देते हैं? शोबदाबाजी है, मक्कारी है, उसके जिस्म के ऊपर किबरीत और दूसरे मटेरियल जो कुछ केमिकल होते हैं उसकी बॉडी को पोत दिया जाता है, जिसको पोतने के बाद इंसान को आग असर नहीं करती है। ऐसे शोबदाबाजी के काम करके लोगों को जादू दिखाती है, कर्तव्य है। तो इसको कहते हैं तखय्युल का जादू, नजरबंदी का जादू। हजरत मूसा अलैहि सलाम के वाकये में आप देखिए क्या हुआ था, क्या हुआ था? सहरु आयुनन नास, मूसा फिरौन के जादूगरों ने क्या किया था? लोगों की आंखों पर जादू कर दिया था। इसलिए जादू करने की वजह से, आंखों पर जादू क्या मतलब? नजरबंदी, आंखों को दिखाई कुछ दे और हो कुछ। उन्होंने क्या किया? रस्सी फेंक दिया, फेंका था रस्सी और दिखाई क्या दे रही थी? वो दिखाई दे रहा था कि सांप अजदहे दौड़ रहे हैं। सहरु आयुनन नास, सांप बनकर के दौड़ रहे, अन्हा तसा दौड़ रहे, लेकिन हकीकत में ऐसा कुछ नहीं था। ये जादू की दूसरी किस्म है। ये दोनों किस्में चलती हैं, ये दोनों किस्में चलती हैं। आज एक किस्म और बयान की जाती है, सनाती जादू, या आजकल का जदीद टेक्निकल जादू, जो जादू नहीं कहना चाहिए उसको, क्योंकि आजकल मशीनरियां ऐसी आ गई हैं, टेक्निक ऐसी आ गई है कि इंसान को दिखाया कुछ जा सकता है, हकीकत कुछ और हो सकती है। इसको भी लोगों ने, उलमा ने जादू में शामिल किया। बहरहाल मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, अब मैं आपके सामने आखिरी बात ये बताऊं कि नजरे बंद, और ये जिन शैतान की हकीकत है, जादू की हकीकत है, ये सच्चाई है, होता है, उसका असर होता है, अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के साथ ही उसका असर होता है। बगैर अल्लाह के हुक्म से कोई जादू असर नहीं करेगा, जादूगर अपना काम करेगा, लेकिन अल्लाह अगर उसमें असर डालेगा तो ही वो नुकसान पहुँचाएगा। जादूगर को कोई ताकत नहीं है। अल्लाह ने फरमाया, वमा हुम बिदार, वमा हुम बिदार रीन मिन आहदिन, किसी को नुकसान नहीं पहुंचा सकते जब तक कि अल्लाह न चाहे, ये जादूगर किसी को नुकसान नहीं पहुंचा सकते। इल्ला बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह की इजाजत से ही नुकसान पहुंचेगा। इसीलिए लोग जादू करते रहते हैं, कोई असर ही नहीं होता, क्योंकि अल्लाह ताला उस पर असर नहीं डालता, लेकिन अल्लाह ताला चाहता है तो असर हो जाता है। आखिरी बात क्या है? नजर, नज़र जो लग जाती है, नज़र जो लगती है, नज़र जो लगती है, ये भी हकीकत है। इंसान किसी को देखे, किसी खूबसूरत चीज़ को देखे, किसी खूबसूरत इंसान को देखे, है ना, और उसको देख करके वो चीज़ उसकी निगाहों में टिक जाए, वो चीज़ की निगाहों में टिक जाए, लग जाए, और वो
अल्लाह तबारक व ताला की तारीफ़ न करे, बरकत की दुआ न करे, तो ऐसी सूरत में उसकी उस निगाह का असर उस देख जिसको देखा जा रहा है उस पर पड़ सकता है और उसकी वजह से कोई ना कोई तकलीफ, कोई ना कोई कैफियत उसकी हो सकती है। यह है नज़र, इसको आइन कहा जाता है और नज़र लगाने वाले को आइन कहा जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सिलसिले में हदीस बयान फरमाई है, आपने फरमाया है कि नज़र हक, अल आइन हक, नज़र लगना ये हक, नज़र लगती मेरे भाइयों, इसीलिए किसी भी चीज़ को देखें तो इंसान बरकत की दुआ करे, अल्लाह की तारीफ़ करे, अल्लाह के हवाले करे कि ये खूबसूरती अल्लाह की तरफ से, ये माल अल्लाह की तरफ से है, ये नेमत अल्लाह की तरफ से, चाहे अपना मसला हो या पराये का मसला हो, इंसान को चाहिए कि अल्लाह से बरकत की दुआ करे, अल्लाह की तारीफ़ करे, अल्लाह की तरफ से होने का एतराफ़ करे। नहीं तो ऐसी सूरत में हो सकता है कि उसकी उस नज़र की वजह से उसको कोई ना कोई तकलीफ़ हो जाए, क्योंकि नज़र हक है, यानी उस नज़र का असर पड़ सकता है, ये मतलब है हक होने का। इस इतने मशहूर वाक़या अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के ज़माने का सहाबे किराम हज़रत आमिर का और हज़रत सहल बिन हुनैफ का वाक़या मौजूद है, आमिर का और सहल बिन हुनैफ का वाक़या मशहूर है। वाक़या हज़रत सहल बिन हुनैफ गोरे आदमी थे, गोरा बदन था, खूबसूरत अल्लाह ने उनको जिस्म अता फरमाया था, वो ऐसे लोगों के सामने गुस्ल कर रहे थे, आमिर का गुज़र वहाँ से हुआ, उनकी नज़र पड़ी सहल के ऊपर, तो बजाय इसके कि वो कहते माशाअल्लाह अल्लाह बरकत अता फरमाए, खूबसूरत जिस्म अल्लाह ने आपको अता फरमाया, ये नहीं कहा, बल्कि वो खूबसूरती उनकी जिस्म की खूबसूरती उनकी निगाह पड़ी तो कह दिया इतना खूबसूरत जिस्म, ये तो ऐसे लगता है कि किसी खूबसूरत औरत का या किसी दोशीज़ा का जिस्म हो, इस अंदाज की बात कह दी। इतना कहना था कि उनकी नज़र उनको लग गई और फौरन ही उनके हाथ पैर ढीले होने लगे, ऐसा लगा कि आसाब कमज़ोर हो गए, पूरा जिस्म क्या हो गया, ढीला होने लगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सहाबे किराम ने उनको उठा करके पहुँचाया, कहा क्या हो गया मसला, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया नहा रहे थे, कहा नहाने के बीच में क्या हो गया, कहा यहाँ से जब नहा रहे थे तो आमिर वहाँ से गुजरे और ऐसा ऐसा उन्होंने कह दिया कि इतना खूबसूरत जिस्म है, ऐसा तो दोशीज़ाओं का जिस्म होता है वगैरह। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तुम में से कोई भी आदमी अपने भाई को क्यों कत्ल कर देता है, यानी नज़र लगा देता है, नज़र लगने की वजह से मौत आने का डर लगता है कि मौत ना आ जाए, और मौत तक आ सकती है नज़र लगने की वजह से, अगर अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म हो जाए तो मौत भी आ सकती है, क्योंकि अल्लाह की ताकत के बगैर कुछ नहीं हो सकता, ये चीज़ है, नज़र लगती है, लेकिन जब अल्लाह लगाएगा, तासीर डालेगा तो वो चीज़ असरअंदाज होगी, खुद से कुछ नहीं, कोई जिन नहीं, कोई शैतान नहीं, कोई जादू नहीं, कोई नज़रें बदल, कोई टोना नहीं, कोई टोटका नहीं, कुछ भी नहीं हो सकता, अल्लाह तबारक व तआला की तासीर डालने से ही ये हो सकता है। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने उसके बाद फरमाया हल्ला बरकता अलैह, तुमने बारकल्ला क्यों नहीं कहा, क्यों नहीं अल्लाह से बरकत की दुआ फरमाई, बरकत की दुआ कर देते तो फिर ये मामला नहीं होता, तुमने बरकत की दुआ नहीं की, इस तरह से कह दिया, तुम्हारी नज़र लग गई। उसके बाद बहरहाल अल्लाह के नबी ने एक इलाज बतलाया, ये सुन्नत का इलाज है, ये इलाज क्या है, सुन्नत का है। अल्लाह के नबी सल्लम ने फरमाया कि तुम हाथ पैर वगैरह धो, या बाज़ रवायतों में है कि गुसल करो, और गुसल करने के बाद वो जो पानी है वो पानी लेकर के आओ और वो पानी इस आदमी के ऊपर डाल दो जिस पर नज़र लगी है। जब वो ला करके डाल दिया गया तो फिर वो नज़र का असर ख़त्म हो गया। ये इलाज है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। बहरहाल नज़र लगना हक है, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि नज़र जो होती है ना, नज़र इतनी ताकतवर चीज़ है कि अगर कोई चीज़ तकदीर से आगे जा सकती तो नज़र आगे चली जाती, नज़र आगे बढ़ जाती, नज़र मुकाबला करती तकदीर का, लेकिन तकदीर कोई चीज़ आगे पीछे नहीं कर सकती, उसे आगे नहीं जा सकती, तकदीर का फैसला अटल है। बहरहाल ऐसे अल्लाह के नबी ने फरमाया एक हदीस के अंदर कि नज़र एक ऐसी चीज़ है कि वो इंसान को कब्र में डाल देती है और ऊँट को हांडी में डाल देती है, यानी क्या मतलब, नज़र लग जाए तो इंसान की मौत आ सकती है, और नज़र लग जाए तो ऊँट मरीज हो जाए, मतलब ऊँट कमज़ोर हो जाए, उसके हाथ पैर शल हो जाए और उसको ज़बे करके उसको हांडी में डालने की नौबत आ जाए, ऐसा हो सकता है। बहरहाल ये तीन चीज़ें हो गई हैं। मैं इंशाल्लाह आगे जो बात मुझे करना है वो बात करना है हमें इनके इलाज के सिलसिले में, जिसको कहते हैं रुकिया। रका यरकी के माने होते हैं दम करना, पढ़ करके फूंकना, दम करना, यह है माना इसका।
अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों में, कुरान करीम की आयतों में, अल्लाह के नबी की हदीसों में जो रुकिया यानी दम करने का मसला है वो बहुत ही ज़्यादा वाज़े है, बहुत ही ज़्यादा क्लियर है, साफ है, उसमें कोई झंझट नहीं है, कोई इश्काल नहीं, कोई पेचीदगी नहीं है। और ये रुकिया जो करना है, दम जो करना है, इस सिलसिले में सबसे जो अहम बात अल्लाह के दीन में बतलाई गई है वो ये बतलाई गई है कि जब किसी के साथ कोई मसला हो जाए, किसी के साथ कोई मसला हो जाए, मिसाल के तौर पर ये बात कि जादू हो गया है, ये बात कि शैतान सवार हो गया है, ये बात कि नज़र लग गई है, इस बात का पता पहले मरहले में नहीं लग सकता। पहले उसका असर आएगा ना, तकलीफ कोई लग रही है, सर चकरा रहा है, दिमाग काम नहीं कर रहा है, बहकी बहकी बात इंसान कर रहा है, या और भी इस तरह की यानी दिमागी तवाजुन बराबर नहीं है, उलझन है, डिप्रेशन है, ऐसी कोई चीज़ नज़र आएगी। सबसे पहला काम क्या मालूम आपको? सबसे पहला काम मुसलमान का ये है कि वो अल्लाह तबारक व तआला पर भरोसा करते हुए कि बीमारियाँ, तकलीफ, परेशानी वो अल्लाह की तरफ से आती है, अल्लाह ने बीमारी भी दी है और अल्लाह तबारक व तआला ने इलाज भी उतारा है। मा अंज़लल्लाहु दाअन इल्ला व अंज़ल लहु शिफ़ान, अल्लाह तबारक व तआला ने जो भी बीमारी उतारी है अल्लाह ने उसकी शिफा भी उतारी है। आलिमहु मन आलिमहु व जहीलहु मन जहीलहु, जिसको मालूम पड़ गया, जिसको नहीं मालूम पड़ा नहीं मालूम पड़ा, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने जितनी बीमारियां उतारी हैं सबका इलाज भी उतारा है। पहला काम क्या करना चाहिए? तदावउ या इबादल्लाह, तदावउ या इबादल्लाह, ऐ अल्लाह के बंदो दवा करवाओ, दुआ नहीं दवा करवाओ। ऐ अल्लाह के बंदो, आप इस बात को याद रखें, दुआ करो, दुआ क्या करो, करो और दवा करवाओ। ऐ बंदो, अल्लाह के बंदो, दवा करवाओ, इलाज करवाओ, क्योंकि जो भी बीमारी अल्लाह ने उतारी उसका इलाज भी उतारा है। और दुआ के मसले में अल्लाह ने क्या फरमाया? दुआ करो, अल्लाह तबारक उद्हुल्लाह व अंतुम मुकिनून बिल इजाबा, अल्लाह से दुआ करो, इस्तईजु तअव्वजु, अल्लाह से दुआ करो, अल्लाह से पनाह मांगो, तो इलाज कराओ। असल क्या है तो पहला काम क्या है? पहला काम इलाज कराना है, इलाज कराओ। इलाज कराने के बाद जब आपको कुछ समझ में ना आए तो अल्लाह तबारक व तआला से, अल्लाह तबारक व तआला से, अल्लाह के कलाम की आयतों से, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों में जो दुआएं आई हुई हैं, जो अज़कार आए हुए हैं, अल्लाह तबारक व तआला के जो असमाए हुस्ना है उसे खुसूसियत के साथ पढ़ो, उसकी तिलावत करो, खुद दुआएं पढ़ो, खुद अज़कार पढ़ो। ऐसे ही मेरे भाइयों ये है काम। अब जहाँ ये तो मोटी बात हो गई, दवा दुआ दवा पहले करवाओ उसके बाद दुआ की तरफ आओ। दुआ वैसे भी इंसान को, आदमी को हमेशा करना चाहिए, क्योंकि दुआएं जो हैं वो क्या हैं? दुआएं किला हैं। इमाम इब्न कय्यिम फरमाते हैं कि दुआएं किला हैं, अज़कार किला हैं, इन किलों में अपने आप को बंद कर लो। इंसान दुआओं का अहतमाम करे, सुबह की दुआ, शाम की दुआ, घर में आने की दुआ, घर से निकलने की दुआ, मस्जिद की दुआ, मेरे भाइयों बाथरूम में जाने की दुआ, आने की दुआ, घर से निकल, हर तरह जितनी दुआएं जितने अज़कार हैं इंसान उसकी पाबंदी करे, इंसान उसकी पाबंदी करे, इंशाअल्लाह तबारक व तआला वो अल्लाह तबारक व तआला की हिफाजत में रहेगा, अल्लाह के किले में रहेगा इंशाअल्लाह। सबसे पहले कोई जिन, कोई शैतान, कोई जादू, ये चीज़ें इंशाअल्लाह तबारक व तआला पहले मरहले में आएंगी ही नहीं। पहला काम तो ये है। अब हमारी मुश्किल ये है कि हमारे यहाँ इतना खलल है, इतनी कोताहियाँ पाई जाती हैं कि हमारे कितने भाई बहन हैं जो पंज वक्ता फर्ज नमाजों की पाबंदी नहीं करते। तो सुबह शाम की दुआ, अज़कार, ये बातें याद हो और पढ़े तो बहुत दूर की बात, फर्ज की पाबंदी नहीं है। आप बताइए कि जब इंसान अल्लाह से दूर जाएगा तो शैतान से ही करीब जाएगा, शैतान से दूर होगा अल्लाह से करीब होगा, और अल्लाह से दूर होगा शैतान से करीब होगा। इसीलिए मेरे भाइयों ये सबसे पहला काम यह है कि इंसान अपने आप को अल्लाह तबारक व तआला की इबादत, बंदगी, अज़कार, दुआओं में पूरे तौर पर किला बंद कर ले, अपने आप को सेफ कर ले, अपने मालिक, अपने खालिक, अपने मुदब्बिर, अपने माबूद हकीकी के साथ क्या कर ले, अपना रिश्ता जोड़ ले। इंशाअल्लाह तबारक व तआला उसकी हिफाजत रहेगी और कोई चीज़ आपके करीब नहीं आएगी। क्योंकि जब इंसान बदी करता है, गुनाह करता है, अल्लाह को नाराज़ करता है, ऐसी सूरत में अल्लाह की तरफ से उसके ऊपर मुसीबतें और आजमाइशें अजाब बन करके आ जाती हैं। इसलिए सबसे पहला काम यह है कि क्या करो, इससे अपने आप को महफूज करो। एक पहली चीज़ है, क्यों? इसीलिए कि ऐसे तो अल्लाह तबारक व तआला की मर्ज़ी अगर नेक लोगों को आजमाने की होगी, नेक लोगों को भी अल्लाह ताला अगर आजमाना चाहेगा
या अल्लाह की कोई और मसलहत होगी तो नेक लोगों के साथ भी ऐसा हो सकता है, नेक लोगों के साथ भी ऐसा हो सकता है कि आसिफ का मसला हो जाए, यानी कोई जिन शैतान सवार हो जाए, दाखिल हो जाए, परेशान करे, ये हो सकता है किसी नेक आदमी के साथ भी। ऐसे ही जादू हो जाए, ये भी हो सकता है किसी के साथ। आप देखिए जादू, अल्लाह के नबी आप नहीं कह रहे थे, आपको लगता था कि मैं जा चुका हूं, इस तरह का असर हो गया था, इससे ज्यादा असर नहीं हुआ। जो लोग कहते हैं ना जादू हो गया था, जादू में तो इंसान का दिमाग काम नहीं करता है, तो जितने दिनों तक जादू था उतने दिनों तक दीन का क्या होगा, कुरान का क्या होगा, शरीयत का क्या होगा, ये सब क्या है, ये सब शैतानी हथकंडे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो जादू हुआ था उसका असर जो हुआ था वो इतना ही था कि आपको कोई चीज़ लगती कि आप कर चुके हैं और आप नहीं किए रहते थे। ये भी आपकी अपनी पर्सनल, आपकी ज़ाती ज़िंदगी की हद तक दीन में, शरीयत में, हलाल में, हराम में, इसमें कोई भी असर नहीं पड़ा था, क्योंकि इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी रब्बुल जलाल ने अपने साथ अपने लिए ले ली, इसलिए इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ा, कभी नहीं पड़ा। मेरे भाई, मैं ये कह रहा था कि अगर अल्लाह आजमाना चाहेगा या कोई और मकसद होगा अल्लाह का, तो नेक लोगों के साथ भी ये जिन जादू हो सकता है, लेकिन अक्सर व बेशतर ज़्यादातर ये आसेब, ये भूत, ये प्रेत, ये जिन, ये शैतान, ये हमला, ये सवारी और ये हाजिर, ये जो सारी चीज़ें हैं, या ये जो जादू वाला मसला है, जादू, टोना, टोटका, पलीता जितना है, ये है ना सब, ये सब ज़्यादातर गुनहगार, बदअमल, फासिक, फाजिर, दीन से दूर, नमाज से दूर, अल्लाह के फ़राइज़ वाजिबात की पाबंदी न करने वाला और हलाल हराम की तमीज़ छोड़ करके मस्त रहे दुनिया के अंदर, ऐसे गुनहगारों बदअमलों के साथ ये मामला ज़्यादा होता है। समझ रहे, ये मोटी बात है। शेख चलना है, बंद करना है। शेख सवाल में जो आप मगरिब बाद रखें, क्या चलेगा, कोई मसला नहीं है, कोई हर्ज नहीं है, तो ठीक है इंशाल्लाह। नमाज कितने बजे? 6:20। अच्छा ठीक है इंशाल्लाह, ये समेट लेंगे। तो ये बात हो चुकी है ना कि गुनहगार बदअमलों के साथ ये मामला ज़्यादा होता है, वरना नेक लोगों के साथ भी हो सकता है। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है, हल उनब्बिउकुम अला मन तनज़्ज़लु शयातीन तनज़्ज़लु अला कुल्लि अफ़ाकिन अथीम। अल्लाह फरमाता है, क्या मैं तुम्हें बताऊँ कि शयातीन किस पर उतरते हैं। अल्लाह खुद कहता है सूरह शोरा में, क्या मैं तुम्हें बताऊं कि शयातीन किस पर उतरते हैं। फिर अल्लाह फरमाता है, तनज़्ज़लु अला कुल्लि अफ़ाकिन अथीम, ये शयातीन हर झूठे, हर दर्जा, हद से ज़्यादा झूठ बोलने वाले और हद से ज़्यादा गुनहगार लोगों के ऊपर उतरते हैं। समझ रहे हैं ना, ये बहुत बड़ा खुला फैसला है। बहरहाल मेरे भाइयों, अब जो ये शैतान या जिन, इसको कहते हैं ना किसी इंसान में दाखिल हो जाना, किसी पर आ जाना या शैतान सवार हो जाना, ये इसको अरबी ज़बान के अंदर इसको सरा कहते हैं। असरा, सरा के माने होते हैं, यही माना होता है, यानी जिन शैतान का सवार हो जाना, ठीक है, उसका असर हो जाना। जब कोई जिन शैतान किसी इंसान में दाखिल हो जाता है, सवार हो जाता है, जो भी आप ताबीर कर लें, आसेब हो जाता है, तो उसका असर, उसे उसका उस पर असर क्या पड़ता है। उस पर असर ये पड़ता है कि उसको जो अल्लाह तबारक व तआला ने दिमाग दिया है, दिमाग एक पार्ट का नाम है जो अल्लाह तआला ने यहाँ रखा है, उसका काम है अकल, यानी समझना। अकल हम उसको बोलते हैं, उसी को दिमाग कहा जाता है। असल सामान का नाम दिमाग है, उसका काम अकल करना है, यानी समझना है। समझने वाली जो सलाहियत अल्लाह ने दिमाग में दी है, उसके दिमाग पर असर पड़ता है। दिमाग की जो रगें हैं, उसकी जो नसें हैं, उस पर असर पड़ता है। वो उसके अंदर तनाव पैदा होता है, उसकी वजह से सोचने की सलाहियत, समझने की सलाहियत, सही गलत का फैसला करने की सलाहियत, ये सारी सलाहियत क्या हो जाती है, ये पूरी तरह डिस्टर्ब हो जाती है। कभी कभी इतना डिस्टर्ब हो जाती है कि इंसान पागल जैसा हो जाता है, पागल हो जाता है। इसीलिए अगर पागल हो जाता है तो उसको अरबी में मस कहते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान करीम के अंदर जादू सूदखोरों के बारे में फरमाया, ला यकूमूना इल्ला कमा यकूमुल लज़ी यतखब्बतुहु शैतानु मिनल मस। शैतान जिसको छू करके पागल बना देता है, यानी उसके ऊपर हमला करके उसको पागल बना देता है, और पागलों की तरह, एकदम बदमस्तों की तरह जैसे उठता है, ऐसे ये सूदखोर लोग क़यामत के दिन उठेंगे, खड़े होंगे। बहरहाल
मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, अब ये आपको इसका अंदाज़ा, इतना अंदाज़ा हुआ इससे कि जब कोई शैतान किसी इंसान पर हमलावर होता है, उसके ऊपर आता है, तो उसके साथ ये अभी जो बातें चल रही हैं, ये जिन, शैतान और ऐसे ही जादू और नज़र बद की हकीकत कुरान और सुन्नत में क्या बतलाया गया, ये आपके सामने बात हो रही है। इसके बारे में जो रुकिया होता है, रुकिए में क्या सही है क्या गलत है, और क्या आजकल लोग बहुत यानी तेज़ी के साथ राकी हजरात रुकिया करने वाले एक कारोबार बना करके, एक तिजारत बना करके, एक व्यापार के तौर पर इस काम को कर रहे हैं, इसकी शरीय क्या हैसियत है, और आजकल जो रुकिया चल रहा है इस रुकिए के अंदर क्या हराम है, क्या मुनकर है, क्या ख़तरनाक अकाइद के फसादात हैं, वो इंशाल्लाह इसके बाद में बातें करूँगा। और हो सकता है वो बातें मगरिब के बाद हों, कुछ बातें पहले हो जाएंगी, बकिया बातें मगरिब के बाद होंगी। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारी हदीसों में हमें ये बात समझाई है, उसे पता चलता है कि इसकी वजह से, और ये बहुत बुनियादी चीज़ है, आपको फिर मैं याद दहानी कर रहा हूँ, कहीं कहीं याद दहानी करने का मकसद ये है कि आप उसको ख़ास तौर पर याद रखें। आज ये जो कैफियत होती ना, दिमाग पर असर हो गया, दिमाग काम नहीं कर रहा है, नसें दब गई हैं मिसाल के तौर पर, यानी शैतान ने हमला कर दिया है और फिर सोचने की सलाहियत कम हो गई है, पागल की हद तक इंसान पहुंच चुका है, समझ रहे हैं। अब आप एक चीज़ गौर करें कि क्या ये कैफियत बीमारी की कैफियत नहीं है? भाई दिमाग पर असर होना ये बीमारी का भी तो एक हिस्सा है जिसका इलाज होता है हॉस्पिटल के अंदर। कहीं भी नसें ब्लॉक हो जाती हैं, बचपन में लोग बच्चे बचपन में गिर पड़ जाते हैं, दिमाग पर चोट आ जाती है और मामूली सी गांठ पैदा हो जाती है, उस वक्त नहीं असर करती, बाद में गांठ बड़ी हो जाती है, ब्लॉक हो जाती है नस, उसकी वजह से दिमागी दौरा पड़ना शुरू हो जाता है, फिट आना शुरू हो जाती है। मिर्गी की बीमारी क्या होती है आप बताइए? यही तो बीमारी होती है मिर्गी की, नसों की जो, रगों की जो दिमाग की जो नसें होती हैं वो हर तरफ ब्लड का सर्कुलेशन नहीं होता, कहीं रुकावट पैदा होती है। मेरे भाइयों, आप इस बात को गौर करें कि शैतान के हमला करने से भी इस तरह की कैफियत पैदा होती है, तो आप ये भी समझ लीजिए कि ये दोनों चीज़ें कितना मैच हो रही हैं, ये दोनों चीज़ें कितना मैच हो रही हैं। जो काम शैतान के हमला करने से हो रहा है वही काम दिमागी मर्ज में भी आता है, जिसकी वजह से रोग पैदा होता है, जिसको फिट का मर्ज कहते हैं, जिसको मिर्गी कहते हैं मेरे भाई। और इसकी दलील मौजूद है, इसकी दलील खुद अल्लाह के नबी की हदीस के अंदर मौजूद है। एक काली कलौटी होता है, हजरत इब्ने मसूद या गालिबन हजरत इब्ने अब्बास ने कहा था कि आओ मैं तुमको एक जन्नती औरत के बारे में बताऊं, एक जन्नती औरत के बारे में बताऊं। कहा बताइए। वो काली औरत दिखाई दे रही थी, कहा हाज़िहिल मरअतु सौदा, काली कलौटी औरत है, ये जन्नती है। कैसे? वाकया पूछा, कैसे जन्नती है? अल्लाह के नबी का वाकया सहाबी ने अपने शागिर्द को, ताबई को बतलाया। क्या मतलब? कहा ये काली कलौटी औरत जो है अल्लाह के नबी के पास आई थी और इसने कहा था अल्लाह के नबी इन्नी उसराउ वह आता कश्यप, अल्लाह के नबी मेरे साथ एक बहुत बड़ी मुश्किल है, मुश्किल ये है कि मुझे दौरा पड़ता है, मुझे क्या होता है, मुझे दौरा पड़ता है, यानी मैं दिमागी दौरे की वजह से मेरी अकल काम नहीं करती और मैं गिर पड़ती हूँ और जब गिर पड़ती हूँ तो मुझे होश नहीं रहता और उसकी वजह से मैं बेपर्दा हो जाती हूँ, मेरे कपड़े बदन से इधर उधर हो जाते हैं, मुझे होश नहीं, मैं जान नहीं पाती हूँ, मेरा कपड़ा हट जाता है और मैं मतलब यानी सतर मेरा खुल जाता है। इसलिए अल्लाह के नबी आप मुझसे, मेरे लिए अल्लाह से दुआ कर दीजिए कि अल्लाह ताला मुझे शिफा दे दे, ये दौरा पड़ना बंद हो जाए। गौर से सुनो, दौरा पड़ना बंद हो जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारे लिए दुआ कर दूं और अल्लाह तबारक व तआला शिफा दे देगा, और अगर तुम चाहो तो तुम इसी तकलीफ पर सब्र कर लो, अल्लाह ताला इसके बदले तुम्हें जन्नत दे देगा। औरत ने कहा कि अल्लाह के नबी इतना बड़ा बदला है इस पर, तो ठीक है मेरे लिए आप शिफायाबी की दुआ मत कीजिए, मुझे जन्नत चाहिए। जाहिर है कि जब अल्लाह के नबी ने फरमा दिया इसके बदले जन्नत मिलेगा, सब्र करेगी जन्नत पाएगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसने फिर कहा कि अल्लाह के नबी लेकिन एक दरख्वास्त यह है कि आप मेरे लिए इतनी दुआ ज़रूर कर दीजिए कि मैं बापर्दा रहूँ, जब मुझे मिर्गी आए, दिमागी दौरा पड़े, तो मेरा पर्दा ना हटे, मेरा कपड़ा मेरे जिस्म से ना हटे, मैं बेपर्दा ना हो। अल्लाह के नबी ने दुआ फरमा दी और ये मसला भी ख़त्म हो गया। अब आप देखिए इसके अंदर क्या था, इसको सरा कहा गया। जो मामला जिन और शैतान से होता है, दाखिल होने से, सवार होने से, वही मामला इस मिर्गी की बीमारी के अंदर भी होता है।
ये बात इसलिए आपको याद रखना है, इसलिए याद रखना है कि आज बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं, मैं उन बीमारियों का नाम भी आगे लूंगा, कुछ बीमारियां हमने नोट की हैं अपनी उलमा की किताबों से, उन बीमारियों का नाम लूंगा कि वो बीमारियां एक दूसरे से मिलती जुलती हैं। उन तमाम बीमारियों का जो रिजल्ट है, जो खुलासा है, जो निचोड़ है, वो यही है कि उन बीमारियों की वजह से भी वैसा ही कुछ होता है जैसा शैतान के हमला करने से होता है। शैतान के सवार करने से, शब सवार होने से, शैतान के घुस जाने से, किसी इंसान के अंदर दाखिल हो जाने से, वही कुछ होता है, जो कुछ होता है वही उन बीमारियों से भी होता है। जैसा कि हमारे सामने अल्लाह के नबी की एक हदीस भी यहाँ पर मौजूद है। अब ये जाहिर पुरानी बात है, अल्लाह के नबी के ज़माने की बात है, उसके बाद मेडिकल साइंस तजर्बा तरक्की करता चला गया, आज बहुत सारी बीमारियाँ वजूद में आ गई हैं। उन बीमारियों की कैफियत जब आप देखने जाएंगे ना बीमारी में होता क्या है, तो आपको यही मिलेगा, दिमाग काम नहीं करता, होश ठिकाने नहीं रहता और बर्डन रहता है, जिस्म के अंदर चिड़चिड़ापन रहता है और अजीब गरीब कैफियत रहती है। मरीज जो है अपने माँ को मारता है, अपने बाप को मारता है, अपने बच्चों को मारता पीटता, यानी जो कुछ आप बताएंगे ना, जिन के शैतान के दाखिल होने से जो कुछ होता है, बिल्कुल वो सारे काम इन सारी बीमारियों में भी होते हैं, जो बीमारियाँ आज बड़ी तादाद में हमारे दरमियान मौजूद हैं। लेकिन अफसोस ये है कि ऐसा मसला होता है, ऐसा मसला होता है तो हम ये समझते हैं, हम ये समझते हैं कि हमने चेक करा लिया, हमने क्या कहते हैं सोनोग्राफी करा ली, हमने क्या कहते हैं वो बारीक जो एक्सरे होता है, बारीक एक्सरे करा लिया, एमआरआई करा लिया, कुछ नहीं निकला, कुछ नहीं निकला, इसका मतलब क्या है? इसके मतलब अब एमआरआई करने के बाद फिर कौन सा स्टेप बाकी बचता है भाई? राखी का है कि अब मेडिकल साइंस फेल है, क्योंकि कहीं भी किसी भी लैब में टेस्ट करने के बाद कोई भी बीमारी नहीं मिल रही है। इसका मतलब यह है कि अब अगर कुछ है तो सिर्फ जिन और शैतान का असर है, इसलिए अब इसका इलाज करने के लिए राखियों को बुलाना पड़ेगा, इलाज करने वालों को बुलाना पड़ेगा। अब अगर ये भी कह लेते, अगर मुसलमान ये कह ले कि नहीं अब ये चेकअप में तो नहीं आ रहा है, टेस्टिंग में नहीं आ रहा है, डायग्नोस्टिंग में नहीं आ रहा है, इसका मतलब यह कि हो सकता है ये कुछ जादू या जिन का असर हो, तो चलो दुआ पढ़ना शुरू कर देते हैं, चलो अजगार पढ़ते हैं, चलो सूरह फातिहा की तिलावत करते हैं, चलो कुल हुवल्लाहु अहद की तिलावत करते हैं, मुअव्वज़तैन कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक और कुल अऊज़ु बिरब्बिल रब्बिन नास की तिलावत करते हैं, और इन्नी उईज़ुका अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका अल्लाहुम्मा अंतश शाफ़ी वगैरह, ये सब करना शुरू कर देते हैं। अगर ये फैसला करता मुसलमान तो अल्हम्दुलिल्लाह उसका ईमान तो खतरे में नहीं पड़ता, उसकी इज्जत तो खतरे में नहीं जाती, उसका माल तो हराम तरीके से बातिल तरीके से नहीं खाया जाता। लेकिन अफसोस वो ये नहीं कहता है कि चेकअप में नहीं पूछा रहा है, इसलिए हो सकता है कुछ शैतान का असर हो, चलो अज़कार पढ़ते हैं, दुआएं करते हैं, कुरान की तिलावत करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला के अस्माए हुस्ना पढ़ते हैं, इंशाअल्लाह तबारक व तआला इसके जरिए अगर कोई शैतान जादू का असर होगा तो खत्म हो जाएगा। वो इसकी तौफीक नहीं पाता, इसके लिए तैयार नहीं होता, उसका दिमाग इस तरफ नहीं जाता, बल्कि उसका दिमाग जाता है कि अब ये फला राकी इलाज करेगा तो ठीक होगा, इसलिए उसको सफर का खर्च देकर उसको बुलाया जाए, वो आए सफर करके दो दिन चार दिन हफ्ता दस दिन या दो चार घंटे आठ घंटे रहे, इलाज करे 10-20 हज़ार 50 हज़ार अपनी फीस बयान करे और उसके बाद फीस लेकर के वो चला जाए। समझ रहे हैं, ये किया जाता है। अच्छा एक बात और रह गई है, आपके जहन में कंफ्यूजन नहीं आना चाहिए, आप सोच रहे होंगे कि मैं ये कह रहा हूँ अच्छा तो ठीक है, बहरहाल यहाँ पर क्लोज करते हैं, जो भी बात बाकी वो बातें मगरिब के बाद करेंगे और सवाल वगैरह का जो सेशन वो भी मगरिब के बाद होगा, अगर मुझे याद दिलाएगा कहाँ बात है तो भूल जाऊँगा मैं क्या बात करनी है। अच्छा इसी पर मैं इत्तेफ़ा करता हूँ, अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक ताला जो कुछ भी हमने कहा है, हमने बात को इसलिए लंबा किया है ताकि आप शुरू से बातों को समझें और ऐसा ना हो कि मैं सिर्फ आया हूँ आपको बता रहा हूँ कि राखियों को छोड़ दो। मुझे कोई नफरत नहीं है मेरे भाइयों, किसी से ज़ाती नफरत नहीं है, लेकिन ये राखियों का फितना बड़ा ख़तरनाक हो गया है, हमारे अकीदे के लिए ख़तरनाक हुआ और ये सबसे बड़ा नुकसान है हमारा, इससे बड़ा नुकसान नहीं है। अगर हमारा अकीदा चला गया है और अगर ये शैतान चला भी जाएगा, निकल भी जाएगा, तो अकीदा बिगड़ चुका है, इसलिए बहुत ख़तरनाक मसला। आप सोचेंगे कहाँ अकीदे की बिगड़ने की बात मैं कर रहा हूँ, अभी बताऊँगा मैं आपको कि अकीदे का फसाद कहाँ से आता है और ये कितना ख़तरनाक मसला है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको नेक सोचने की, नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।
मुरसलीन नबीना मोहम्मद वाला आलिहि वसहबी अजमईन व बाद। ब्रदरान इस्लाम, बात ही चल रही थी मजलिस में मगरिब की नमाज से पहले आखिरी बात ही चल रही थी कि जो असर होता है जिनों के शैतानों के सवार होने से और उसकी जो उसका जो नतीजा निकलता है उसी तरह के नतीजे बहुत सारी बीमारियों के भी हैं। इसलिए ये कन्फ्यूज़न कभी नहीं होनी चाहिए कि ऐसी ऐसी कैफियत है इसलिए वो जिन्नात के असर से ही है और शैतान के आसर ही की वजह से है। बहुत सारी बीमारियां हैं जिसमें वही कैफियत होती है। जहाँ तक रही बात कि आपने चेकअप कराया, चेकअप में नहीं दिखाई दिया या वहाँ कराए, कई बार कराए नहीं दे, ये कोई दलील नहीं है कि अब उसके ऊपर शैतान ही है, उसके ऊपर जिन्न ही है। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं मेरे भाई। कितनी मरतबा ऐसा होता है कि बीमारियाँ नहीं आती हैं चेकअप में, रिपोर्ट में नहीं आती हैं, लेकिन बीमारी वो रहती है बहुत दिनों के बाद या साल भर के बाद, छः महीने के बाद फिर कहीं लैब में आप चेकअप कराते हैं, या अगर नहीं कहीं पता चलता है मौत के टाइम जब मौत का कॉज देखा जाता है, डॉक्टर जब ये बताता है कि मौत की वजह क्या है तो पता चलता है कि दिमाग के नस की ब्लॉकेज की वजह से मौत हुई है। तो ये कोई दलील नहीं। कहने का मतलब ये है कि मसला ये है कि आजकल के जो हमारे राती हजरात हैं उनका एक बहुत बड़ा मसला ये है कि वो क्या कहते हैं कि जिस चीज़ का भी आप इलाज कराएं, जिस चीज़ का भी आप डॉक्टर के पास जाकर के दिखाएं, वो चेकअप लिखे और डायग्नोज किया जाए, रिपोर्ट में कुछ ना आए तो आप समझ लें कि वो क्या है, वो सिर्फ़ और सिर्फ जिन और शैतान का असर है, जादू का असर है। ये जो कायदा बताया जाता है, जो सिस्टम बताया जाता है, ये खिलाफ है, किताब और सुन्नत के खिलाफ है। ऐसी कोई दलील नहीं है मेरे भाइयों के इलाज करा रहे हैं आप अंग्रेज़ी मेडिकल साइंस का और रिपोर्ट में नहीं आ रहा तो वो जिन और शैतानी। आप सोचिए बड़ी बड़ी बीमारियाँ हैं मेरे भाइयों, कैंसर जैसी बीमारी है इस जो जिसके बारे में आप जानते हैं कि कितना ख़तरनाक है। आमतौर पर उसको मरज़ुल मौत कहा जाता है। ऐसा मर्ज़ है कि आमतौर पर मौत के घाट उतर जाता है इंसान। इसमें एक मुश्किल ये है कि अब अगर मिसाल के तौर पर कैंसर का मरज़ है, अब कैंसर एक इतना ख़तरनाक मर्ज़ है कि आदमी बाकायदा यानी डे टू डे टाइम से टाइम उसका खाना पीना दवा इलाज हर चीज़ टाइम से आदमी करता है कुछ ताकि उसका उसकी हिफाजत हो, उसकी जरासीम वगैरह ज़्यादा बढ़ने ना पाए, फैलने ना पाए। अब आजकल के राखियों का एक मसला ये है कि वो ये भी कहते हैं कि पहला काम ये कि हम आपको इलाज करने जा रहे हैं, कैंसर का इलाज रुकिया में है, कैंसर का इलाज रुकिया में है, दुआ पढ़ेंगे, दम करेंगे, कुरान पढ़ेंगे, दुआएँ पढ़ेंगे, हम इलाज करेंगे, इसके ज़रिए से आपका कैंसर ठीक हो जाएगा। उसके लिए पहली शर्त यह लगाते हैं कि आप डॉक्टरों की दवाएँ बंद कर दें। क्यों भाई, डॉक्टरों की दवाएँ बंद करने की वजह क्या है? क्या ये इलाज और ये इलाज, इन दोनों इलाजों यानी इलाज तिब्बी इलाज दवाओं के इलाज और अल्लाह तबारक व तआला के कलाम और रबी की सुन्नत से दुआओं का जो इलाज है, ये दुआएं और ये दवाएं क्या दोनों में कोई टकराव है, कोई तारुज़ है कि वो आपको दुआएं करनी है तो आपको बंद करना पड़ेगा? ये क्यों कहा जाता है आखिर? बहुत ताज्जुब की बात है मेरे भाइयों, इस जुल्म मरीज के ऊपर। और ऐसे वाकयात एक नहीं दसियों वाकयात हम खुद जानते हैं इसी मुल्क हिंदुस्तान के राकियों के जरिए से कि उन्होंने बहुत सारे मरीजों को दवा खाने से पाबंदी लगा दी कि दवाएं आप बंद कर दो, दवाएं आप बंद कर दो, हम इलाज कर रहे हैं इसे ठीक हो जाएगा। मेरे भाइयों नतीजा ये हुआ कि हफ्ते महीने दो महीने डेढ़ महीने के अंदर अंदर पेशेंट की मौत हो गई। डॉक्टरों के पास जब मौत की खबर पहुंची, पूछा गया, डॉक्टर ने चेक किया रिपोर्ट देने के लिए कि मौत हो गई है, तो चेक किया जाता है कि मौत की वजह क्या है, सबब क्या बना मौत का, पता चला कि इसको फला मर्ज था और इसकी दवा का डोज जो डेली जाता था वो पिछले डेढ़ महीने से बंद कर दिया गया था, 15 दिन से बंद कर दिया गया, एक महीने से बंद कर दिया गया, एक हफ्ते से बंद कर दिया गया, और डोज जब बदन के अंदर से ख़त्म हो गया उसका असर, तो इंसान फिर उस मर्ज पर काबू नहीं पा सका और उसकी मौत। मेरे भाइयों दवा इलाज जो चल रहा है उसे चलने दो, उसके साथ आप दम करो, उसके साथ आप कुरान की आयतें पढ़ो, दुआएं पढ़ो, अस्कार पढ़ो, ये इलाज का तरीका होना चाहिए। लेकिन आमतौर पर रुपया करने वालों को मुझे नहीं समझ में आया कि इसके पीछे राखियों का मकसद क्या है। क्या वो क्रेडिट लेना चाहते हैं कि दवाएँ बंद कर दी गई, हम इलाज कर रहे हैं, हमारे इलाज से ठीक हो गया मरीज? मेरे भाइयों ये बहुत अजीबोगरीब बात है। तो ये टकराव नहीं है, अल्लाह के कलाम की दुआओं में और ऐसे ही मेडिकल साइंस के जरिए इलाज करने में दोनों में कोई टकराव नहीं है। बल्कि यही ज़रूरी है कि आपको कोई भी राखी बड़ा से बड़ा आपको मना करे कि आप दवा मत खाएं, आप बिल्कुल किसी राखी की बात ना माने। मैं नहीं कहता कि मौत किसी के हाथ में है, मौत अल्लाह के हाथ में, मौत वक्त पर इंसान को लिखी हुई मौत आ जाएगी,
मौत को कोई ना राखी रोक सकता है ना कोई डॉक्टर रोक सकता है, लेकिन ये उसूल शरीयत का गलत है शरीयत के मुताबिक कि आदमी जो है वो दवाओं पर पाबंदी लगाए और कहे कि हम दुआ कर रहे हैं, तो ये गलत है मेरे भाई। कोई भी राखी आपको कहे आज की तारीख से आप सुन लीजिए मेहरबानी करके, कोई भी राखी यानी आपके बीच का भी कोई राखी कहे कि नहीं मैं दुआ करता हूँ लेकिन आप दवाएं क्यों खाते बंद कर दीजिए, तो आप मत मानिए, आप दवाएं भी जारी रखिए और दुआओं का सिलसिला भी जारी रखिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने दो वाकया पेश आया था, हजरत उस्मान बिन अबुल आस जिसको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ का ताइफ की जिम्मेदारी दी थी, ताइफ का गवर्नर बनाया था, उनके साथ ऐसा कुछ मसला होने लगा, वो कहने लगे कि आजकल पता नहीं नमाज में अल्लाह के नबी मुझे कुछ अजीब कैफियत होती है, मुझे पता ही नहीं चलता है कि नमाज मैंने कितनी पढ़ी, एक रकात हुई दो रकात हुई पढ़ी कि नहीं पढ़ी नमाज, कुछ मुझे सही समझ में नहीं आता, मेरा सहन जो है ना वो डिस्टर्ब रहता है, इसलिए मैं अल्लाह के नबी आपके पास आया हूँ कि आपसे बताऊँ कि अल्लाह के नबी क्या मसला है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि करीब आओ, करीब आ गए, करीब आकर के बैठे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ज़ात शैतान, ये शैतान है, ये क्या है शैतान है, ये भी आप याद रखना, अभी आगे बात करना है मुझे, ये आज जो राकी हजरात बता देते हैं कि फला मरीज के अंदर शैतान है, फला मरीज के अंदर जिन है, जिन्निया है, वो इस धर्म का है, इस अकीदे का है, इसकी क्या हैसियत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैसे पता चला कि जिन है, कैसे मालूम पड़ा, हमारे पास क्या जवाब हो सकता है, यही जवाब है ना कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला बताता है, वही के जरिए मालूम पड़ता है, अल्लाह के नबी कोई ऐसी बात नहीं बोलते जिसका जो वही से ना, आपने बता दिया एक चीज जो दिखाई नहीं दे रही है अंदर है उस आदमी के, कहां से बताया, अल्लाह तबारक व तआला के बताने से बताया, उसके अंदर शैतान ही। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुंह खोलो, मुंह खोलो, उन्होंने फदफल फी फी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन मरतबा उसके अंदर इस तरह थुतकारा यानी थूक के जर्रात उनके मुंह में गए, थुतकार फूकना नहीं है थुतकारना है यानी थूक के जर्रात, क्योंकि उसमें दुआएं उसमें कुरान पढ़ा गया है, तो वो जर्रात मुंह के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह से निकल के उनके मुंह में गए। उसके बाद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने पहले हाथ पर सीने पर हाथ से मारा भी, बराबा भी अला सदर ही सीने पर हाथ मारा, उसके बाद आपने उनके मुंह में तीन मरतबा थुतकारा, और उसके बाद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ओ फुरुज अदुवल्ला, अल्लाह के दुश्मन निकल। अब आप देखिए कि अल्लाह के नबी को पता चला अल्लाह की तरफ से, इसलिए आपने बता दिया कि इसके अंदर शैतान है, फिर आपने उसका इलाज कर दिया। आजकल का राती कैसे जानता है कि इसके अंदर शैतान है, कैसे जानता है भाई बताइए, आप कह सकते हैं कि और लोग कैसे जानते थे, हम ये देखना चाहते हैं कि क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा आपके बाद उम्मत के किसी सहाबी ताबई तबे ताबई इमाम मुहद्दिस से भी ऐसा वाकया कहीं मिलता है कि उसने भी जान लिया हो कि फला के अंदर शैतान है, बताइए आप कैसे पता चला। ये बात तो ठीक है कि रुकिया किया जाए, दुआएं पढ़ी जाएं, दम की जाएं, लेकिन ये कैसे बताया जाता है कि इसके अंदर शैतान है, एक एक शैतान, एक है दो है दस है, सब बताया जाता है, मर्द है कि औरत है, काफिरा है कि मुस्लिमा है, काफिर है कि मुस्लिम है, सब बता दिया जाता है, बताइए आप कैसे मालूम पड़ता है मेरे भाई। आप कहेंगे कि वो खुद बोलता है, उसके बोलने का क्या एतबार है, सदका का वह हुआ कजूर, झूठा है वो, झूठा है मेरे भाइयों, कैसे उसकी बात पर एतबार दिया जा सकता है कि वो शैतान आपसे सच बोल रहा है, उसके बोलने का एतबार कैसे हो सकता है। एक शख्स रुकिया करने के लिए आया है, कुरान से रुकिया करने का दावा करता है, कुरान से रुकिया दावा करने वाला आदमी शैतान की बात पर एतमाद करता है, बताइए आप कैसे मालूम पड़ सकता है। तो ये बात 100% गलत है, शैतान शैतान है या नहीं है, जो कैफियत है उसकी, अगर वो लगता है कि वो मरीज है बीमार है, समझ रहे, तो दुआ करना कभी मना नहीं है, दुआ उसके ऊपर पढ़ा जाए दम किया जाए इसमें कोई मना नहीं, लेकिन बताना कि शैतान है, बताना कि जिन है इसके अंदर, मुजक्कर मुअन्नस मुस्लिम काफिर, ये बिल्कुल सरासर झूठी दावेदारी है, इसकी कोई दलील नहीं किसी राकी के पास कि उसके अंदर शैतान है उसके अंदर जिन, ये सफेद झूठ है मेरे भाई, झूठ है ये। या फिर ये बात को भी याद रखें, या फिर ये हो सकता है कि वो रुकिया करने वाला आदमी जिनों से मदद लेता हो, जिनों से मदद लेकर के बाद बतलाता हो, इस्तियाना बिल जिन, जिनों के जरिए से मदद लेना, और जिनों के जरिए से मदद लेता है, तो वो आदमी राकी इस्लामी नहीं हो सकता है, वो काहिन है, वो झूठा जादूगर है जिसका ताल्लुक जिनों से है, जिनों से मदद लेना हराम है। आप बात समझ रहे हैं,
ये उसूली बात है, जज्बाती बात करके फ़ायदा नहीं है, उसूली बातें हैं, उसको नहीं मालूम पड़ सकता कि शैतान है, क्योंकि अल्लाह के नबी को वही के जरिए से मालूम पड़ा। अगर वो कहता मुझे मालूम है तो झूठ बोलता है, और या तो सच अगर बोलता है वाकई उसके अंदर जिन है, और वाकई जिन अगर हो तो फिर वो मेरे भाइयों किसी जिन से मदद लेता होगा, और जिन्नों से मदद लेना इस्लाम के अंदर हराम है, समझ रहे हैं। ये बहुत उसूली अकीदा है। दूसरा वाक्य जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, उसमें यह था कि अल्लाह के नबी अपने सहाबी के साथ सफर में जा रहे थे हजरत याला के साथ में, और रास्ते में एक औरत नजर आई। उस औरत ने अपने बच्चे को ले रखा था, उस बच्चे की शक्ल जो है वो बदली हुई थी, ऐसा लग रहा था कि इसके चेहरे के ऊपर पसमुर्दगी के आसार हैं, और बिल्कुल वो बेचैन सा लग रहा है बच्चा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा बच्चे को क्या हुआ, माँ ने बताया कि ये पता नहीं 2-3 दिन से अजीबोगरीब इसकी हालत हो रही है, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। अल्लाह के नबी ने फरमाया ज़रा लाओ बच्चे को, आप सवार थे सवारी के ऊपर। उस औरत ने अपने बच्चे को बढ़ाया अल्लाह के नबी सल्लम को, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बच्चे को देखा तो आप अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई, उसके मुंह में 3 मरतबा थुतकारा यानी दुआ पढ़ करके फूंका, और आपने कहा बिस्मिल्लाह अना अब्दुल्लाह इख्सा अदुवल्लाह, अल्लाह के नाम से मैं अल्लाह का बंदा हूं, ए अल्लाह के दुश्मन रुस्वा हो, ए अल्लाह के दुश्मन जलील हो। इस तरीके से अल्लाह के नबी, जाहिर है कि अल्लाह के नबी को कैसे मालूम पड़ा कि बच्चे के अंदर जिन, बच्चे के अंदर शैतान, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से पता चला, अल्लाह के बताने से आपको पता चला मेरे भाइयों। वमा यंतिकु अनिल हवा, आप अपने मन से कुछ नहीं बोलते थे, ये फैसला करना जो दिखाई नहीं दे रहा है, गैब का छुपा हुआ है, आपने बता दिया कि वो जिन है, वो शैतान है। अल्लाह बर खुलासा ये है कि कोई भी राकी अगर दावा करता है जिन शैतान है, तो 2 में से 1 बात है, या तो वो झूठ बोल रहा है, और या तो वो जिनों से मदद ले रहा है, और ये दोनों चीज़ें हराम हैं, एक दूसरे से ज्यादा कड़वा है, वो उससे ज्यादा कड़वा है और वो उससे ज्यादा कड़वा है, दोनों बातें गलत है मेरे भाई। मैं ये कह रहा था कि इस तरह की बीमारियों, इस तरह की जो कैफियत होती है जिन और शैतान के सवार होने से, आसेब की वजह से, वो कई बीमारियों की वजह से भी वो कैफियत होती है। उन बीमारियों में चंद एक नाम यहाँ पर है, कलक और इस्तराब एक बीमारी होती है, हिस्टेरिया एक बीमारी होती है, वहम एक बीमारी होती है, खबत एक बीमारी होती है, ये सब बीमारियों के नाम हैं, हम इसकी कैफियत बताने की पोजीशन में नहीं है। हज़यान एक बीमारी होती है, और ये नाम जो मैं ले रहा हूँ ये अरबी के नाम ले रहा हूँ, क्योंकि ये नाम अरबी किताबों से लिए गए हैं, इनके अंग्रेज़ी नाम भी हैं, इनके उर्दू नाम भी हैं, लेकिन हमें उसका इस वक्त इल्म नहीं है। ऐसी और भी बहुत सारी बीमारियाँ, ऐसे ही कोई आदमी नशे का आदी होता है ना, नशे का आदि, बहुत ज़्यादा सिगरेट पीता है, बहुत ज़्यादा बीड़ी पीता है, या जो आजकल चल रहा है ये है ना, गोवा गुटखा नशवार भंग वगैरह जो पीते हैं, बहुत कसरत से पीते हैं, बहुत दिनों तक वो असर नहीं करता है, उसका कोई नेगेटिव असर दिखाई नहीं देता, लेकिन एक अरसे के बाद उसके ऊपर उसका असर होता है, तो यही कैफियत रहती है जो शैतान के और जिन के किसी इंसान के ऊपर आने की वजह से होती है। उसका दिमाग काम नहीं करता, उसकी अकल ठिकाने नहीं होती, वो बिल्कुल अजीब गरीब होता है, पागलपनी सी हरकतें करता है, तो आदमी समझता है कि जिन और शैतान है इसके ऊपर, जबकि ये खुद उसके नशा करने की लत का नतीजा है, नशा करने की लत का नतीजा मेरे भाइयों, जिसकी वजह से वो ऐसा होता है। बहरहाल मेरे भाइयों, तो ये आप जान लीजिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बातें हैं उसकी हैसियत शरीयत की है, उसकी हैसियत दीन की है, और आज कोई इसका दावा करता है तो ये दावा झूठा है। अबू बकर उमर उस्मान अली खुलफाए राशिदीन सहाबे किराम तक पूरी उम्मत में आप एक दो वाकया भी कहीं आपको ऐसा नहीं मिलेगा कि जैसे अल्लाह के नबी ने फरमा दिया इसके अंदर शैतान है, इसके अंदर जिन है, ऐसे किसी सहाबी ने कहा हो किसी के बारे में कि इसके अंदर जिन है। इसलिए कि ये पता नहीं चल सकता मेरे भाइयों, किसी को ये मालूम नहीं पड़ सकता, इसलिए दावा झूठा है मेरे भाइयों। मेरे बुजुर्गों, मैं आपके सामने ये बात अर्ज कर चुका हूं कि सबसे पहला काम क्या है, सबसे पहला काम है कि तकलीफ हो तो दवा इलाज कराओ। दुआ मना नहीं है, दुआ पर डिपेंड मत हो, क्योंकि दवा इलाज का अल्लाह ने हुक्म दिया है, दुआएं भी करते रहो, खुद करो दुआएं, राकियों को बुलाने की कोई जरूरत नहीं है। मैं अभी बात करना चाहता हूं इसके बारे में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों में हमें पता चलता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें रुकिया यानी वो दुआएं जो इस तरह की किसी भी तकलीफ के ऊपर पढ़ करके मरीज पर दम किया जाता है, वो दुआएं कौन कौन सी हैं। यहां 2 बातें आपको खासतौर पर याद रखना है। एक बात ये भी याद रखना है कि ये मसला दुआओं के पढ़ने का अपनी मर्जी पर डिपेंड नहीं है, अपनी मर्जी पर डिपेंड नहीं है कि आदमी ने फला बीमारी के लिए फला आयत को बना लिया, ये बीमारी है कैंसर है, मिसाल के तौर पर कैंसर पर पढ़ रहे हैं आजकल,
कैंसर है, कैंसर के लिए सूरह बकरा की फला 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 आयत नंबर फला, सूरह बकरा की फला फला, सूरह आले इमरान की फला आयत, सूरह जिन की फला आयत, सूरह शोरा की फला आयत, फला फला सूर, ये जो बना लिया जाता है कि ये रुकिया कैंसर का है, ये रुकिया शुगर का है, ये रुकिया हार्ट का है, ये रुकिया सर दर्द का है, ये सरासर बेबुनियाद है। दीन इस्लाम पर ज्यादती करना है और आपको इन सारे राकियों के पास ये तरीका मिलेगा, इन सब के पास रुकिए फला फला बीमारियों के लिखे हुए, कहां से बनाया इन्होंने, और ये सारे बनावटी रुकिए ला ला करके आप पर पढ़ते हैं, आप बुलाते हैं। हमारी माए बहनें, इनके यहां और ज्यादा बीमारियां होती हैं। अल्लाह तबारक व ताला, अजीब व गरीब मसला है मेरे भाइयों कि इन इस रुकिए के इस पूरे मसले में शैतान जिन भूत प्रेत आसेब और जादू टोना टोटका नजरे बद, इसमें 99% औरतें क्यों रहती हैं? क्योंकि इसका ताल्लुक जिन से, इसका ताल्लुक शैतान से। ये आसेब भी शैतान का है और ये जादू भी क्या है, जादू टोना भी क्या है, ये शैतान का है। और शैतान का सबसे बड़ा मोहरा ये हमारी माए बहने हैं, औरतें। औरतों का फितना सबसे बड़ा फितना है, इनको सबसे ज्यादा शैतान अपने कब्जे में लेता है। सबसे बड़ी जो बीमारी है ना औरतों के यहां, हमारी माओ बहनों के यहां, वो बीमारी है तवहुम की। तवहुम की बीमारी है, इन्हें वहम हो जाता है। इनके साथ कोई मसला होता है तो इनका दिमाग पहले कहां जाता है, सीधे आसेब की तरफ चला जाता है, सीधे जिन शैतान की तरफ चला जाता है। कोई मेरे ऊपर आता है, कोई मेरे ऊपर सवार होता है, कोई मेरे अंदर दाखिल हो जाता है, किसी ने करके खिला दिया होगा, किसी ने कुछ कुछ पिला दिया होगा, किसी ने कुछ करनी कर दी है, किसी ने कुछ, इस तरह की बातें सबसे पहले इनके पास आती हैं। ये वहम की बीमारी तवहुम। इंसान का अकीदा कमजोर है, इंसान का ईमान कमजोर है, इंसान का तवक्कुल कमजोर है, औरतों का अल्लाह पर तवक्कुल कमजोर है, इनका अल्लाह तबारक व तआला की तकदीर पर भरोसा कुछ भी नहीं है। थोड़ी सी बात हुई, 50 रुपए की दवा लेकर के आए, एक बार नहीं आराम हुआ तो क्या है, कोई ना कोई शैतान का, जिन्नात का, भूत का, प्रेत का, कोई जादू टोने का असर होगा। इसलिए अब शोहरों के पीछे पड़ पड़ गए, भाइयों के पीछे पड़ पड़ गए, बाप के पीछे पड़ पड़ करके, चलो बुलाओ फला राकी को, राकी बुलाओ, उससे इलाज करवाओ, हमें चैन नहीं है क्योंकि हमारे अंदर शैतान है, हमें किसी ने करके खिला दिया है, हमें चैन नहीं आता, हम बहुत बेचैन है। या बहुत सारे लोग, घर के लोग परेशान होते हैं, उनके घर के किसी बच्चे का, किसी औरत का, किसी खातून का, किसी मर्द का कोई मामला है और इस तरह से वो कोई उलझन का शिकार है, अकली तौर पर उसका, उसका दिमागी तौर पर वो उसको दौरे पड़ते हैं, हाजिरी जैसा समझता है कि उस पर शैतान आ रहा है, और फौरी तौर पर वो राखियों को बुला करके और पैसे दे दे करके मेरे भाइयों इलाज करवाते हैं। मैं ये कहता हूँ कि अगर आपको इलाज करना है, आप कुरान करीम से इलाज करें। अल्लाह का कलाम हमारे सामने है, अल्लाह के नबी का फरमान हमारे सामने। ये इलाज वो इलाज है जो इलाज हम सब के पास है, जो मेडिकल साइंस है, तिब मेडिकल साइंस, अंग्रेजी दवाएं एलोपैथिक जिसको कहा जाता है, या और जो दूसरी दवाएं, इन दवाओं का मामला मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों और माँ और बहनों, इस बात को आप जान लें कि इन दवाओं का ताल्लुक एक्सपीरियंस से है, इसका ताल्लुक तजर्बे से है। कौन सी दवा किस पर असर करती है, कौन सा ड्रग किस पर काम करता है, कौन सा डॉक्टर ज्यादा एक्सपीरियंस वाला है, किसके पास ज्यादा मालूमात है, किस कौन सा डॉक्टर सीनियर है, कौन सा डॉक्टर जूनियर है, ये तो मामला डॉक्टरों से ताल्लुक रखता है। तो आप छोटे डॉक्टर के पास ना जाइए, छोटे के पास लेकर के आए हैं नहीं काम कर रहा, बड़े डॉक्टर के पास जाइए, और बड़े डॉक्टर के पास जाइए, बड़े हॉस्पिटल में दिखाइए। ये डॉक्टरों के पास तो ठीक है कि फला डॉक्टर को दिखाओ, ज्यादा एक्सपीरियंस उसके पास, लेकिन रुकिए का मसला, दुआओं का मसला, इससे डॉक्टरों का कोई ताल्लुक नहीं, राकियों का कोई ताल्लुक नहीं है। राकी नहीं इसमें कोई असर रखता है, इसमें मसला पढ़ने वाले का नहीं है, इसमें मसला यह है कि कुरान है जिसके असर करने में कोई शक नहीं है, दुआएं हैं जिसके असर करने में कोई शक नहीं है, अल्लाह का कलाम है। وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ, हमने कुरान करीम में उतारा है उन चीजों को जो शिफा है ईमान वालों के लिए, रहमत है ईमान वालों के लिए, और जालिमों का नुकसान ही होगा, फायदा नहीं होगा। आप देखिए अल्लाह तबारक तआला ने कुरान उतारा, अल्लाह फरमाता है शिफा कुल हुवा लिल्लज़ीन आमनू हुदा व शिफा, ईमान वालों के लिए ये कुरान करीम हिदायत का जरिया है और शिफा का जरिया, जिस्मानी हिदायत का भी जरिया है जैसे ईमानी, और रूहानी हिदायत का जरिया, शिफा का जरिया। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, तो कहने का मतलब यह है कि आपको कोई तकलीफ हो जाए तो आप खुद
खुद अगर मरीज पढ़ सकता है तो पढ़े, मरीज ना पढ़ सकता हो तो उसके घर का कोई पढ़े, उसका बाप पढ़े, उसकी माँ पढ़े, उसकी बीवी पढ़े, उसका शौहर पढ़े, उसकी बहन पढ़े। क्योंकि जितना इखलास से, जितना लिल्लाहियत से, जितना ज़्यादा नेक जज्बे से, ठीक हो जाने की चाहत से जितना ज़्यादा उसका रिश्तेदार पढ़ सकता है, एक आदमी दूसरी जगह से महाराष्ट्र से बम्बई से आकर के नहीं पढ़ सकता है, दुनिया से आके नहीं पढ़ सकता है। तो कुरान अल्लाह का कलाम शिफा है, दुआएं शिफा है, अल्लाह का अल्लाह के अस्मा शिफा है, ये आपके पास मौजूद है। पढ़ने के लिए कोई जरूरी नहीं कि किसी को आप बुलाएं, आप खुद पढ़िए। आप बीमार आदमी के बाप हैं, माँ है, बाप है, शौहर है, भाई, इंसान खुद पढ़ना चाहिए। क्योंकि वो जो आदमी आता है मेरे भाइयों, वो आपके लिए हमदर्दी लेके नहीं आता, राकी आता है हमदर्द बन के नहीं आता। अगर हमदर्द बन करके आना होता इस मोहब्बत में कि आप मुसलमान भाई है, आपकी बच्ची हमारी बच्ची है, आपकी बच्ची ठीक हो जाए समझ लो हमारी बच्ची ठीक हो जाएगी, अगर इस जज्बे से आता तो आपसे फ्लाइट का टिकट और 5-स्टार होटल नहीं मांगता और 25,000 रुपया उसका चार्ज नहीं करता। लिल्लाहियत के साथ आता, अल्लाह के लिए आता है इलाज करने के लिए। ये प्रोफेशनल कारोबारी है, सब सब कारोबारी है, धोखे में ना आओ अल्लाह वास्ते। मैं आम बात करता हूं, कोई भी राकी हो सकता है। मैंने सुना है कि आप लोग भी बहुत ज्यादा राकियों के चक्कर में फंसे हुए हैं। कोई राकी वो कि आपका इलाज नहीं कर सकता। अगर आप वाकई चाहते हैं, अल्लाह का कलाम है, अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत है, उसकी तासीर है, अगर इखलास के साथ आप इलाज करेंगे खुद अल्लाह लिल्लाहियत के साथ, तो ये अल्लाह का कलाम असर करेगा। एक कारोबारी प्रोफेशनल आदमी आकर के, दुनियादार आदमी आकर के, प्रोफेशनल पैसा लेकर के पढ़ करके चले जाएगा, कोई फायदा नहीं होगा। इबादत है, इबादत में इखलास होना चाहिए। कुरान पढ़ना इबादत है कि नहीं इबादत है भाई? दुआएं पढ़ना इबादत है कि नहीं इबादत है? इबादत इखलास के बगैर कबूल हो सकती है? नहीं हो सकती है। तो एक आदमी पैसा लेके कुरान पढ़ रहा है, आपको कैसे यकीन आता है कि उसकी दुआ से आप पर असर हो जाए? कितना खतरनाक अकीदा है बताइए। फिर मसला यह है कि सवाल यह पैदा होता है कि यह क्यों मसला पैदा हो जाता है जिन मरीजों के यहां कि फला साहब को बुलाओ, वही रुपया करेंगे तो फायदा होगा, वही रुपया करेंगे तो फायदा होगा। कहते हैं फला साहब को बुलाए या फला के पास गए, उनके पास इलाज करने का कोई फायदा नहीं हुआ। फला के बारे में लोग बोल रहे हैं कि वो बहुत अच्छा रुपया करता है, वो जिस पर रुपया करता है वो ठीक हो जाता है, इसलिए उसको बुला के लाओ। तो आप बताइए, शाफी अल्लाह है कि शाफी राकी है? शिफा देने वाला कौन है भाई? अल्लाह तबारक व तआला। अल्लाह के कलाम में तासीर है कि नहीं तासीर है? कलामुल्लाह में तासीर है, दुआओं में तासीर है, अल्लाह के अस्माए हुस्ना और सिफाते उलिया में तासीर है। जब वो हमारे पास मौजूद है, पढ़ने वाले के एक्सपीरियंस का कोई दखल नहीं है, तो आप क्यों नहीं पढ़ते? आप इखलास के साथ पढ़ेंगे, अल्लाह आपको अजर भी देगा, आपके मरीज को ठीक भी कर देगा। अल्लाह के कलाम, अल्लाह की इबादत का मसला, और पैसा दे करके आप बुला करके पढ़वाएंगे, उसको पैसे से ताल्लुक है, आपके ठीक होने से कोई ताल्लुक नहीं है। और वक्त चूंकि कम है, बात करने का टाइम नहीं, वरना मैं आपको बताता कि राकियों का ढोंग क्या है। वो पैसे जो चार्ज करते हैं उसके लिए बड़ी बड़े बड़े ढोंग करने पड़ते हैं भाई, पैसे निकालने के लिए। आजकल दीन के नाम पर भी पैसे निकालने के बड़े बड़े तरीके पैदा हो गए हैं, हदीसों के हवाले देकर के लोग पैसे निकालते हैं। कहते ना अबू सईद खुदरी ने उस आदमी के ऊपर, जिस कौम में गए थे कबीले में और भूखे प्यासे थे, कहा कि जरा मेहमान नवाजी कर दो, हमको खाना खिला दो। उन लोगों ने खाना नहीं खिलाया, और जैसे वहां से निकले वो, तैसे ही अल्लाह ताला ने उनके उनके सरदार को, उनके कबीले के सरदार को बिच्छू के डंक की आजमाइश में डाल दिया, बिच्छू ने डंक मार दिया। अब ये लोग दौड़ भाग करने लगे, जाहिलियत का जंतर मंतर सब एनर्जी लगा दिया, कोई आराम नहीं हुआ। अरे बोले नहीं आराम हो रहा है, थक गए हैं, चलो जल्दी, ये लोग जो अभी आए थे जिनको हमने खाना नहीं खिलाया, जरा जल्दी चलो, हो सकता है इनसे रिक्वेस्ट करते हैं, कोई हो सकता है कुछ रुपया कर दे, उससे ठीक हो जाए। भागे भागे गए, पूछा, अरे भाई हमारे कौम के हमारे सरदार को बिच्छू ने डंक मार दिया है, क्या आप लोगों में से कोई ऐसा है जो रुपया कर दे, कोई रुपया कर दे, कोई पढ़कर दम कर दे? साहबी रसूल अबू सईद खुदरी ने क्या कहा? कहा भाई रुपया तो हम कर देंगे, लेकिन तुम लोगों ने खाना नहीं खिलाया है, हमारी मेहमान नवाजी का हक हमको नहीं दिया है, इसलिए तुम्हारे मरीज पर हम दम करेंगे इसी शर्त पर कि तुम्हारा मरीज ठीक हो जाएगा, तुम्हें इसके बदले में हमें जोल देना पड़ेगा। जोल यहां मजदूरी नहीं, राकी लोग उसको मुआवजा कहते हैं, राकी लोग उसको मजदूरी कहते हैं, ये मुआवजा नहीं है।
मुआवजा में मामला तय होता है, ये काम है इसके बदले ये मजदूरी है, ये काम इसके बदले मजदूरी है, ये जोल है, यानी क्या, हाँ आके रुपया कर दीजिए, रुपया कर दीजिए, और रुपया करने के बाद हमारा मरीज ठीक हो जाएगा, हम आपको इतनी बकरियां दे देंगे, इतने पैसे दे देंगे। ये चीज तय की उन्होंने, क्यों, इसलिए कि उन्होंने मेहमान नवाजी नहीं की थी, उन्होंने कुरान पढ़ने का पैसा नहीं लिया था, उन्होंने जो बकरियां ली वो कुरान पढ़ने के बदले में नहीं ली, इस गलती में नहीं रहना, उन्होंने कुरान पढ़ने का पैसा नहीं लिया मेरे भाइयों, उन्होंने उनके सरदार के ठीक हो जाने का पैसा लिया, उनका मरीज ठीक हो गया, बिच्छू का डंक जिसको मार दिया था वो ठीक हो गया, उसके बाद बाकायदा बात हुई कि हमारा मरीज ठीक हो गया, और जो एग्रीमेंट हुआ था कि मरीज ठीक हो जाएगा तो ला करके देंगे, मरीज ठीक हो गया, लेकर के आए और बकरियां दे करके गए, और उसके बावजूद भी सहाबा सहाबा ने उसको ले तो लिया, लेकिन उनका दिल मुतमईन नहीं था कि हमने कुरान पढ़ने कुरान पढ़ा मरीज ठीक हो गया हमने ले लिया, पता नहीं ये लेना जायज है कि नहीं जायज है, इनको डर यह था कि हमने शर्त लगा करके लिया है, शर्त लगा करके लेना दुरुस्त है कि नहीं है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के पास गए, जब आपने उसको चलने दिया, आपने फरमाया कोई बात नहीं है तुमने ले लिया तो ले लिया, लेकिन मेरे भाइयों याद रखो कि सहाबा को इत्मीनान नहीं था कि हम जो ले रहे हैं ये सही भी है। अब आप बताइए कि इस तरह से पूरा खर्चा तय करके आना, प्रोफेशनल पैसा लेकर के एक विजिट दो विजिट तीन विजिट का चार्ज करना 5,000-5,000 10,000 रुपया, और उसके बाद पैसे ऐड ऐड करके जाना, इन रियाकारों दुनियादारों से आपके मरीज को शिफा मिल सकती है? फिर ये कहना कि फला राकी दुआ करेगा तो ठीक हो जाएगा, ये तो अल्लाह तबारक व तआला पर भरोसा नहीं है क्या? हमें अल्लाह के कलाम पर भरोसा नहीं है, राकी के ऊपर भरोसा है? आप मैं कह रहा था कि अकीदे के बिगाड़ का मसला है, ये अकीदा बिगड़ रहा है, तवक्कुल जा रहा है, भरोसा जा रहा है, हमारा भरोसा अल्लाह पर होना चाहिए। वही है वईदा मरीज तू फहुआ यशफील, जब मैं बीमार होता हूं तो वो अल्लाह ही ताला मुझे शिफा देता है। इसलिए इन कारोबारियों से, इन पैसा कमाने वालों से, दुनियादारों से रुपया करना छोड़ दो, और माओ बहनों से गुजारिश है, और माओ बहनों के सरपरस्तों से गुजारिश है कि आप अल्लाह के वास्ते गैरत करो, गैरत। आप कैसे गवारा करते हैं कि एक अजनबी मर्द के हाथ में अपनी बहन को, अपनी बेटी को, अपनी बीवी को उसके हवाले कर देते हैं, वो इलाज करने के टाइम बेपर्दा उसके सामने कभी रहता है, कभी उसके सर पर हाथ लगाता है, कभी उसके बदन पर हाथ लगाता है, और कभी वो जो झूमने की नौबत आती है उसकी वजह से कपड़े इधर उधर हो जाते हैं, आदमी डर करके भाग जाता है, और वो राकी उसके हाथ को पकड़ करके, उसको पैर को पकड़ करके रोकने की कोशिश करता है, क्या ये जायज है? इसकी क्या है शरीयत के अंदर? हराम है इस्लाम के अंदर किसी अजनबी मर्द का किसी अजनबी औरत को हाथ लगाना, इस्लाम के काम के लिए हाथ लगाना दुरुस्त नहीं है। सलाम मुसाफा करना जायज है, बताइए मुसलमान का मुसलमान औरत सलाम दीन के अंदर है कि नहीं? मुसाफा करना हराम है कि नहीं? ऐसे याद रखिए, बैत करना था, अल्लाह के नबी ने बैत में भी हाथ नहीं मिलाया, आपने फरमाया मुझे हाथ नहीं मिलाना है, मैंने जबान से कह दिया है, ये जबान से बैत हो चुकी है, यहां हाथ लगाने की गुंजाइश नहीं। नबी ने हाथ नहीं लगाया जिनके बारे में कोई शक नहीं किया जा सकता। आज ये मरीज लोग और क्या कहते हैं, कहते हैं डॉक्टर हाथ लगा सकता है तो हम क्यों नहीं लगा सकते? तुम डॉक्टर कब से हो गए भाई? डॉक्टर को जो इल्म है, जो नॉलेज है, उसके हिसाब से उसको कभी उसके जिस्म पर हाथ लगाने की नौबत आती है, आला लगाने की नौबत आती है, थर्मामीटर लगाने की नौबत आती है, बॉडी की हरारत बुखार देखने की नौबत आती है, ये नौबत आती है, और ये भी उस सूरत में जायज है जब कोई लेडी डॉक्टर ना हो, कोई औरत। नहीं का मतलब ये है कि ये जो तरीका सब चल रहा है ये तरीका सरासर शरीयत के खिलाफ। तो आपने देखा अकीदे का बिगाड़ है कि नहीं? अल्लाह पर तवक्कुल कमजोर, उस राकी के ऊपर भरोसा, तकदीर पर भरोसा नहीं, राकी के ऊपर भरोसा, ये इज्जत तो आप नहीं जा रही है। आप खुद पढ़ें, मरीज खुद पढ़े, मरीज नहीं पढ़ सकता है तो आप पढ़ें, रिश्तेदार पढ़े, भाई पढ़े, बाप पढ़े, शौहर पढ़े, इनसे ज्यादा मुखलिस होकर के कोई दुआ नहीं पढ़ सकता है। इसलिए ये बात याद रखें मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, ये चंद बातें हो गई इस हवाले से कि रुकिए में जो कुछ चल रहा है ये शरीयत के खिलाफ है, और इस सिलसिले में, इस सिलसिले में जो सबसे खतरनाक मसला है कि इन राकियों ने मेडिकल डॉक्टरों की तरह, हॉस्पिटलों की तरह से पूरी मार्केटिंग किया है। मार्केटिंग करके यूट्यूब पर, फेसबुक पर, सोशल मीडिया पर अपना एडवर्टाइज करके सारी दुनिया के अंदर फैलाते हैं, वीडियो बना बना करके डालते हैं, मरीजों के साथ इलाज करते हुए वीडियो बना करके नशर करते हैं। मेरे भाई ये क्या है? ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके सहाबा ताबीन, पूरी तारीख में आप एक वाकया बता दो कि किसी आदमी ने, किसी सहाबी ने कहा हो कि मैं रुपया करने वाला हूं, आओ मेरे पास रुपया कराने के लिए, या मुझे बुलाओ मैं रुपया कर देता हूं,
मेरे भाइयों, आजकल के इन दुनिया परस्त राखियों की हम क्या बात करें, दुनियादार शहवत परस्त माल के हवस रखने वाले लोग, इनकी क्या बात करेंगे हम। मेरे भाइयों, वो अल्लाह के नेक बंदे सहाबा ताबीन की बात करता हूँ, जिनकी दुआएं अल्लाह कबूल करता था ना, जो मुस्तजाबुद दावात लोग थे, जिनकी दुआएं अल्लाह कबूल करता था, वो भी नहीं चाहते थे कि हमारे पास कोई दुआ कराने के लिए आए, वो भी नहीं चाहते थे कि हमारे बारे में किसी को मालूम पड़ जाए कि अल्लाह हमारी दुआ कबूल करता है, वरना रियाकारी हो जाएगी, दिखावा हो जाए। तो जिनकी दुआएं कबूल होती थी वो अपने आप को जाहिर नहीं करना चाहते थे, और ये दुनिया परस्त लोग मेरे भाई एडवर्टाइजमेंट कर करके सारी दुनिया के सामने अपने आप को इलाज करने वाला और राखी साबित करने के लिए तैयार है। इसलिए मेरी एक दरख्वास्त, अल्लाह वास्ते ये दिखावे का रुपया, ये कारोबारी रुपया, और ये कारोबारी रुपया करने वाले राखी, अल्लाह वास्ते इनसे अपने आप को बचाओ, अपने दीन ईमान, अपना अकीदा, अपनी इज्जत व आबरू, अपना माल, ये सब की हिफाजत करो, आपको कोई जरूरत नहीं है। कुरान आपके पास है, दुआएं आपके पास है, आप अल्लाह तबारक व तआला के कलाम को इखलास के साथ पढ़ करके अपने मरीज पर दम करें, पानी पर दम नहीं करें। ये लोग राखी लोग क्या करते हैं, पानी पर, तेल पर, जाफरान पर दम करके कहते हैं इसको लगाओ पिलाओ, और फिर उस बॉटल की कीमत, हमने कहा ना कुछ मरीज कुछ राखी कहते हैं पैसा नहीं लेता हूं, वो फीस नहीं चार्ज करते हैं, लेकिन वो जो जोड़ी हुई है ना, एक बॉटल 800 रुपए की, बॉटल 600 रुपए की, जाफरान इतने का है, ये शहद इतने का है, ये दवा इतने की है, और ये फला ये, इस नाम पर कारोबार भी करते हैं। जाओ उनके सेंटरों में बैठ करके आप देखो तो आपको पता चलेगा कि वो राखी पैसे नहीं लेता है तो उसके पास कमाने का क्या तरीका है। मेरे भाइयों, इसलिए आप इस बात को समझ लें, आप अगर कह देंगे कि हमारे पास पैसा नहीं है तो आपको बहाना बना करके निकल जाएगा, आपसे इलाज करने में आपको इंटरेस्ट नहीं लेगा, क्यों, इसलिए कि आपसे उसको फीस नहीं मिलनी, आपसे कम फीस मिलनी, आप गरीब आदमी। इसलिए अल्लाह वास्ते सूरह फातिहा की तिलावत करो, आयतुल कुर्सी पढ़ो, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक पढ़ो, कुल औज़ु बिन्नास पढ़ो, कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ो, उसके अलावा मेरे भाइयों सूरतुल बकरा की आखिरी दोनों आयतें पढ़ो। इसी तरह से जो दुआएं आई हुई हैं रुकिए की, पनाह मांगने की, वो सारी दुआएं आप पढ़ें इंशाअल्लाह तबारक व तआला, और अल्लाह पर यकीन रखें, इन दुआओं पर यकीन रखें कि शिफा अल्लाह देने वाला है, ये कलाम अल्लाह का है, और आप इखलास के साथ पढ़िए, अल्लाह ने अगर शिफा लिखी होगी शिफा हो जाएगी। ये मेरी आखिरी बात, अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला हमें रुपया शरई रुपया ये है, और ये कारोबारी रुपया जिसके बारे में बात कर रहा था, तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कारोबारी तिजारती रुपया करने कराने से बचने की तौफीक अता फरमाए, और जो शरई रुपया है उसे जानने की और उसके जरिए से अपना इलाज करने की या खुद अपने मरीजों पर पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बिल आलमीन, सल्लल्लाहु वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि अजमईन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उछलना कूदना, बेचैन होना शुरू हो जाते हैं, चीखना चिल्लाना शुरू हो जाते हैं, और कभी कभी उल्टी भी करते हैं, और रिपोर्ट में भी आता है चेक कराने पे कि दिमागी तौर पर कुछ मतलब तकलीफ है, मर्ज है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है, सवाल ये भाई का कि आखिर दुआ पढ़ने से, कुरान पढ़ने से वो मरीज चिल्लाता क्यों है, अगर उसके ऊपर शैतान नहीं है, जादू नहीं, तो चिल्लाता क्यों, ये सवाल है। ये बात उस वक्त हम कह सकते हैं कि कुरान पढ़ते हैं तो चिल्लाता है वो, जब कुरान ही पढ़ने से वो चिल्लाए। बात समझ रहे हैं ना, अगर कुरान पढ़ने से चिल्लाए, दुआ पढ़ने से चिल्लाए, अस्कार पढ़ने से चिल्लाए, रुपया पढ़ने से चिल्लाए, तब तो हम ये कह सकते हैं, यानी हमारे दिमाग में आ सकता है कि रुपया पढ़ रहे हैं इसलिए जिन है, शैतान है, इसलिए चिल्ला रही है। मेरे भाइयों, मसला ये नहीं है कि वो रुपये से चिल्ला रहा है, आप कोई भी चीज पढ़ेंगे वो चिल्लाएगा। आप कोई किताब उठा लीजिए, इंग्लिश का कोई मटेरियल उठा लीजिए, उर्दू का मटेरियल उठा लीजिए, मैगजीन उठा लीजिए, आप पेपर उठा करके आप पढ़ना चालू कर दीजिए, आप देखिए मरीज चिल्लाएगा। ये जरूरी नहीं कि उसके चिल्लाने की वजह जिन और शैतान है, उसकी वजह यह कि दिमागी तौर पर उसका दिमाग डिस्टर्ब है, उसको आवाज से डिस्टर्ब हो रहा है, आवाज बर्दाश्त नहीं कर पा रहा है उसका दिमाग, उसकी अकल इस आवाज को बर्दाश्त नहीं कर रही है, इसलिए थोड़ा भी शोर शराबा होता है, चीख पुकार होती है तो वो मारने के लिए भी तैयार हो जाता है। मेरे भाई, रही बात, तो बात वाजे हो गई ना, ये जरूरी नहीं है कि वो दुआ पढ़ने से ही चिल्लाए, वो किसी भी आवाज से, कुछ भी आप पढ़ेंगे बोलेंगे ना, आवाज शोर होगा ना, शोर, तो शोर होने से भी वो चिल्लाएगा, क्योंकि शोर होने से भी उसको ज़हनी तौर पर उसको डिस्टर्ब होता है। दूसरी बात यह है मेरे भाइयों कि जो उल्टी होती है, उल्टी होना भी इस बात की दलील नहीं है कि ये जिन और शैतान की वजह से, क्यों, इसलिए कि दिमागी चोट लगती है इंसान को, उल्टी होती है, बच्चा गिर जाता है उल्टी होती है कि नहीं होती है, हमें से कोई बड़ा भी कभी गिर जाता है सर पर, दिमाग में चोट लग जाती है, इंसान को उल्टी हो जाती है, और जब डॉक्टर के पास पहुंचते हैं, डॉक्टर पहला सवाल ये करता है, आप कहते हैं कि बच्चा मेरा गिर पड़ा,
कहां से गिरा? खाट के ऊपर से गिरा, टेबल के ऊपर से गिरा, ठीक है। डॉक्टर पूछता है, अच्छा ठीक, कब गिरा? आप कहते हैं आधे घंटे पहले, एक घंटा पहले। डॉक्टर सवाल क्या करता है? गिरने के बाद की कैफियत बतलाओ, गिरने के बाद की कैफियत बताओ। उल्टी तो नहीं हुई है, ऑमिट तो नहीं किया इसने? अगर ऑमिट नहीं किया है तो उसको वो नॉर्मल समझता है कि नॉर्मल चोट लगी होगी, दिमाग हिल झटका लग गया होगा। लेकिन अगर उल्टी हो गई है, इसका मतलब ये होता है कि दिमाग पर चोट गहरी आई है, इसलिए इसको इन्वेस्टिगेशन के लिए भेजना चाहिए। समझ रहे हैं ना? तो ये सब दलीलें नहीं है इस बात की कि उल्टी कर रहा है तो मरीज। अब क्या कहते हैं लोग? कहते हैं कि फला राखी आया, उसने दुआ किया, उसने इलाज किया, पढ़ा, और पढ़ने के बाद वो मतलब चीखने चिल्लाने लगा मरीज, या वो औरत चीखने चिल्लाने लगी या बेचैन होने लगी, और उसने उल्टी भी कराई। ऐसा लगता है कि उल्टी करा दिया तो गया कि उसने उल्टी करके जिन उल्टी कर दिया, शैतान उल्टी कर दिया। ये एकदम फजूल बात है, ये सब वहम है, ये सब वहम है। इससे कोई भी मसला साबित नहीं होता है। बहुत आम सी बात है कि भाई दिमागी तवाज़ुन बिगड़ने से ही इंसान चिल्लाता है, चीखता है, उसको आवाज़ बर्दाश्त नहीं होती। मेरे भाई, हम आपका किसी काम करने की वजह से अगर सर में दर्द बढ़ गया हो तो आवाज़ बर्दाश्त नहीं होती। तो अल्लाह तबारक तआला का निज़ाम ही ऐसा है, इसीलिए दिमागी मरीजों को साइलेंस जोन में रखा जाता है, जहाँ कोई शोर ना हो, ताकि शोर नहीं होगा तो इसके दिमाग को ठंडक की जरूरत है, कूलिंग की जरूरत है, नरमी की जरूरत है, कोई शोर शराबा ना हो, ताकि इसके जहन क्या हो जाए, धीरे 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 अपनी हालत पर आ जाए। तो ये सब सारी चीज़ें आम बातें, किसी भी दिमाग के डॉक्टर के पास हम जाएंगे तो आपको ये सारी बातें बतलाएगा। मैं समझता हूँ वाजे हो गया। जज़ाकुमुल्लाह खैर। और किसी भाई के पास? जी हाँ जी बिल्कुल। भाई क्या कह रहे हैं कि मैं ये कह रहा हूँ कि किसी जिन शैतान से इलाज मुआवजे के दरमियान किसी सहाबी से सलफ से बात करना साबित नहीं है, बल्कि हमने ये भी अर्ज किया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इलाज किया था उसमें आपने बात नहीं किया था, आपने कहा था निकल जा बस, ठीक है। तो फिर मैंने ये भी कहा कि वो जिससे जिस मरीज के पास जो राखी आता है वो मरीज से बात करता है, और वो ये कहता है कि जिन से बात करता है। मैं शायद आप या तो जहन से निकल गया या आपने सुना नहीं, मैंने ये भी कहा था कि वो जो करीन होता ना, करीन जो हर आदमी के साथ है, एक जिन हर आदमी के साथ लगा हुआ है, जो हमेशा रहता है, उसकी सुबह शाम की हरकतों को वो देखता रहता है। तो वो जो बात कर रहा है और राखी समझता है कि मैं इसके ऊपर जो सवार हुआ है जिन, मैं उससे बात कर रहा हूं, ये कोई जरूरी नहीं है, हो सकता है जो जवाब देने वाला है वो करीन जवाब दे रहा है, करीन जो हर आदमी के साथ होता है। तो उस करीन के जवाब को, करीन की बात को ये समझता है कि मैं किससे बात कर रहा हूं, वो समझता है कि मैं जो जिन सवार हो गया उसके साथ बात कर रहा हूं, ये शुभा। तो ये कहने का मतलब ये है कि कोई जरूरी नहीं है कि हम कहें कि मरीज के ऊपर जिन सवार होता है, राखी दुआ पड़ता है, जिन हाजिर हो जाता है, सवारी आ जाती है, हाजिर हो जाती है, और फिर उसके बाद वो पूछता है, आवाज़ बदली होती है, बात करता है वो, तो आप कैसे कह सकते हैं कि जिन हाजिर नहीं होता या जिन शैतान सवार नहीं हुआ है इसके ऊपर? ये यकीनी नहीं है। ये बात इसलिए सही नहीं है क्योंकि राखी जो है जिससे बात कर रहा है, इस बात का 99% इम्कान है कि वो बात करने वाला जो राखी से बात कर रहा है वो उसका करीन है, उस मरीज का करीन, जो अल्लाह ताला ने अल्लाह के नबी ने बयान फरमाया कि हर आदमी के साथ रहता है। उसकी वजह ये है कि वो जानता है मरीज के हालात को, कल उसने क्या किया, परसों उसने क्या किया, वो बताता है सारी बात। हाँ अच्छा ठीक है ओके, आपने जिक्र नहीं किया जादू। अच्छा अब आप बताओ, मैं आपको, मैंने ये कहा था आपसे कि वो आ करके शैतान को बुलाता है, बात करता है, नहीं दुहाई देता है, या अल्लाह की जगह पर या फलान कहता है, मैं फरियाद करता हूं तुमसे, कोई गुफ्तगू करे, गुफ्तगू बातचीत नहीं होती उसके अंदर कि आप पूछें वो जवाब दे, आप वो पूछें आप जवाब दे, गुफ्तगू नहीं होती, उसे फरियाद कर रहा है वो, जो अल्लाह से फरियाद करना चाहिए, फरियाद करता है, गैरुल्लाह से फरियाद करना कुफ्र का काम है, और कुफ्र का काम जब करता है शैतान खुश हो जाता है, चलो ठीक है ये फरियाद कर रहा है, इसकी फरियाद सुनने के लिए आ गया, ठीक है जी। जज़ाकुमुल्लाह खैर। एक सवाल ये भी है कि इस्तेमाई तौर पे रुकिया करना कैसा है, और आगे ये भी है कि आप अपने आप को प्रोफेशनल बना लेना कि भाई मैं राखी हूँ, मैं काम काज कुछ नहीं करूँगा,
भाई ने दो सवाल किया है, एक सवाल ये किया है कि क्या किया आपने, इज्तिमाई रुकिया करने का क्या हुक्म है? इज्तिमाई मतलब जैसे बहुत सारे ग्रुप मर्दों की ग्रुप को औरतों के ग्रुप को जमा कर लिया जाए और उसके बाद इज्तिमाई रुकिया किया जाए, माइक लगा रहे और कुरान पढ़े और सबके कानों में उसकी आवाज़ जाए, इसका क्या हुक्म है? इज्तिमाई रुकिया, मैं आपको बता दूँ कि कहीं भी इज्तिमाई रुकिये की कोई असल शरीयत के अंदर मौजूद नहीं है। उसकी वजह क्या है? एक तो दलील नहीं कहीं इज्तिमाई रुकिया किया हो, बहुत सारे लोग मौजूद हो, पढ़ दिया हो। मसला ये है कि इज्तिमाई रुकिया हो कैसे सकता है? रुकिया किसे कहते हैं? रुकिया किसे कहते हैं? रुकिया कहते हैं दुआ, कुरान की आयतें, अज़कार, अल्लाह ताला के अस्माए हुस्ना, इसको पढ़ना, पढ़ करके मरीज पर दम करना, थुतकारना, ये इज्तिमाई कैसे हो सकता है? हो ही नहीं सकता। इज्तिमाई कैसे होगा भाई? आप पढ़ ही रहे हैं ना, दम किसके ऊपर कर रहे हैं? रुकिया नहीं कह सकते इसको, ड्रामा कह सकते हैं रुकिए के नाम पर, प्रोफेशनल कह सकते हैं, शॉर्टकट में जैसे लोग बैतें करते हैं रस्सी फेंक के, जैसे माइक से बैत करने की बैत करवाते हैं तो ऐसे हाथ से फेंकते हैं, ऐसा लगता है कि कोई फिजिकल कोई चीज़ फेंक रहा है जबकि कुछ नहीं होता, यानी लेकिन वो अपनी बैत की बात को फेंकता है और उधर से एक साथ में आवाज़ आती है कि हम सब मुरीद हो गए आपके। मेरे भाइयों, इसको रुकिया नहीं कह सकते, रुकिया कहते हैं आदमी दुआ पढ़ करके मरीज के ऊपर दम करे, मरीज को थुतकारना है। हमने अर्ज किया किसी तेल पर, किसी पानी पर, किसी खाने पीने के सामान पर भी पढ़ करके फूंकना और उसके बाद उसको मरीज को पिलाना, किताब व सुन्नत में कोई भी सरीह दलील नहीं है, किताब व सुन्नत में सलफ उम्मत में कोई भी सरीह दलील नहीं। कोई ये नहीं कहेगा कि फला इमाम ने लिखा है, फला आलिम ने लिखा है, किसी के लिखने से कुछ नहीं होता, दलील के बगैर कोई बात साबित नहीं होती। उन्होंने अपनी अपनी सोच के मुताबिक लिखा कि जैसे सामने फूंक सकते हैं मरीज के ऊपर, ऐसे तेल पर फूंक सकते हैं पानी में फूंक सकते हैं और वो तेल पानी पिला सकते हैं या मालिश कर सकते हैं, ये सोच लिया गया, लेकिन इसकी कोई दलील नहीं है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की दो हदीस मैंने आपके सामने पेश की है ना, दोनों हदीसों में क्या है, आपने तफलफी फमी ही, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने उनके मुँह के ऊपर, मुँह के अंदर थुतकारा था, तो मरीज के ऊपर दम करना चाहिए हमें। मेरे भाइयों, तो एक चीज़ यह है कि ये रुकिया कह नहीं सकते। इसके अलावा आपने इज्तिमाई पूछा है ना, मैं आपको इज्तिमाई के बजाय इनफरादी की बात करता हूँ। टेलीफोन पर भी रुकिया होता है, वहाँ इज्तिमाई नहीं रहता, अकेला आदमी पेशेंट जो है ना, वो पेशेंट फ़ोन कान में लगाए रहता है, मोबाइल कान में लगाए रहता है और उधर से राकी साहब पढ़ते हैं, राकी साहब पढ़ देते हैं, उसके कान में आवाज़ चली जाती है, कहते फ़ोन पर रुकिया किया था, इसको रुकिया कहते हैं? कैसे रुकिया हो सकता है? तो खिलवाड़ रुकिए के साथ में। अरे मेरे भाई, रुकिया दुआ है, रुकिया इबादत है, इसको मनमानी हैंडल नहीं कर सकते। इसमें मरीज के साथ दुआ करने वाले का, दुआ पढ़ करके दम करने वाले का इखलास होता है, उसकी लिल्लाहियत होती है, उसका इंटेंशन होता है कि अल्लाह मैं इस मरीज़ के ऊपर तेरे कलाम की आयतें पढ़ रहा हूँ, अल्लाह तो इस मरीज़ को इस अपने कलाम की बरकत से ठीक कर दे, ये जज्बा होता है। ये क्या प्रोफेशनल है, टेलीफोन पर पढ़ दिया या इज्तिमाई पढ़ दिया, माइक लगाया, सबके कान में आवाज़ जा रही, इसको रुकिया कह ही नहीं सकते। ये तो तिलावत है, लोग सुन रहे हैं, बस इतनी सी बात है, रुकिया कैसे कह सकते हैं इसको रुकिया नहीं कह सकते। इसी तरीके से मेरे भाइयों, कुछ लोग क्या करते हैं, रुकिया जबान से मतलब मोबाइल लेकर के उसको रिकॉर्ड कर देते हैं, पढ़ देते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सारी दुआएं पढ़ देते हैं और उसको फॉरवर्ड कर देते हैं, कहते हैं इसको सुन लेना। तो तिलावत सुनना हो सकता है रुकिया ये नहीं, ये सब रुकिए के साथ जो खिलवाड़ हैं, रुकिए के अंदर जो मुनकरात हैं, हराम तरीके, ये वही सारी तरीके हैं जो चीज़ें चल रही हैं। उसके बाद प्रोफेशनल रुकिए की बात की उन्होंने, कि कारोबार रुकिए को प्रोफेशनल बना लेना, वही काम करना, उसी के लिए फ्री हो जाना, फुल टाइम फ्री होना या पार्ट टाइम फ्री होना, आधा दिन, पूरा दिन। मैं आपसे पहले कह चुका हूँ, पूरी इस्लामी तारीख के अंदर आपको एक भी आदमी ऐसा नहीं मिलेगा जिसके नाम के साथ राकी लगा हो, एक भी आपको राकी उम्मत में नहीं मिलेगा कि उसके नाम के साथ राकी। आपको मुहद्दिस मिलेगा, मुफस्सिर मिलेगा, फकीह मिलेगा, इमाम मिलेगा, मुफ्ती मिलेगा, काजी मिलेगा, जज मिलेगा, आपको सब सनद मिलेंगे, लेकिन आपको कहीं भी गलती से राकी नहीं मिलेगा। क्यों? इसलिए कि रुकिया करने का कोई ऐसा काम नहीं था कि कोई काम है उसको फुल टाइम या शॉर्ट टाइम खास कर लिया जाए, समझ रहे हैं आप? तो ये शरीयत में ऐसा है ही नहीं।
ये है ही नहीं मुस्तकिल तौर पर कि कोई आदमी राखी के नाम से अपने आप को लोग उसको जानते हों और वो जाता हो आता हो लोगों का इलाज करता हो, ऐसा पूरी तारीख में आपको कहीं नहीं मिलेगा। कैसा मिलेगा आपको? आपको पूरी तारीख में ऐसे ही मिलेगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सहाबा, जब अल्लाह के नबी जिंदा थे तो सहाबा आप ही के पास जाया करते थे, अल्लाह के नबी आप दुआ कर दीजिए, जैसे आए ना ताइफ के जो आमिल थे वो आए। ऐसे ही जो भी मोमिन मुसलमान मिल जाता, अगर वो खुद दुआ नहीं कर सकता या ये समझता कि ये मुझसे अल्हम्दुलिल्लाह बड़े दर्जे के सहाबी हैं, ऊँचे दर्जे के अल्हम्दुलिल्लाह हैं, इनका मकाम ऊँचा है हिजरत का, नुसरत का, या अल्लाह ताला की दीनी मदद करने का, तो उस आदमी से, उस सहाबी से क्या कहते, मुझे आप रुकिया कर दीजिए। क्यों? इसलिए कि रुकिया करवाना, रुकिए की मांग करना, रुकिया करवाना, मुतालबा करना, ये बहुत अच्छी चीज़ नहीं है दीन के अंदर। जायज़ है लेकिन बहुत अच्छी चीज़ नहीं है। ये भी याद रखना, ये भी याद रखना कि रुकिया करवाना, हम बार बार कहें रुकिया खुद करो, रुकिया खुद करो, रुकिया खुद करो, या फिर अगर वो नहीं कर सकता तो उसका करीबी उसका रुकिया कर दे, लेकिन रुकिए की मांग करना, फला आओ जरा कर दो, आप मेरा रुकिया कर दीजिए, आप कर दीजिए, ये अच्छी चीज़ नहीं है। क्यों? इसलिए कि इससे बहुत बड़ी फजीलत छूटती। अल्लाह के नबी ने फरमाया था कि जो लोग बिना हिसाब किताब जन्नत में जाएंगे उनमें से वो लोग भी होंगे जो रुकिया नहीं करवाते। और याद रखना, ये शिरकिया रुकिया की बात नहीं हो रही है, शिरकिया रुकिया करे तो मुशरिक हो जाएगा, करवाए तो मुशरिक हो जाएगा, शिरकिया की बात ही नहीं चल रही है, जन्नत में जाने की नहीं बल्कि जन्नत में बिना हिसाब किताब जाने की बात चल रही है। ईमान का वो आला दर्जा बयान किया जा रहा है, तवक्कुल का, अल्लाह पर भरोसा का वो आला दर्जा बयान किया जा रहा है कि इंसान इतना भी राजी नहीं है कि वो अल्लाह के सिवा किसी से कह दे कि मेरा इलाज कर दे। ईमान का तवक्कुल का, अल्लाह पर भरोसे का इतना ऊंचा दर्जा है कि इंसान यह भी नहीं चाहता है कि इतना मेरे नामे अमल में लिखा जाए कि मैंने किसी से कह दिया कि आप दुआ पढ़ दो, मैं खुद ये भी खुद कर लूंगा, मैं किसी से करवाऊंगा नहीं। समझ रहे हैं? तो ये पता क्या चलता है इससे कि ये बहुत अच्छी चीज नहीं है रुकिया करवाना। अलबत्ता जायज है क्योंकि अल्लाह के नबी ने किया है, सहाबा अल्लाह के नबी के पास आते थे, साहबियात ने करवाया तो आपने रुकिया किया, और अल्लाह के नबी सल्लम कहते थे कि आप अपने बच्चों के लिए क्या कर दिया करो, रुकिया कर दिया, है ना, बिस्मिल्लाह अर्तीक मिन कुल्ली दाइन युज़ीक अल्लाहु यश्फीक वगैरह, सब दुआएं हदीसें हमारे सामने। तो पता ये चला कि जो प्रोफेशनल चल रहा है सिलसिला, इसकी शरीयत में कोई असर नहीं है मेरे भाइयों। इस नाम से मुकम्मल तौर पर फ्री हो जाना ये शरीयत में बिल्कुल कहीं भी साबित नहीं है। इसका सबसे बड़ा नुकसान ये है कि आपकी ये बस्ती जो अहमदाबाद की है, या ये जो मोहल्ला यहाँ का मिसाल के तौर पर, यहाँ अगर कोई राखी कोई इलाज करने वाला अगर यहाँ नहीं आएगा तो आपके इस आबादी मोहल्ले में इतना दुख का आप सुनेंगे कि कहीं कोई मतलब आसेब का मरीज है, कहीं किसी के साथ कोई जादू का इशू है, ये इक्का दुक्का सुनेंगे आप। और जब प्रोफेशनल राखी आ जाएगा ना यहाँ और अनाउंस कर देगा कि 3 घंटे का कैंप लगाया हुआ है रुकिया कैंप, और जिसको आना है आ जाए, हम रुकिया करने के लिए आए हुए हैं, किसी से ज़्यादा फीस नहीं लेनी, 500 रुपये 1000 रुपये फीस लेनी है, तो मैं समझता हूँ कि आपकी बस्ती में आधे लोग मरीज हो जाएंगे। सबके दिमाग में आएगा, अरे मैं भी तो दवा कराया ठीक नहीं हुआ, मैंने भी दवा कराया ठीक नहीं हुआ, मैंने भी चेकअप कराया ठीक नहीं हुआ, इसका मतलब ये शैतान और जादू का ही मसला है। ये वहम पैदा होता है कि नहीं पैदा होता है? तो रुकिए का कारोबार करने से लोगों के ईमान में दरारें पड़ती हैं, तवक्कुल कमजोर होता है, इससे इंसान वहम परस्त हो जाता है। आदमी जाकर आपको बताऊं, मैं इतना बुरा हाल कर दिया इन रुकिए वालों ने मेरे भाइयों, इतना अजीबोगरीब माहौल बना दिया है कि अगर एक आदमी को छींक आती है ना, छींक सर्दी हो जाती है, सबको पता है कि छींक सर्दी कभी कभी हफ्ता भर चला जाता है, महीना भी चला जाता है कि नहीं, एलर्जिकल हो जाती है और कोई चीज़ हो जाती है, आदमी दवा करा करके हफ्ते में ठीक होता है, कभी महीने में ठीक होता है, कभी कभी एलर्जी हो जाती है, ठीक ही नहीं होती आदमी को। लेकिन अगर 2 से 3 बार बल्कि 1 से 2 बार कोई दवा लेकर के आता है और ठीक नहीं होता है, उसके दिमाग में आता है कि दवा से ठीक नहीं हो रही है ये सर्दी, ये खांसी, ये छींक, हो सकता है कि कोई जादू या कोई शैतान का मसला होगा, चलो राखी को बुला लेते हैं, अब तो ये ठीक नहीं हो रहा, राखी के पास जाए, घुटने में दर्द हो जा रहा है, लोग 1 बार 2 बार दवा लेते नहीं ठीक होता, बोलते हैं शैतानी असर है। कितना खतरनाक मसला है, इसका मतलब पूरे समाज को, पूरी मुस्लिम आबादी को इसी रुकिए के वहम में और रुकिए के खौफ में, खबीस और शैतान के डर के अंदर सबको झोंक दिया जा रहा है। आप बताइए कि पूरे समाज के ऊपर खबीस और शैतान का रोग डाला जा रहा है कि नहीं डाला जा रहा है?
उन दिलों के अंदर जिसमें ईमान है, अल्लाह पर तवक्कुल और भरोसा है, उनके दिलों के अंदर राकी लोग शैतान और खबीस का खौफ पैदा करके उनके दिलों के अंदर जलजला पैदा कर रहे हैं। उनके दिलों के अंदर कपकपी हो रही, उनका ईमान कमजोर हो रहा है। नहीं, ये ठीक नहीं हुआ, शैतान का मसला है। थोड़ी सी तकलीफ होगी, शैतान का मसला, थोड़ी शैतान का खबीस का खौफ और उसका डर दिलों में ये राकी लोग बिठा रहे हैं, और बिठाने का सिवाय इसके कोई फायदा नहीं है कि राकियों का कारोबार जरा जोर शोर से चलेगा, उनका बिजनेस जरा फ्लो में चलेगा, और इन बेचारों के ईमानों अकायद खतरे में पड़ जाएंगे। इसलिए अल्लाह वास्ते ये प्रोफेशनल रूप, हमने कहा अगर सलफ में एक नमूना कोई बता दे कि वो राकी के नाम से मशहूर थे, रुपया करते थे, कोई बात नहीं, रुपया का काम शुरू कर सकते मेरे भाई। उसके अलावा और भी एक फितना है, ये राकी लोग बाकायदा दुकानें किराए पर लेकर के खरीद करके ये लोग क्या करते हैं, ये लोग बाकायदा सेंटर कायम करते हैं, इनके पास मरीज जाते हैं, जाने की फीस अलग है, इनको बुलाने की फीस उसका 10 गुना ज्यादा है, और मरीज जब जाता है इन औरतों के साथ नौ उम्र बच्चियों के साथ घंटों, कई कई घंटों, तीन तीन चार चार घंटे बैठ करके उस बच्ची के पास, कान के पास मुंह लगा करके, पेशानी के पास मुंह लगा करके, उसके बालों को हाथ से पकड़ करके, उसकी उंगली को हाथ से पकड़ करके, बसा औकात कपड़े को पकड़ करके घंटों उससे बातें करते हैं रुकिया और दुआ के नाम पर। ये खलवत और ये औरतों के साथ, लड़कियों के साथ तनहा बैठना शरीयत में इसकी क्या गुंजाइश है? ये सब सेंटरों के मुनकरात हैं। इसीलिए हमने कहा था जैसे दरगाहों के पास बाबाओं के मुजावरों के रूम बने होते हैं जिसे जिनाकारियों का, बदकारियों का अड्डा बना लिया है इन बाबाओं ने, ऐसे खतरा है, डर है कि ये सेंटर जो रूडिया के हैं कल मुस्तकबिल में जाकर के कहीं ये बदकारी का अड्डा बन जाए। कितने वाकयात आपने सुने होंगे, रातों के पास दो दो बीवियां हैं, तीन तीन बीवियां हैं, किसी की बीवी इलाज करने के लिए जा रही है। मैं नहीं कहता तीन बीवी शादी करना जायज नहीं मेरे भाइयों, लेकिन ये जो शादियां हुई है ना, ये रुपया करने के बाद के लिए आई थी, इलाज करने के लिए आई थी, उसका पेशेंट थी, बाद में उसको बीवी बना लिया। ऐसे वाकयात हम एक से जायद जानते हैं कि शौहरों से लोग, औरतों ने, बीवियों ने नई नई उम्र की शादी हुई थी, भाई साल दो साल का वक्फा भी नहीं गुजरा था, इन रातियों के पास किसी वजह से इलाज के नाम पर गई, जिन शैतान और भूत परे जादू के नाम पर, और इस तरीके से इन रातियों ने झांसा दिया कि उन औरतों ने आकर के अपने शौहरों से ताल्लुकात खराब कर लिए और जबरन तलाक लेकर के रातियों से शादी कर ली। समाज तबाह हो रहा है कि नहीं हो रहा? समाज का अकीदा बिगड़ रहा है, मुस्लिम समाज का अखलाक तबाह हो रहा, बदकारी को बढ़ावा मिल रहा, इज्जत और आबरू लूटने का सामान किया जा रहा है, कारोबार को फ्लो में चला करके मुसलमानों के माल के साथ, मुसलमानों के माल को बातिल तरीके से खाने की साजिश की जा रही है। इस सारे राकियों का एक बहुत बड़ा गैंग है मेरे भाई, पूरा एक सिलसिला बना हुआ है, शुरू होता है वो सबसे बड़ा शेख शुयूख है, उसके बाद शेख है, उसके बाद शागिर्द है, उसके बाद शागिर्द का शागिर्द है, और ये सब एक सिस्टम बनाते, कहते हैं कि हमने फला से सीखा है, रुकिया वो हमारा उस्ताद है, वो कहता है कि उनके उस्ताद फला है। रुकिया में सीखना क्या है मेरे भाई? तौहीद तो सीखना है, सुन्नत तो सीखनी है, इल्मे हदीस सीखना है, इल्मे तफसीर सीखना है, कुरान सीखना, तजवीद सीखना, रुकिए में क्या सीखना है? दुआएं अल्लाह के कलाम की आयात के अंदर मौजूद है, हदीसों में अल्लाह के नबी की दुआएं मौजूद है, अल्लाह के अस्माए हुस्ना मौजूद है, उसे पढ़ना है बिल्लाहियत के साथ। इलाज क्या करना है, सीखना क्या है उसके अंदर? सीखना यही ताम झाम, इस मरज के लिए ये चार आयतें ये दुआएं, इस मरज के लिए ये चार आयतें ये दुआएं, इस बीमारी पूरा पूरा जैसे कोई कैटलॉग तैयार किया जाता है, इस तरह तैयार करके लोग मरीजों को लूटते हैं, कहते हैं कैंसर है, कैंसर का इलाज मत कराओ, हम इलाज करने के लिए थे, हमारे पास कैंसर का इलाज, दवा कराना, मैंने कहा कि दवा कराना भी बंद कर देते मेरे भाइयों। रुकिया, ये जो प्रोफेशनल रुकिया चल रहा है, अल्लाह की कसम है ये उम्मत के लिए फायदेमंद न था और ना ये है और ना हो सकता है। अगर यही मसला होता, मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आए थे नबी बन करके, नबी बनाया गया आपको, उस वक्त अरब की क्या हालत थी? आप क्या समझते कि आज ही जिन शैतान बहुत फैल गए हैं, अल्लाह के नबी के जमाने में जिन शैतान भूत परे जादू का असर नहीं था? बहुत बहुत ज्यादा ये फितना फैला हुआ था भाई, जिन शयातीन जादू का मसला बहुत आम था अरब के अंदर, और मुशरिकों में बहुत बड़े बड़े राकी भी थे, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी ये नहीं कहा कि मेरे साथियों तुम्हारी तादाद 100 है, 100 में से 50 मैदान जिहाद के लिए चले जाओ और
20 लोग 25 लोग इल्मे दीन हासिल करो, फतवा दो और 20 लोग राकी बन जाओ, क्योंकि बहुत ज्यादा मदीने की बस्ती के अंदर या मक्के के इलाके के अंदर शैतानों का, जिनों का और जादू और टोने का बसेरा हो गया है। यह आपने क्यों नहीं किया? इससे मैं कहता हूं इससे 100 गुना ज्यादा जरूरत थी, मैं आपको बता दूं। लेकिन आपने काम क्यों नहीं? आपने एक सहाबी को कह दिया होता कि आप रुकिया का रुकिया सीख लो, मैं तुमको बताता हूं मैं कितना रुकिया करूं, मैं कितना दुआएं करूंगा उम्मत के लिए, आप सीख लो, आप सीख लो, दो चार लोग आप लोग चल चल करके रुकिया कर देना, जो नए लोग मुसलमान हो रहे हैं उनके साथ मुश्किल पैदा आती है, जिन शैतान का मसला आता है जादू का, तो जरा उनको रुकिया कर देना। आपने ये काम किया नहीं? किया तो कैसी सलफियत है ये? सलफी नाम लिखने से नहीं होगा, चाहे वो झूठा सलफी हो चाहे वो सच्चा सलफी हो, मैं इसकी बात नहीं करता, क्योंकि दोनों तरह के सलफी, सलफी वो है जो सलफिया जामिया सलफिया बनारस से तखर्रुज हासिल करके आलिम फाजिल होता है, एक तो सलफी वो, एक होता जो सलफियुल अकीदा वल मनहज होता है, ये दो सलफी है मेरे भाई, चाहे वो किसी और इदारे से पढ़ा हुआ हो लेकिन वो है वो सलफी, क्योंकि उसका अकीदा किताब सुन्नत अल्लाह के नबी सहाबा का था, इसलिए सलफी है वो। लेकिन ये तरीका रुपया सेंटर कायम कर रखा है, कारोबारी रुपया करता है आदमी और अपने आप को सलफी कहता है, कोई मोहम्मदी कहता है, कोई उमरी कहता है, कोई फला कहता है, मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों ये क्या है? ये खिलवाड़ है सलफियत का नाम लगा करके। और आपको बता दूं मैं, जितने रुपया करने वाले हैं ना, इसमें से बड़ी तादाद जाहिलों की है, कुछ मौलवी भी है इसके अंदर, कुछ हाफिज जी लोग भी हैं जिनको छोटी मोटी तनख्वाह मिलती है, चैन नहीं आया तो इधर छलांग मार दिया कि ये तो बगैर किसी इन्वेस्ट के बहुत लंबा चौड़ा कारोबार है, इसमें तो बड़ी इनकम है। पता चला कि साल दो साल भी नहीं गुजरा, आफिस साहब के पास 10 लाख 20 लाख की प्रॉपर्टी हो गई, तो वो छलांग मार के यहाँ चले आए, उनको बच्चों को नहीं पढ़ाना, उनको नमाज नहीं पढ़ाना, उसको उनको तजवीद नहीं सिखाना, वो यहाँ चले आए। या कुछ मौलवी लोग हैं प्रोफेशनल कारोबारी लोग जिन्होंने ये कारोबार बना लिया है मेरे भाई। लेकिन बड़ी तादाद, हमने कहा ज्यादातर रुपया करने वाले राखी जो है ना, पूरे मुल्क हिंदुस्तान की बात मैं आपके सामने कर रहा हूं, ज्यादातर जोहला है, जोहला जो दीन से दीन का इल्म नहीं रखते, ऐसे भी राखी मौजूद है जिनको कुरान पढ़ना भी नहीं आता है, कुरान सही से नहीं पढ़ सकते, ऐसे भी राखी रुपया कर रहे हैं, मुआलिज बने हुए हैं मेरे भाई और हफ्ते के अंदर लाखों रुपए कमा लेते हैं, ऐसे राखी मौजूद है इसके अंदर। आप बताइए इन किस्म के लोगों से, इस किस्म के लोगों से क्या उम्मत का भला हो सकता है? इसलिए अल्लाह वास्ते ये सब फितने हैं, इससे अपने आप को बचाओ। अल्लाह वास्ते अभी सवेरा है अहमदाबाद वालों, अभी सवेरा है, वक्त नजदीक है, पानी सर से ऊपर न जाए, इससे पहले अभी सबर कर लो, तौफीक मांगो अल्लाह से कि आपको इस कारोबारी रुपये से, रुपया करने वालों से बचाए, और बचो डरो अल्लाह, अपने अकीदे की फिक्र करो, अपने ईमान, ये अहले हदीसियत पूरा क्षेत्र अहले हदीसों का है, मर्द अहले हदीस, बहने बेटियां अहले हदीस, माएं अहले हदीस, घरों के अंदर घर अहले हदीसों की बेटियां अहले हदीसों की बीवियां। लेकिन अफसोस है कि रुपया करने के लिए राखियों को बुला बुला करके उसी राखी को बुलाओ, मुझे कोई और किसी और की दुआ फायदा नहीं करती, कोई और राखी मुझे नहीं समझ में आता, उसी राखी को बुलाओ। भाई वो राखी है कि वो अल्लाह है? शिफा वो दे सकता है? क्यों उस राखी को बुलाए? रुपये के लिए किसी को बुलाने की क्या जरूरत है? भला कोई साबित कर दे पूरी तारीख के अंदर कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फना सहाबी ने अपनी तकलीफ के लिए किसी बड़े सहाबी को बुलाया हो कि आ जाइए रुपया कर दीजिए, या गया हो कि चल के रुपया करा लो, क्या ही जो भी सामने मैसर आया दुआ करा लो, कह दो दुआ कर दे अल्लाह तबारक व तआला, सिर्फ कि कुरान की आयतें पढ़ दे, औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़े फौरन, उसके लिए कोई ताम झाम की जरूरत नहीं है। कोई आदमी कहे मुझे आप रुपया कर दीजिए, दुआ पढ़ के दम कर दिए, मुझे फला तकलीफ है, फौरन औज़ु बिल्लाह इन्न शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन आयतुल कुर्सी है ना, पढ़कर खत्म, क्या मसला उसका? ये क्या कोई कारोबार है, कोई सिस्टम है, कोई निज़ाम है क्या इसके लिए, जिसके लिए पूरा ताम झाम करना? ये दुनियादारी है, ये कारोबार का धंधा है, शहवत और माल का धंधा है, इसके सिवा कुछ भी नहीं। इसके औरतों के तालुक में सवाल है, एक कहती है कि मेरी बेटी है शादी के 5 साल से परेशान है, नमाज रोज़े दुआ वगैरह सब करते हैं लेकिन कुछ फ़ायदा नहीं होता, तो क्या इसके लिए क्या कहा जाए? मुख्तसर से देखिए, सवाल है किसी बहन का अपनी बेटी के बारे में कि 5 साल से परेशान है, वही जो असरात होते हैं शादी के बाद 5 साल हो गए, परेशान है और उलझन में रहती है, जहनी तवाजुन सब बिगड़ा हुआ है, हालांकि वो नमाज रोज़ा भी करती है, जो कुछ भी पढ़ना चाहिए कुरान की तलावत सब करती है, लेकिन उसको कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है। अब यहाँ पर इस तरह के हालात बहुत हैं, ऐसी बात नहीं कोई एक वाक्य, ऐसे वाक़ात और भी हैं, ये सब के लिए है, ये सब के लिए फ़ायदा है। आप देखिए
कि मोमिन का काम ये है कि वो अल्लाह तबारक व ताला के फैसले पर राजी रहे, है कि नहीं? इसका वक्त कब आएगा? क्या जरूरी है कि ठीक ही हो जाएंगे हम? अगर अल्लाह ने शिफा नहीं लिखी होगी तो पूरे हिंदुस्तान के राती इकट्ठा हो जाएंगे, सब दुआ करेंगे तब भी शिफा नहीं मिलेगी। अल्लाह पर तवक्कुल तो रखो कि अल्लाह ने आजमाइश के लिए हमें दुनिया में भेजा है, ये बीमारियां भी आजमाइश है। वो औरत का वाक्य सुनाया था ना आपसे, औरत का वाक्य जिसको फेट आती थी, जिसको मिर्गी आती थी, अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया? अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अगर तुम चाहो दुआ कर दो, इतना मार के जाती। इसीलिए बात ईमान की कुव्वत की वजह से भागता था, ईमानी कुव्वत मजबूत होनी चाहिए। अगर मोमिन जुनबी है, हलाल शहवत पूरी की है, उसने मसला नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह वो कोई मसला नहीं। ये उसकी जो जनाबत है, ये उसकी जिस्मानी वक्ती तौर की पाकी नापाकी का मसला है। मोमिन अपने ईमान की बुनियाद पर कभी भी नापाक नहीं होता, बल्कि उसकी ईमान की कुव्वत है, उसकी ईमान की बुनियाद पर कोई भी शैतान, कोई जिन उस पर असरअंदाज नहीं हो सकता है। जितना मजबूत ईमान होगा उतना ही ज़्यादा शैतान बेकाबू होगा, कमजोर होगा और फुसफुसा होकर के भाग जाएगा। जज़ाकुमुल्लाह खैर, बारकल्लाह फीकुम। मैं आप तमी अहबाब, तमाम अहबाब से, तमाम भाइयों से, बहनों से सबसे पहले तो बहुत ज़्यादा माजरत चाहता हूँ कि मैंने वक्त बहुत ज़्यादा लिया। मुझे लगता है कि शायद 2-3 प्रोग्रामों का टाइम मैंने आप लोगों का ले लिया, लेकिन बहरहाल इसी के साथ साथ मैं अल्लाह की ज़ात से उम्मीद भी करता हूँ कि इंशाल्लाह हम लोगों ने ज़रूर कुछ ना कुछ फ़ायदा उठाया होगा। और अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें, हमारे भाइयों को, हमारी माओं को, हमारी बहनों को अल्लाह के कलाम से, नबी की सुन्नत से नसीहत हासिल करने की तौफीक अता फ़रमाए। अल्लाह तबारक व ताला के यहाँ बंदा उस वक्त तक माजूर होता है उसको माफ़ किया जाता है जब तक उसे इल्म नहीं होता है। जब इल्म हो जाए, जानकारी हो जाए, तो इंसान माजूर नहीं होता। इसलिए हमें चाहिए कि अब हम एक बार अगर कोई गलती कर चुके हैं तो दोबारा ये गलती न करें। हमारे पास किसी भी राकी, किसी भी मुआलिज की कोई ज़रूरत नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का कलाम शिफा हमारे पास मौजूद है। पढ़ने के लिए कोई शर्त नहीं है कि कोई प्रोफेशनल आएगा पढ़ेगा तभी शिफा मिलेगी मेरे भाइयों। इसलिए यही है शिफा, इसी का इलाज करो, यही पढ़ो, पढ़ाओ अपने भाइयों से, अपने घर के लोगों से। लेकिन इस तरह के प्रोफेशनल कारोबारियों को ना बुलाओ, क्योंकि इससे बड़े नुकसान हैं। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमें अपने अकीदे, अपने ईमान, अपने अमल की इस्लाह की तौफीक अता फरमाए और हमें हर तरह के ज़ाहिरी बातनी फितनों से बचने की तौफीक अता फरमाए। हकीकत यह है कि इस दौर में ये फितना अहले हदीसों में आ गया और बहुत ख़तरनाक फितना है। वरना एक वक्त था कि ये सिर्फ़ और सिर्फ कब्रों, मज़ारों, मुजारों तक ये ताल्लुक़ रखता था। ये दुआ तावीज़ के नाम पर जो बहुत कुछ चल रहा है और पैसे कमाना, तावीज़ बना बना करके बेचना, ये अफसोस, अफसोस कि कुरान का नाम लेकर के, सुन्नत का नाम लेकर के बहुत सारे हमारे अहले हदीस, बाज़ मौलवी भी हैं उसके अंदर और बहुत सारे गैर मौलवी हैं मेरे भाइयों, जो पैसे की लालच में, पैसे कमाने के लिए इस काम को बहुत तेज़ी के साथ कर रहे हैं और इसके लिए बहुत सारे हीले, बहाने और रास्ते ढूंढ रहे हैं। अल्लाह ताला उन्हें भी हिदायत अता फरमाए, उन्हें समझने की तौफीक अता फरमाए, उन्हें बहुत जल्द अल्लाह तबारक व ताला अपनी रुश्द और हिदायत की तरफ लौटा दे, ताकि अल्लाह ताला उन्हें मज़ीद गुनाहों में लतपत होने से बचने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हम सबको खैर की तौफीक दे। अल्लाह ताला हमें ईमान पर कायम दायम रखे, जब तक ईमान पर जिंदा रहे ईमान पर रहे, हमारी मौत हो, खात्मा हो तो ईमान पर हो। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बिल आलमीन। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।